made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night, getting there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming. Okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'd be me. If I want it, then I'll get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit. Have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me. To God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that cup, you get ready, take it on. Need a hand out, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now. They're looking right to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. So, hello guys. भाई स्वागत है आपका एक बारी फिर से एक और लाइव में, और आज हम खेलने जा रहे हैं बान फाइंडर। हाँ, तुम सब सोच रहे होगे ना मैं इतने ज़्यादा बान फाइंडर क्यों खेलता हूँ। भाई बहुत ही ज़्यादा ना मिस्ट्री वाली गेम है, इसलिए मैं खेलता हूँ। बाकी हाँ, मैंने भाई बहुत सारे कमेंट्स आए हैं यार, और इतने दिन से मैं लाइव नहीं आया, आप सबको पता ही होगा। ठीक है, गुरलाल सिंह भाई पहले ही हाय भेजा। हाय हेलो भाई, सबको हाय हेलो, वेलकम टू द स्ट्रीम। आज हम लाइव खेलने जा रहे हैं, और गैस स्टेशन मैं बता दूं भाई इसलिए नहीं खेल रहा था क्योंकि इसमें बहुत ही बड़े बड़े काम रखे हैं, तो मैं थोड़ा रुका हुआ था गैस स्टेशन में। बाकी बैन फाइंडर इसलिए मैं खेल रहा हूं। भाई तुमने अगर सीरीज़ देख रहे हो ना इसकी, सच्ची में यार बहुत ही ज़्यादा अच्छी सीरीज़ है इसकी। हाँ, सबको हाय भाई, सबको हाय हेलो, वेलकम टू द स्ट्रीम, गुड मॉर्निंग।
तो सब कैसे हो पहले कमेंट में लिख के बताओ, भी मैं गेम स्टार्ट करता हूँ आगे आगे। थोड़े और बंदों को आने दो जिनको ये गेम पसंद है। और बाकी भाई सच्ची में इस गेम को देखोगे ना, मतलब यार अंदर अंदर का जो इसका ये है ना, जैसे इसे कहते हैं, इधर का ही थोड़ा ग्राफिक अलग है। बाकी हाँ भाई, गेम में अगर जहाँ हम ट्रैवल करते हैं ना, वहाँ के ग्राफिक काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं इसके। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सबको भाई। तो ये समझो मतलब इसके ग्राफिक बस थोड़े से अंदर के ख़राब हैं। बाकी अब तुम सोच रहे हो ना, मैंने इसे ना भाई रीस्टार्ट से खेल रहा हूँ, क्योंकि जो हमारी बाइक थी ना, उसका सीन था कि उसका हमें ना टायर नहीं मिला था। तो मैं सोच रहा हूँ क्यों ना दोबारा से खेल के इसका टायर ढूंढा जाए, और हाँ उतने ही आगे तक पहुँचा जाए। बाकी इसकी सीरीज़ ही कंटिन्यू रखेंगे। और मैं इस गेम को दोबारा इसलिए खेल रहा हूँ कि जिन्होंने नहीं देखा ना भाई, वो इस गेम को देखो। और सही में बोल रहा हूँ, काफ़ी ज़्यादा अच्छी गेम है भाई। हेलो, बड़ी याद आई तुम्हारी आदित्य केदार, थैंक यू भाई। बस थोड़ा यार चल रहा था फीवर, तो मैं इसलिए ना लाइव नहीं आ पाया। एक तो ना गला ख़राब हो गया था, तो ये सीन था थोड़ा। तो चलो अब आ चुका हूँ लाइव, और हो सकता है कि आगे भी आता रहूँ। हाँ, ट्रेडर सेमुलेटर की लाइव जो बोल रहे थे भाई, अभी मेरे को नाम नहीं याद। हाँ, पर उसे बोल रहे थे कि उसे भाई बीच में ही क्यों छोड़ दिया, कि हाँ ट्रेडर की भी याद आती है खेलने में। तो मैं सोच रहा हूँ कि हाँ एक एपिसोड डालते हैं ट्रेडर का, देखते हैं भाई क्या रिस्पॉन्स है उस पर। तो उसे भी थोड़ा कंटिन्यू कर लेंगे कुछ 3-4 एपिसोड में। तो हेलो हेलो गाइस, सबको हेलो। तो ठीक है, मेरे को लगता है जितने लोगों ने आना था आ चुके हैं, और अब हम अपनी गेम को करते हैं कंटिन्यू। चलो तुम्हें गेम ना मैं पहले ही बता देता हूँ, और मेरी आवाज़ बता दो भाई सही आ रही है ना इस टाइम। आपकी स्क्रीन क्वालिटी कम क्यों होती है, लाइक अलग लगती है। अरे यार भाई इसकी ना गेम ही अलग है। तो मिनट इसकी ना देखो, ये वाला जो क्वालिटी है ना इस गेम की, स्टोर टाइप में ना थोड़ा सा अलग है। मैं देख लेता हूँ वैसे क्वालिटी इसकी एक बारी, कहाँ तक है मेरी क्वालिटी, मैं खुद चेक कर लेता हूँ एक बारी। नहीं यार भाई क्वालिटी तो बढ़िया आ रही है, 720p में करके देख रहा हूँ, वो भी भाई OP क्वालिटी आ रही है अभी तो। हाय भाई सबको हाय। वैसे मेरी आवाज़ बता दो अभी सही आ रही है, तो हम गेम को कंटिन्यू करते हैं। मैं आपका फ़ैन हूँ, थैंक यू आसिया खान। तो बताओ आवाज़ बताओ, कंटिन्यू करते हैं हम गेम को, फिर मैं समझाता हूँ थोड़ा इस गेम के बारे में। जल्दी से बताओ भाई कैसी आवाज़ आ रही है, मतलब आवाज़ सही आ रही है ना। प्लीज़ स्टार्ट गेम। हाँ स्टार्ट करेंगे। आवाज़ का बता दो मुझे, आवाज़ मेरे को लगता नहीं ना, क्योंकि तो मैं ही एक बार चेक कर लूँ क्या आवाज़ का भाई। कर दो क्वालिटी सब पढ़ेंगे। अच्छा स्टार्ट भाई, यस चलो ठीक है, आवाज़ सही आ रही है। तो अब बताता हूँ तुम्हें इस गेम में भाई, देखो ये जो बान फाइंडर है ना, ये तो 2 मिनट आवाज़ मेरी कट गई थी। तो हाँ जो हमारी ये वाली शॉप है बान फाइंडर की, तुम्हें अंदर से मैं चल के दिखा देता हूँ एक बारी। तो ये जो है ना, ये सेल्फ हैं बड़े बड़े, जिस पे कि हम अपना प्रोडक्ट है वो रख सकते हैं। और यहाँ से ना देखो, इधर पे प्राइस आएगा उसका, और हमारे जो कस्टमर्स आएंगे वो उसको बाय करके जाएंगे, और भाई इसे अपग्रेड कर सकते हैं नेक्स्ट लेवल में। और हाँ अभी मैं और भी चीज़ें चल के दिखाता हूँ। ये अपना छोटा सा स्टोर है जिसमें कि हम अपना सामान रखते हैं, जो भी भाई नवा ट्रैवल करके ढूंढ के लेके आते हैं ना, वो सामान सारा का सारा इस स्टोरेज में रहता है। बाकी अभी एक गैराज भी हमारे पास, ये रहा क्लीनिंग स्टेशन, जहाँ की हमारे पास जो भी सामान होता है, मतलब गंदा होता है ना, उसे हम यहाँ साफ़ करते हैं। पर अभी तो भाई इसे अपग्रेड करना पड़ेगा। 2 मिनट मैं गैराज में भी लेके चलता हूँ। हमारे पास एक छोटा सा गैराज है जहाँ की हमें गाड़ियाँ वाड़ियाँ मिलती हैं ना कहीं ट्रैवल करने पर, तो हम यहाँ पर ला के इसे सेल करते हैं। देखो 2 गाड़ियाँ रखने के लिए इधर पर, तो यहाँ रखते हैं हम अपनी कार्स को, और भाई यहाँ प्राइज़ आता है, तो जिसको वो गाड़ी पसंद आती है वो लेके जाता है। और बाकी ये अपग्रेड करना पड़ेगा। देखो ये असेंबली स्टेशन है इधर पे ना, जितना भी सामान है ना भाई उसे जोड़ जोड़ के बनाया जाता है। मतलब जैसे कि हमारे पास एक बाइक थी ना, उसके अगर टायर्स नहीं लगे तो हमें उसके टायर्स को लगाना पड़ता है, मतलब सही सही जगह पे। तो उससे ये होता है कि भाई हमारी जो बाइक है वो पूरी तरह से तैयार हो जाती है।
और बाकी ये है रिपेयर स्टेशन जिसको अपग्रेड करना है अभी, तो इसको भी अपग्रेड करेंगे हम। तो चलो अपनी गेम को अब जल्दी से स्टार्ट करते हैं। और ये देखो, ये रहा बाइक का पहला टायर भाई, इसको हम बाद में चखेंगे। और अभी ना मेरे को एक टायर और मिलेगा, उसे भी लेके आएंगे। बाकी अभी मेरे को ना थोड़े बहुत पैसे कलेक्ट करने हैं। और अभी ना मैं चल के पहले अपना जनरेटर ऑन करता हूँ। ये रहा देखो भाई, इनका ना लाइट का जनरेटर है, ऐसे लाइट का ही है भाई। जा कहाँ रहे भाई, स्टोरेज का है क्या? हाँ स्टोरेज का जनरेटर है भाई, स्टोर तभी होगा हमारा सामान शायद। तो अभी ना यहाँ बैटरी पड़ी है, ये रही बैटरी है, तो मैं बैटरी अभी निकालता हूँ 2 मिनट इसमें से। तो ये रही बैटरी, अभी चल के ना अपने जनरेटर में हम बैटरी लगाते हैं। तो फाइनली जनरेटर स्टार्ट हो चुका है भाई। बढ़िया हूँ, हाउ आर यू, जिसने ही पूछा है। बढ़िया हूँ भाई, अच्छा हूँ मैं इस टाइम। सबको हाय, अभी गेम स्टार्ट ही हुई है, ज़्यादा दूर तक नहीं गई है गेम। तो हाँ देखो, हमारा जो जनरेटर है वो ऑन हो चुका है। और मैं दिखाता हूँ, अब देखो ये रहा हमारा कंप्यूटर, जहाँ कि हम ट्रैवल कर सकते हैं जाके। और अभी देखो मेरे को एक जॉब मिली है, वही भाई देखो, ये स्टार्टिंग की सीरीज़ में आपको पता ही होगा, वहीं से है। और मैंने स्टार्ट इसलिए से शुरू से करा है क्योंकि मेरे को अपनी जो बाइक है उसको ठीक करना है। जो हमारी बाइक थी ना, वो भाई ना उसका एक टायर घूम गया था, और मैं चाहता हूँ उसको ना दोबारा से बना लूँ भाई मैं, तो इस करके मैंने दोबारा से स्टार्ट करी। तो इसकी जॉब को एक्सेप्ट करते हैं। अभी ना मेरे को वहाँ पे जाना पड़ेगा, पर उसके लिए मेरे को अभी $50 कलेक्ट करने हैं। और $50 आप सबको पता है भाई, कबाड़ बेच बेच के मिल जाएगा। जैसे ये कैंस है ना, इन पर क्लिक करूँगा, ये तो चलो मेरी शॉप में रखी हुई है भाई, पी लेता हूँ मैं इसे। तो अभी ना मैं अपने घर चलता हूँ। जैसे ये रहा कूड़ा हो गया, इसके $3 मिलते हैं मेरे को, $3 करके ही थोड़े बहुत पैसे बनते हैं। ये बॉक्स कहाँ से आया, बॉक्स पता नहीं भाई कहाँ से आया ये बॉक्स। तो चलो अंकल जी कहाँ, ये बीच में खड़े हैं यार। अभी हम सामान कलेक्ट करेंगे और भाई काफ़ी सारा पैसा कमाएंगे यहाँ से। तो ये देखो कुछ यहाँ पे बोतलें बची हैं जो कि मैं सेल करूँगा, तीन डॉलर में, रुपये में नहीं। और इन्हें सेल करने के बाद होगा क्या कि हमारे पास काफ़ी सारे पैसे कलेक्ट होंगे। और ये किस काम का भाई, ये ऐसे जंक है, हाँ ख़राब सामान है यार ये, जो कि कोई काम का नहीं है। हाँ इसे अगर हम तोड़ के कुछ सामान हमें मिल सकता है इसका रिपेयर करने के लिए। बाकी चलो, ये पोस्टर्स हैं जिनको हम अपग्रेड कर सकते हैं। और भी आगे बहुत कुछ है इसमें, अभी मेरे पास $3 की कमी है ना, $3 मैं पूरे करता हूँ 2 मिनट देखो। और इसमें एलियंस भी हैं, और भाई बहुत सी चीज़ें हैं जो कि सच्ची में काफ़ी ही ज़्यादा अच्छी है। तो ठीक है यहाँ बैठो। और भाई इसमें थोड़ी अलग सी आवाज़ें भी आती हैं कभी कभार, जो कि तुम समझ सकते हो। तो ठीक है, अभी ना मेरे पास हो चुके हैं $66। तो हाँ मैं क्या करता यहाँ पे मैं, हाँ मेरे पास $66 है, जो कि अब चलते हैं हम भाई अपने जहाँ पे हमें जाना था। ये हमारा बान हब है, जिसको हम अपना छोटा सा मैप कहते हैं। और यहाँ देखो एक एलियन की ना भाई वो दे रखी है वर्ल्ड में, मतलब UFO। तो अब तुम समझ लो इसमें एलियंस कितने सारे होने वाले हैं। बोरिंग गेम प्ले स्टैंडर्ड डीप, अच्छा इट्स रोहित भाई, बोरिंग गेम। चलो ठीक है, अभी गेम देखोगे ना यार आगे समझ आएगी, मेरे को तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है गेम। तो हम करते हैं अभी ट्रैवल अंकल जी के साथ, और मैं दिखाता हूँ भाई क्या क्या अलग है इसमें। और जब हमारी शॉप पूरी तरह से रेडी हो जाएगी ना, फिर देखना भाई, इस टाइम अंकल जी पागलों की तरह चलाते हुए चल रहे हैं। तो ठीक है अंकल जी के साथ जाना है। और हाँ अंकल जी के साथ जाने के बाद, ये रहा वो बान हाउस जिसका भाई इन्होंने फोटो दिखा रखी है ना, यही है बान हाउस जिसके अंदर हमें देखना है। और तुम्हें दिखाता हूँ मैं, एलियंस भी हैं इसमें। और भाई क्या हाल है, बढ़िया भाई सब, मैं बहुत अच्छा हूँ भाई, तुम सब बताओ कैसे हो। तो यही है वो बान हाउस जिसकी मैं बात कर रहा था। लव फ्रॉम बांग्लादेश, थैंक यू भाई। तो अभी हम देख लेते हैं 2 मिनट अभी इसको रेडी। हाँ ठीक है, फाइनली स्टार्ट हो चुका है। और अंकल जी कहाँ बैठे हुए हैं? तो ठीक है, हमें ना कुछ सामान ढूंढना है जो कि हमें जिसलिए यहाँ पे भेजा गया है, उस बंदे को ना वो सामान ला के देना है अभी। और फिर देखते हैं कि आगे हम क्या कर सकते हैं। और तुम्हें एलियंस भी दिखाता हूँ मैं इसमें, जो कि देखने को मिलने वाले हैं। दो मिनट कोने से चल के दिखाऊंगा भाई, वो एलियन ना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल से मिलता है। 2 मिनट अभी ना यही नाचता दिखेगा तुम्हें वो वाला एलियन, देखो। तो अगर जिसको दिख रहा है ना, वो रहा वो एलियन, दिख रहा है क्या? इतने में दिख जा रहा है
वो कोने पे नाच रहा है। अगर तुम सबको दिख रहा है मैं आपके साथ हर गेम खेलना चाहता हूँ, भाई कोई नहीं यार, मैं पक्का बताऊँगा भाई गेम के बारे में। अभी तो मैं सियान के साथ भी नहीं खेल पा रहा। देखो अभी तुम्हें ना मैं एक एलियन दिखाता हूँ जो कि वहाँ की तरफ नाच रहा है। अगर इसने ना देखा हो मुझे तो मैं दिखाता हूँ। देखो अभी पास जाऊँगा ना ज़्यादा ही ना भाग जाएगा। वो भाग गया, बोल रहा था ना भाई भाग जाएगा ये, और वो निकल भी लिया। तो यहीं था वो एलियन जो कि नाच रहा था। इसमें काफ़ी सारे एलियंस भी हैं, और हाँ इसमें कहाँगी भाई ये बोतल जो है ना इससे हम देख सकते हैं जो हमें एलियन दिखाना चाहते हैं। मैं क्या है ब्रो शॉर्ट आउट दो। ये क्या है भाई, एक बंदा आ रहा है एजेंट नाम से। आई थिंक यू हैव कनेक्शन विद एलियंस। अब पता नहीं यार उसका क्या सीन है, उस बंदे का एजेंट का क्या सीन है, मेरे को खुद समझ नहीं आया एजेंट का। तो ये देखो इन्होंने अपना सर्कस ऑन करा था ऐसे ही, और ऐसे ही भाई ये दिखाते हैं। दो मिनट इसे ये पीछे से ऑन, भाई पीछे से नहीं खुलेगा ये। तो हमारे ना अभी देखो ये कबाड़ है जो जंक है ना, ये भी काम की चीज़ है। और जो इसके ऊपर बॉक्सेस नीचे रखे हुए ना, इसको भी अगर मैं तोड़ता हूँ तो रिपेयर का सामान मिलेगा मुझे। और ये देखो ये हैं भाई हमारे फ्लोर अपग्रेड, जिससे कि हमारा जो स्टोर है उसको हम अपग्रेड भी कर सकते हैं। अभी ना पहले ना इसे उठाता हूँ भाई, इसे लेके चलते हैं। ये हमें ना एक वुल्फ मिला है जिसको हम अपने स्टोर में सेल कर सकते हैं, और उसका प्राइस पता कम से कम कितना है, $75। तो मैं ना इसको ऐसे ही अपने ट्रक में अंकल जी लेके जाएंगे। इसे रुको, अंकल जी को मैंने बुलाया, अंकल जी लेके जाएंगे। और अभी मैं और भी सामान यहाँ नहीं नहीं अभी ना मेरे को अंदर जाना पड़ेगा बान हाउस के। यहाँ तो कुछ है नहीं वैसे, थोड़ा बहुत जो भी सामान होगा वो बान हाउस के ही अंदर मिलेगा। हाँ उस साइड मैंने इस साइड भी नहीं देखा था, ये टेबल पड़ा है तो कितना ज़्यादा कबाड़ पड़ा हुआ है यार इधर पे, तो इसे उठा लेता हूँ। बाकी थैंक्स फॉर लाइव भाई, थोड़ा बोला बस ऐसे ही लाइव आएंगे, टेंशन ना करो यार। तो यहाँ पे हाँ ये रहा एक वॉल, ये साइड से हमें वॉल अपग्रेडेशन मिला है जो कि भाई हमारे काम आने वाला है दुकान के, जो हमारे पास स्टोर है। बाकी ये हाँ ये रहा वो सामान जिसे हमें लेके जाना था, तो चलो इसे लेके जाएं। एक हमें ना भाई क्या कहते हैं उसे, हिरन होता है जो डियर, उसे भी लेके जाना है यहाँ से। फाइनल जॉब तो हमारी उसकी ही है। अभी मैं इसको ओपन करता हूँ, यहाँ भाई बियर्स की कैंस और पड़ी हैं तो इन्हें उठाओ। और क्या क्या सामान है इधर पे, तो ये देखो ये सामान ना मैं तोड़ सकता हूँ, पर मेरे पास अभी एक्स नहीं है, मेरे को एक्स बाय करनी पड़ेगी अभी। आई एम योर न्यू सब्सक्राइबर, प्लीज़ शॉर्ट आउट दो, क्या दो दे दो जाकिर हुसैन, शॉर्ट आउट यू ब्रो। तो अभी मैं क्या करने वाला था, हाँ बान हाउस के अंदर चलने वाला था। तो यही है वो भाई गंदा सा बान हाउस जिसके अंदर हम जाने वाले थे। बाकी हाँ इसके अंदर ही ये जो कबाड़ पड़ा है इससे ही हमें थोड़े बहुत पैसे मिलेंगे, और इसको पैसे को ले जाके हमें क्या करना है। अभी रुको मैं ना एक एक्स भी देखता हूँ जो कि मैं अगर बाय कर सका तो मैं बाय कर लूँगा। यहाँ पे शायद से यार ख़रीदने का तो होगा, वो लगता तो नहीं है यार। इधर पे ना एक मिको का ना वो दिया होता, स्टोर होता है मिको का, मतलब ऐसे ही लगाया होता है बूथ सा एक, और उसमें से ना हम सामान खरीद सकते हैं। अब मेरे को पता नहीं वो कहाँ पर है, तो अभी ठीक है इन्हें हम सेल करते हैं। और मुझे पता है यार बैकग्राउंड में काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्बेंस आ रही है, तो थोड़ा भाई देख लेना, कोई टेंशन नहीं है अभी। तो अभी हम इसे भी सेल करते हैं, और ये तो फालतू का सामान है, अभी ये भी फालतू का है। और इसमें कुछ पड़ा है क्या, हाँ इसमें एक की पड़ी थी जो कि आगे जाके साइज से काम आ सकती है। और इसके भाई ये क्या चीज़ है, हाँ ये ना साइज से वो फ्रॉग है सर्कस वाला जो कि हमारे आगे काम आ सकता है, तो मैंने इसे भी ट्रक में चढ़ा दिया है। तो इसके पीछे क्या पड़े हैं भाई, इसके पीछे पोस्टर्स हैं, तो पोस्टर्स भी कलेक्ट कर लेता हूँ, ये भी काम के हैं क्योंकि हम पोस्टर कहीं पे भी लगा सकते हैं। और हाँ यहाँ पे भी कुछ हो सकता है भाई, यहाँ कुछ भी नहीं था यार, मेरे को लगा यहाँ पे कुछ हो सकता है पर यहाँ कुछ भी नहीं पड़ा। अभी मेरे को ना और भी आगे जाना है, दो मिनट इसे ना मैं बाहर फेंकूँ पहले, और ये बॉक्स को भी उठाओ यहाँ फेंको। और अभी मेरे को यहाँ क्या पड़ा है, ये टीवी पड़ा है भाई, टीवी को भी लेके चलना है हमें, टीवी भी बड़ी काम की चीज़ है अभी। और ये क्या है, फालतू का सामान है भाई, फ़ोटो पड़ी है, फ़ोटो क्या करेंगे हम ले जाके। और यहाँ एक चेयर पड़ी है $30 की, तो मैं इसे भी लेके जा रहा हूँ अभी। बाकी और क्या है, ये ठीक है, गैस कैन मिला है जो कि हमारे भाई काम आ सकता है। ब्रो 3 hours लाइव स्ट्रीम प्लीज़, तो देखते हैं भाई अभी कब तक हम लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं। तो चलो अभी देखते हैं हम इस गेट का, अच्छा हाँ जो हमें की मिली थी ना वो इस वाले गेट की थी,
तो ठीक है, हमने ये गेट भी खोल दिया, ओपन हो चुका है हमारा अंदर की तरफ से। अच्छा, ये पीछे वाला गेट है जो कि हमने ओपन नहीं करा था 2 मिनट। इसे ना मैं निकालता हूँ पूरी तरह भाई, इसे ना निकालना पड़ेगा यार। निकल क्यों नहीं रहा है भाई, निकल ना। हाँ ठीक है, निकल गया, निकल गया भाई। ओपन होगा अभी ये गेट, पीछे से ना लॉक था ये गेट वैसे। तो अभी मेरे को क्या सामान ढूंढना है, अभी मेरे को काफ़ी सारा सामान ढूंढना है वैसे यहाँ से। ये एक फ़ोटो मिली है मेरे को, पोस्टर, और ये देखो, अरे इसे फेंको ना यार भाई। ये रही वो बाइक जिसको हमें पूरी तरह से बनानी है, तो इसको बनाएंगे हम। और क्या क्या, दिस चैनल सब्सक्राइब लाइक शेयर एवरीबॉडी, थैंक यू तहलका अभी। तो ठीक है, हम अपना काम कंप्लीट करते हैं यहाँ का। मेरे को नहीं पता यहाँ पे और भी क्या क्या सामान मिल सकता है। अभी मेन सामान तो हमें जो मिलना था वो ढूंढना पड़ेगा। यहाँ एक डॉल पड़ी है जिसको मैं अभी चढ़ाने वाला हूँ अपने ट्रक पे, और यहाँ पे कुछ बोतलें पड़ी हैं उसे भी लेके चलते हैं। और हाँ, तुमने भाई ये किस चीज़ की आवाज़ है यार, किसी चीज़ की आवाज़ आई थी यहाँ पे, अब पता नहीं किस चीज़ की आवाज़ थी, मेरे को समझ नहीं आया। तो ठीक है, अभी हम चलते हैं। वो देखो सामने की तरफ पड़ा है ये जिसको हम लेने आए थे, इसका नाम क्या है वैसे, नॉटिस टैग लिखा हुआ है वैसे। हाँ यही है वो डियर जिसको भाई हमें लेके जाना है, और ये $300 का रिवॉर्ड मिलेगा। पता नहीं कितने डॉलर का रिवॉर्ड था, मैंने चेक नहीं करा, पर हाँ वो हमें मिलेगा देखने को। ठीक है, हमारी जॉब है जो कि कंप्लीट हो चुकी है। अभी और भी क्या सामान मिल सकता है यार यहाँ से। मेरे पास अगर एक्स होता ना तो मैं देख सकता था यहाँ पे भाई, बहुत सारे बॉक्सेस पड़े थे, हम ना इनको तोड़ सकते थे। हाँ ठीक है, ये मैंने कैट तो देखना ही भूल गया यार, ये कैट पड़ी थी इधर पे, तो इसे भी लेके चलते हैं हम अपने ट्रक में। ब्रो एलियन वॉइस, हाँ एलियन की वॉइस भी हो सकती है भाई, कुछ भी हो सकता है इधर पे ना, काफ़ी ज़्यादा भाई अलग ही आवाज़ें आती हैं और हमें खुद नहीं पता रहता वो क्या चीज़ है। और अभी तो आगे जाते जाते मज़ा आने वाला है, तो अभी पहले ना मैं सामान सामून देख लूँ, थोड़ा बहुत सामान मिलेगा जो भी। यहाँ पे क्या क्या है, और हमें अपनी बाइक बनानी है। तुम्हें पता है ना हमारी बाइक कहाँ पड़ी हुई थी भाई, कि मतलब उसका एक टायर नहीं मिला था, और मेरे हिसाब से ना वो टायर हमें आगे जाके मिल जाएगा। अभी देखो मैंने सारा सामान है जो कलेक्ट कर लिया है, एक आइटम पता नहीं क्या छूटा हुआ है मेरे से। अब तुम्हें पता है तो मेरे को कमेंट करके बताओ, कोई एक आइटम मेरे से छूट गया यहाँ पे, कुछ तो छूटा यार जो कि मैंने देखा नहीं। अब पता नहीं वो सामान कहाँ हो सकता है, अभी मैं बाहर भी नहीं जा सकता यहाँ से, तो पता नहीं वो सामान किधर होगा अभी के लिए, मुझे नहीं पता। पर हाँ आगे पीछे देख लेते हैं, कहीं पे हमें मिल ही जाए। चलो देखते हैं भाई, एलियंस तो काफ़ी ख़तरनाक है इधर के वैसे, तो देखो मतलब आगे आते आते एलियन कितने ज़्यादा मिलने वाले हैं यहाँ पे। तो ठीक है, अभी मेरे पास एक्स नहीं है यार, एक ना एक्स मैं बाय करके आता हूँ। तो अभी अंकल को बोलता हूँ, अंकल जी चलो यहाँ से चलते हैं, दो मिनट यहाँ से निकलते हैं। और मेरा एक भाई ये शायद से, अच्छा इससे बोलते थे ना हम एलियन, और मेरे को नहीं पता ये बंदा है कौन, पर शायद से ये एलियन भी हो सकता है, तो देख लेंगे हम एलियन को भी भाई। 2 मिनट, इसने टेबल मंगाया बड़ी दूर से वैसे टेबल मंगाया था भाई। चलो ठीक है, हमारा जो पान का काम था कंप्लीट हो चुका है। और हाँ, अब यहाँ पे गोल्डन पेपर रह चुका था, एक आइटम रह चुका था जो कि मैंने ढूंढ नहीं पाया, पता नहीं कौन से कोने में था यार वो। तो अभी चलते हैं हम अपने घर पे, मतलब हाँ अपने स्टोर में, और वहाँ चल के पहले सोएंगे और फिर चलते हैं भाई। कहाँ चलना है अभी, देखो इसका सोने का स्टाइल भी लगा है। और यहाँ पे भी हाँ ठीक है, मेरे को पता है भाई स्टोर में काम करना है मेरे को, तो हम कर लेंगे स्टोर में काम इस वक्त। चलो तो यहाँ पे मेरे पास क्या, हाँ ये देखो जितना भी सामान था ये जो लेके आया हूँ मैं, बाकी इसको ना पहले 2 मिनट से आगे फेंको भाई, इसे आगे फेंकते हैं हम, और पहले ना चल के सोते हैं, और मॉर्निंग में जितना भी सामान है अपनी शॉप ओपन करेंगे और उसको सारे सामान को हम सेल कर देंगे। तो ठीक है अभी के लिए भाई, ये अंकल जी के सपने क्यों आते हैं मुझे भाई, मतलब सपना आए तो किसी और का है, अंकल जी का ही सपना आता है, वो भी पिग पे लेटे हुए अंकल जी। तो ठीक है, यहाँ पे काम कंप्लीट हो चुका है हमारा सोने का भी, और देखो ये रही हमारी शॉप, इसे यहाँ से मैं ओपन कर सकता हूँ अभी, तो अभी तो ओपन नहीं करने वाला वैसे। और इसके कितने सेल्फ बने हुए हैं अभी, 2 ही सेल्फ हैं हमारे पास अभी, और 2 टूटे हुए हैं ऐसा ऐसे सेल्फ, हाँ 2 टूटे हुए, इन्हें अपग्रेड करना पड़ेगा सेल्फ को मेरे को। और यहाँ पे क्या चीज़ था, ठीक है यहाँ पे ना वो है, यहाँ पे हाँ ये जो ऐसे सेल्फ है ना वो वाला सेल्फ यहाँ पे भी आएगा, और ये अपग्रेड नहीं है, यहाँ पे भी वही सेल्फ आएगा जो कि अभी अपग्रेड बिल्कुल भी नहीं है।
तो चलो इसे ओपन करो। और अभी जनरेटर भी ऑन है, तो यहाँ दो भाई इतना गंद यहाँ पे पड़ा हुआ है। तो अभी ना मैं पहले जितना सामान लेके आए थे ना उनको हम रखते हैं यहाँ पे, ठीक है। अंकल जी अपने काम पे लग चुके हैं, तो यहाँ पहले ओपन करो। तो देख लो भाई, ये रहा हमारा बाइक जो कि असेंबल होना है। और ये भाई इसे तो साफ़ करना पड़ेगा, सनी कैट को, जो कि बाद में सेफ करेंगे। इस डॉल को भी सेफ़ बोल रहा हूँ यार, क्लीन करना पड़ेगा साफ़, वो भी भाई सेफ़ बोल रहा हूँ अभी, ठीक है। जो थोड़ा बहुत सामान है उसको भी लगाते हैं जो भी स्टोर में आए हमारे। हाँ, थोड़ी बहुत दुकान तो हम चलाएंगे ही भाई अभी तो। चलो ठीक है, यहाँ पे ना मैं थोड़ा सा जो भी सामान है, तो यहाँ एक कैट आ गई है और यहाँ पे ये सामान आ गया है। अभी ना मैं सेल करने का काम शुरू करता हूँ अपना। तो मैंने अपने स्टोर को ओपन कर दिया है, अभी मेरे पास दो ही सामान है जो कि मैं सेल कर सकता हूँ, इसको और ये जो रखा हुआ है इसको। और हाँ, जो हमारा काम कंप्लीट, जॉब कंप्लीट करके आए हैं, तो उसको भी ना पहले मैं मेल भाई जो इनका सामान लेके आया था ना, ये देखो ये वाला 300 रिवॉर्ड का, इस पैक को इनको भेज देता हूँ। तो फाइनली मैंने इनका पैक इनको भेज दिया है। और अब कुछ भी नहीं करना, मैं सोच रहा हूँ क्यों ना एक एक्स खरीद लूँ, पर एक्स देख लेता हूँ कितने। भाई भाई यहाँ पे एक बंदा आया, दो मिनट, ये वही अंकल है भाई, काफ़ी ज़्यादा सुस्त सा। तो इससे डील करते हैं, देखते हैं कितने पैसे बढ़ाएगा इसके। भाई ये चीज़ करना बहुत मुश्किल, $8 प्लस करें भाई इसने। तो फाइनली चलो स्लो तो हुआ काफ़ी ज़्यादा, $7, तो इसने हमें $90 के आसपास $15 प्लस करके दिया है। तो इसे अभी सेल करते हैं हम, तो इसे तो सेल कर दिया। अभी देखो थोड़ा बहुत और सामान पड़ा है ना, यहाँ पे चेयर पड़ी थी, मैंने $30 की चेयर भी लगा दिया है। और मीको में चल गया पहले एक एक्स, $300 की एक्स है यार, इसको मैं बाय करूँ या रहने दूँ। पर अभी ना मेरे को रुकना, भाई बीडिंग में भी जाना पड़ सकता है, यहाँ पे कौन सी जॉब मिली है मेरे को, दो मिनट। हाँ भाई यहाँ ना बीडिंग का काम है, तो अभी ना मैं बिल्कुल भी पैसे बर्बाद नहीं कर सकता वैसे, क्योंकि यहाँ मैं अगर बीडिंग कर, मतलब यार अगर कुछ मीको से बाय करता हूँ तो मैं बीडिंग बिल्कुल भी नहीं कर पाऊँगा। तो चलो अभी ना कस्टमर का वेट करते हैं थोड़ा बहुत, और उनसे फिर देखते हैं भाई वो सेल, मतलब यार कितने पैसे हम कमा सकते हैं अभी। ये क्या लेने हैं, कितने डॉलर का था ये, $25 का है, देखता हूँ उससे कितने पैसे हम कमा सकते हैं अभी। एक ही चांस मिलेगा उसे इससे हमें डील करने का भाई। $3 प्लस करें इसने, 25 में $3, भाई जाना यार तू, बिल्कुल भी पसंद नहीं आया मेरे को यार। कुछ पड़ा नहीं अभी भी हमारी दुकान में लगाने के लिए मेरे पास, दो मिनट यार, इतना सारा सामान लेके आया था मैं। एक टीवी बचा हुआ है ना, टीवी जाके रखते हैं हम, रुको, पर टीवी हम यहाँ रख सकते हैं ना, अरे भाई यहाँ रख सकते हैं, ठीक है। $70 का टीवी है, टीवी भी ले सकता है अभी कोई हमारी दुकान से। अभी वेट कर लेते हैं थोड़ा और, यहाँ पे ये लड़की आई है यार, ये उतना ही पैसा, बड़ा पैसा कम देते हैं यार ये, इन्हें ज़्यादा पैसा देना चाहिए। $3 प्लस करा इसने, अभी कितना करेगी भाई, $3 और $6 प्लस करे इसने। चल ठीक है, तू लेके भाई अपना सामान जा, अभी बीडिंग के लिए निकलते हैं। $30 इसके कमा लूँ मैं, बाकी अभी असेंबल वाला भी यार हमें ये खोलना पड़ेगा, क्योंकि हमें अपनी जो बाइक है उसे भी बनानी है, पर थोड़ा बहुत पैसे कमाने के बाद। और यार अभी तो अपग्रेड गन बहुत कुछ खरीदना है यहाँ से, देखो यहाँ पे अपग्रेड गन भी खरीदनी है जो कि $250 की, अभी मैं ना कुछ भी नहीं बाय कर सकता। तो चलो ठीक है। और ये देखो यार, ये जो एजेंट आया है इसका पता नहीं क्या काम है भाई, गैस सिमुलेटर का गेम प्ले करो, गैस सिमुलेटर देखते हैं यार। और बाकी ये बंदा मेरे को अभी पता नहीं है किस काम का है, ये एजेंट मेरे को बताओ भाई क्या करने आता है, भाग गया वैसे एजेंट का, इसका पता ही नहीं भाई किस काम का एजेंट है, फालतू में आ जाता है हमारी दुकान में मुझे के। हाँ ठीक है भाई, इसको बेचते हम इसका सामान। कितने डॉलर बढ़ा रहा है अभी ये, $7 बढ़ाए हैं भाई इसने। भाई वाह, $14 प्लस करें, ठीक है जा भाई अभी तू, हम बीडिंग के लिए जाने वाले हैं अब, क्योंकि अब होने वाला है बीडिंग वॉर। तो चलो ये रहा हमारा गैराज, गैराज भी ओपन करना है अभी, और अभी चलते हैं हम बीडिंग वॉर के लिए। तो रेडी हो जाता हूँ पहले मैं अब चलने को बीडिंग वॉर में। तो ठीक है, एक्सेप्ट करते हैं इनकी जॉब और इनका सामान लेके आना है। अच्छा, 100 से प्लस डॉलर होने चाहिए मेरे पास, और मेरे पास अभी बहुत ज़्यादा पैसे हैं, टेंशन की बात ही नहीं है कोई यहाँ पे। तो चलो करते हैं ट्रैवल अंकल जी के साथ, और चलते हैं भाई एक और नई जगह जहाँ की काफ़ी सारा सामान हमें मिल सकता है। तो चलो, हेलो सबको, हेलो भाई। तो एक जगह तो हम घूम आए हैं, बाकी दूसरी जगह हमें बीडिंग करके इसे सामान को बाय करना पड़ेगा। अब देख लेते हैं कितना सामान हम
मतलब बेडिंग करने के बाद ढूंढ सकते हैं वहाँ। और यहीं पे हमें जीप मिली थी, शायद से जीप भी मिल सकती है, कार मिल सकती है, पता नहीं मेरे को। पर हाँ, जो सेम चीज़ हुई है वही होगा हमारे साथ भी, मेरे को इससे ज़्यादा उम्मीद नहीं है उसे। तो चलो अभी हम आ चुके हैं यहाँ पे ब्रिज के नीचे, और यहाँ ठीक है हमें सिखा रहा भाई ये। यहाँ बेडिंग होगी, तो ये बंदे खड़े हैं जो कि हमारे साथ बेडिंग करेंगे। ये भी वेट में खड़े थे, हमारे वेट में खड़ेंगे यार, और किसके वेट में खड़ेंगे वैसे ये। तो यहाँ पे दो मिनट यहाँ ना सामान भाई गंदगी उंदगी पड़ी रहती है ना, ये पैसा वैसा मिल जाता है, मैं थोड़ा पैसा भी कलेक्ट कर लूँ यहाँ से। देखो ये देखो कितना ज़्यादा कबाड़ पड़ा हुआ है यहाँ पे। हम भाई पैसा कलेक्ट करते हुए चलेंगे, एक भी सामान हम छोड़ने वाले बिल्कुल भी नहीं है। अरे भाई तू जा ना, ये पता नहीं कौन सी भाषा बोलते हैं यार, तुम्हें समझ आती है ना मेरे को समझाना, पता नहीं क्या बोलते हैं भाई ये। भाई ये वापस क्यों खेल रहे हो? हाँ तो वापस इसलिए खेल रहा हूँ, हमारी जो बाइक थी वो पूरी तरह से रेडी नहीं हुई, तो इसलिए मैं वापस खेलने में लगा हुआ यार। बाइक का ना एक टायर घूम गया है, जो कि मैं चाहता हूँ भाई हमारी बाइक ना पूरी तरह से रेडी हो जाए, तो इसलिए खेल रहा हूँ। बाकी और कुछ मैं स्टार्टिंग से इसलिए खेल रहा हूँ भाई, और किस लिए खेल सकता हूँ वैसे, हमारी बाइक ही रेडी नहीं हुई इतना मैं सोच के मतलब यार सोच के बैठा था कि जो हमारी बाइक है वो रेडी हो जाएगी, भाई बाइक रेडी ही नहीं हुई। यहाँ पे क्या है? ओ भाई यहाँ पे जगह है एक, वैसे इसके लिए मेरे को एक्स बाय करना पड़ेगा। दो मैं बीडिंग करता हूँ पहले, फिर ना उधर से बाय करूँगा एक्स, पहले ना बीडिंग कर लेता हूँ यहाँ पे ना, कितने रुपए में खरीदने वाले हैं। क्या हो गया भाई, $600 हाँ हमें प्लस मिले यहाँ पे। ठीक है भाई अब लगने वाला है बीडिंग का काम हमारा। ठीक है $125 की हमने बिडिंग लगाई है, और यहाँ पे पता नहीं है भाई साहब क्या बोलने में लगे हुए हैं, पर हम ये बिडिंग हारने वाले बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ज्यादा पैसे है मेरे पास अभी। नाइस ओपी ब्रो, थैंक यू भाई। ठीक है $250 की अभी हम ही आगे चल रहे हैं, हम पीछे नहीं है भाई, अभी भी $250 हमारे लगे हुए हैं अभी। अभी देखते हैं और ज्यादा कितना कौन सा बंदा प्लस कर भाई, ये तो रुक नहीं रहे यार। $500 की बिडिंग चली गई वैसे, भाई $650 की बिडिंग। तो ठीक है फाइनल ऑफर है ये $650, जो कि मेरे को लगता है हम ही जीतने वाले हैं, हम हारने वाले बिल्कुल भी नहीं है। तो चलो ठीक है यहाँ कंप्लीट करते हैं, फाइनली हम इसे जीत चुके हैं। तो ठीक है एक तो सामान हमने जीता भाई, ये वाला जो गैराज है ये हम जीत चुके हैं, और हाँ अब इसमें पता नहीं क्या क्या मिलेगा हमें देखना पड़ेगा। पहली बात देखो, बाइक का इंजन मिल चुका है, और एक टायर चाहिए बाइक का, वो मेरे को पता है कहाँ पे है, बाइक का टायर हम पूरा करेंगे। दो मिनट पहले ना थोड़ा बहुत सामान यहाँ से कलेक्ट करता हूँ। कितने हैं? $650 के आसपास है ना यहाँ पे। ठीक है मेरे पास डॉलर तो काफ़ी ज़्यादा है, अभी ना मैं एक्स खरीद लेता हूँ एक, और क्या खरीदना चाहिए, एक टॉर्च वैसे मेरे को खरीद लेना चाहिए। तो एक मैं ना पहले एक्स खरीद लेता हूँ, दो मिनट एक मैं एक्स बाय करता हूँ अभी, और मेरे को शायद से क्या बाय करना चाहिए, अभी इसका भी काम नहीं है, तो अभी मैं एक लाइट खरीद लूँ क्या। भाई इंटरनेट कैफे सिमुलेटर खेलो, खेलेंगे यार भाई, वो तो ना 2 आने वाला है उसका दूसरा, तो वो खरीदेंगे मतलब खेलेंगे हम, अभी तो मेरे पास पैसे नहीं है तो मैं टॉर्च नहीं खरीद सकता वैसे। तो ठीक है अभी मेरे पास एक्स है जिसका बहुत ही ज़्यादा यूज़ हो सकता है, तो अभी चल के ना पहले ना वो जो पीछे मैंने जगह देखी थी ना उसको देखता हूँ। यहाँ पे क्या पड़ा भाई, बेचने का सामान पड़ा भाई इधर, तो दो मिनट मैं इसे सेल करता हूँ, $3 मिलेंगे यार हमें इसके, देखा कितना ज़्यादा पैसा मिलता है मेरे को। तो यहाँ पे कुछ पड़ा हुआ है भाई, गोल्डन पेपर मिला हुआ है, और अब तुम्हें क्या बताऊँ कैसी ही आवाज़ आने वाली है, बहुत ही ज़्यादा गंदी, तो इसे उठा लेते हैं हम, और इसे उठा के चलते हैं अब, और क्या कर सकते हैं अभी। और चलो ठीक है गोल्डन पेपर हमने कलेक्ट कर लिया है, जो कि मेरे हिसाब से काम आ सकता है आगे चल के। तो ठीक है यहाँ पे बॉक्स छोड़ते हैं, और ये देखो ये जो छोटे छोटे आइटम्स हैं ना ये भाई रिपेयर के काम आ सकते हैं हमारे, और ये छोटे छोटे धागे भी मिले हैं, उसके नीचे क्या है कुछ ना कुछ तो होगा भाई। तो ठीक है यहाँ भाई बहुत सा सामान मिल रहा है मेरे को ऐसे, अभी तो ये शुरुआत है, आगे आगे देखो क्या क्या मिलता है हमें, काफ़ी सारा सामान मिलने वाला है यहाँ पे। हाँ ठीक है यहाँ ट्रैवल मतलब ट्रैवल करते करते ना यहाँ पे भी मेरे को एक जीप लेनी है, और हाँ शायद से यहीं पे हमें उस बाइक का जो हमारे पास बाइक है उसका टायर भी मिल सकता है। तो यहाँ पे लेना मैं ओपन करता हूँ, यहाँ कुछ पड़ा हुआ है क्या इसके अंदर, कुछ नहीं है भाई, बंद हो ना तू, तो यहाँ पे इसे तोड़ो, यहाँ कैंस पड़ी है कुछ,
इसको मैं भेजता हूँ अपने अंकल जी को, बोलता हूँ उठा के लेके जाओ। ये सारा ना सेल का सामान है जो कि हमारे स्टोर में जाके लगेगा, तो इसको भी उठाते हैं हम। यहाँ पे इसका काम कंप्लीट। यहाँ पे हमें वुड मिल चुका है थोड़ा बहुत, और यहाँ पे कुछ पड़ा है क्या? नहीं नहीं नहीं, तो ठीक है। यहाँ पे सब कलेक्ट करते हैं अभी। कैंस ये हो गए, ये क्या चीज़ है वैसे? बॉल का है, नहीं फ्लोर का मिला है हमें, तो ठीक है फ्लोर अपग्रेडेशन के लिए मिला है कुछ हमें। बाकी यहाँ थोड़ा बहुत सामान पड़ा हुआ है, इसे मैं सेल करता हूँ। यहाँ पे क्या पड़ा हुआ है भाई? लाइट का फ़ायदा ना तभी होता है कि अंधेरे में ना कुछ भी दिख जाता है, तो यहाँ ना मेरे को कुछ दिखता नहीं ना, फिर कोई फ़ायदा नहीं होता। दो मिनट, ये मेरे को ना एक सामान नहीं मिला यार, दो मिनट। एक सामान मेरे को मिलना चाहिए था, वो मेरे को मिला नहीं है। वो नीचे जाने पे मिलेगा क्या? ओ भाई कहाँ पे है यार वो सामान? ना नीचे का गेट उससे ही ओपन होगा। देखो ये वाला जो गेट है ना, इस पता नहीं कहाँ पे रखा हुआ है यार ये, ऐसे ये चलने वाला नहीं है। तो ढूंढना पड़ेगा क्या मुझे? पता नहीं यार कहाँ पर यार, ये रहा भाई। मैं सोच रहा हूँ पता नहीं कहाँ पे है। तो चलो ठीक है, हमारा जो इलेक्ट्रिक का काम है यहाँ से ओपन होगा, तो इस गेट को ओपन करते हैं। तो फाइनली ये गेट ओपन हो चुका है, तो चलो चलते हैं। ये रही वो जीप जिसकी मैं बात कर रहा था, और ये जीप ना हमारे भाई उसमें जाने वाली है, क्या कहते हैं उसे, हमारी शॉप में। तो ठीक है, हमारे गैराज में जाके खड़ेगी। तो अभी हम थोड़ा बहुत सामान कलेक्ट करते हैं। यहाँ पे कुछ वॉल है ऐसे, किसका है? वॉल का, फ्लोर का है? नहीं वॉल मिली हमें, तो ठीक है। अभी थोड़ा बहुत सामान मैं कलेक्ट करके यहाँ से लेके चलता हूँ। यहाँ पे देखो टैक्स पड़े हुए हैं भाई, जो कि हमारे काम के हैं, ठीक है। अरे ये भी काम की चीज़ है भाई, काम की चीज़ें अभी ना बहुत सारी मिल रही है इधर पे। तो ठीक है, अभी यहाँ पे मैंने काफ़ी सारा सामान भेजा है। ये स्टेयरिंग होगी, रेडियो हो गया, और ये गाड़ी का सामान है जो कि हमारे स्टोर में जाके लगेगा। के अंदर ओपन करके देखते हैं भाई, बहुत ज़्यादा अलमारियाँ हैं इसमें। तो कितने डोर्स हैं इसमें? चार डोर्स हैं जो कि मैंने ओपन करके देख लिया। बाकी मिला इसमें कुछ नहीं भाई, नीचे भी अभी एक रास्ता है जिसे कि हमें नीचे भी एक्सप्लोर करना है। तो चलो हम देखेंगे नीचे। बाकी ये पेट्रोल पम्प मिला, इसे ना ऐसे रिपेयर करना पड़ेगा। तो यहाँ पर एक कैन था, इसे तोड़ो। ये देखो भाई, सारा सामान हमारा ना बाइक का पूरा हो चुका है। तो ये रहा वो टायर जिसको हम ढूंढ रहे थे इतनी देर से, तो यही है जिसका कि काम ख़त्म होता है, और हमारी बाइक ना पूरी तरह से अब तैयार होगी। तो चलो पहले ना मैं यहाँ पे जितना सामान है पहले यहाँ पे कलेक्ट करता हूँ। जो जो मिलेगा मेरे को भाई वो लेके जाने वाला हूँ यहाँ से मैं। तो ये टायर को पहले रखो, और हमारी शॉप में भाई अब किसी चीज़ की कमी बिल्कुल भी नहीं होने वाली। तो ठीक है, यहाँ पे जितना सामान है कलेक्ट करते हैं। और अभी अंदर एक छोटा मोटा इन्होंने ना बैठने के लिए गैराज स्टेशन बनाया था, और जो सामान हमें लेके जाना था मेन, जिस चीज़ की हमारी जॉब थी, वो भी हमें मिल गया है। मतलब ये वाला जो गाड़ी का इंजन था, यही चाहिए था हमें, तो इसे लेके चलते हैं अब हम। बाकी इसे तो अभी भाई इसमें भी कुछ नहीं पड़ा। ठीक है, यहाँ पे एक सोफ़ा है, ये रहा ब्रिज गैराज कहते हैं भाई इसे, ब्रिज गैराज। तो एक टीवी पड़ा है, इसे रिपेयर करना पड़ेगा, जिस पे इस पर बैंडेज लगी है ना, तो इसे रिपेयर करना पड़ेगा भाई। यहाँ पे एक कॉमिक पेज मिला है, पता नहीं कॉमिक का क्या यूज़ होता है, मेरे को कमेंट में बताना तुम सब। और यहाँ पे एक फ्रॉग मिला है मेरे को, चलो इसको भी रखो अभी। इसके अंदर भाई कैंस पड़ी हैं, यहाँ पे देख रहे हो तुम सब भाई, सारे आइटम्स हैं, मैंने सब कलेक्ट कर लिए हैं अभी यहाँ पे। तो चलो अब चलते हैं हम अपने घर पे, तो अपने शॉप पे चलते हैं। और मेरे पास अभी $257 है, तो शायद क्या हो सकता है वैसे, 270 कितने थे, $257 में क्या होगा अभी देखते हैं भाई। स्ट्रीम बहुत कम बंदे देख रहे हैं, तो क्या हुआ यार, चलता है कोई नहीं, कम ज़्यादा से भाई कुछ नहीं होता। अभी हम मैं इस गेम को इसलिए खेलना चाहता था कि जिन्होंने ना देखी हो वो देखे भाई, कितनी ज़्यादा मज़ेदार गेम है ये। तुम क्या कहते हो वैसे भाई? जितनी भी मैं सीरीज़ देखता हूँ ना भाई, काफ़ी ज़्यादा मेरे को अच्छी लगती है गेम। बाकी देखते हैं आगे हम क्या क्या कर सकते हैं। अभी हमें अपनी, अरे भाई सब कलेक्ट कर लिया वैसे मैंने यहाँ पे, तो अभी हमें स्टोर पे चलना था अपने, तो स्टोर पे चलते हैं। हाय भाई इंटरनेट, भाई मैं बोल रहा हूँ इंटरनेट कैफ़े सिमुलेटर खेलेंगे पक्का, पर जो 2 आ रही है ना मैंने ना उसे रखा हुआ है लिस्ट में, बस उसे ना रिलीज़ होने दो फिर खेलते हैं। पहले ना मैं चल के सो लेता हूँ, फिर ना मॉर्निंग में काम करूँगा, और जो मॉर्निंग का ट्रैवलिंग का काम है वो करेंगे हम। अभी मैं ना चलता हूँ सोता हूँ। और हाँ, जो क्या कहते हैं, देखो मज़ा तो आता है इस गेम में ना, पता क्या बात है यार भाई, मिस्ट्रीज़ है बहुत सारी,
जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है, और एलियंस भी हैं जो कि भाई ओपी हैं, कभी भी नाचते हुए आ सकते हैं, एकदम डरा भी सकते हैं। घोस्ट है इसमें जो कि आगे देखने को तुम्हें मिल सकता है। सोच लो यार, बहुत सा सामान है इसमें, मतलब बहुत सी चीज़ें हैं जो कि मेरे को लगता है अदर गेम्स में शायद हों। मेरे को तभी यार अच्छी लगी। पहले ना मैं सोचता था इस गेम को कि हाँ ऐसी है भाई, पर भाई जब मैंने देखा ना इस गेम को भाई, काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी। वैसे मैं घर का सामान थोड़ा तोड़ लूँ क्या? हाँ तोड़ के चलते हैं, थोड़ा बहुत ना घर का सामान ना तोड़ ही लेते हैं। ठीक है, देखो बाइक का सामान भी आ चुका है। यहाँ अपना स्टोर ओपन कर लेता हूँ, दो मिनट। ठीक है, अपना स्टोर ओपन हो चुका है, और जब अपग्रेड होगा ना भाई फिर देखना स्टोर कैसा लगने वाला है। यहाँ से टेबल हटाओ पहले तो। ठीक है, यहाँ पे कितना सामान पड़ा है मेरे पास? बाइक का सामान पड़ा है अभी तो। यहाँ से भाई पहले ना ये अंकल जी हमारा सामान रखे स्टोरेज में। भाई मेरा नाम ले लो, तंजीन अहमद। ठीक है, सारा का सारा सामान आ चुका है यहाँ पे। एक कितना कितना सामान है भाई? बाइक का सामान हो गया, इंजन हो गया हमारे पास, जिस चीज़ के एक टायर हो गया। ठीक है, एक टायर हमारा कोने पे पड़ा है ना वो, और गैराज में एक गाड़ी भी आई होगी। दो मिनट दो मिनट, मैं ना पहले जितना सामान है ना थोड़ा लगा देता हूँ पहले इधर पे। यहाँ पे हो गया सामान, और कुछ नहीं लगा। और यहाँ पे देखो मेरे हिसाब से यहाँ पे एक चोर है, ये देखो ये भाई चोर है। भाई निकलना यहाँ से, क्या कर रहा है हमारी, मतलब यार यहाँ से चोरी करेगा भाई। तो ठीक है, इसे हम थोड़ा बहुत सामान जितना भी है हमारे पास बेचते हैं अभी। तो इसका प्राइस $4 प्लस करा इसने, थोड़ा बहुत और प्राइस भाई प्लस कर ले। ठीक है ठीक है यार, $3 भाई, इससे अच्छा $4 कर देती वही ठीक था। पर चलो ठीक है, $11 इसने प्लस करे हैं, और काफ़ी ज़्यादा खुश हो के ये लड़की गई। आई एम कमिंग। ओके ठीक है भाई, यहाँ पे जितना सामान रखा गया है उसे हम सेल करेंगे, और जो हमारे पास छोटे छोटे सेल्फ हैं ये उन्हें भी हम अपग्रेड करेंगे। पर गाड़ी बेचने के बाद हो सकता है, वैसे मैं ना पहले गाड़ी बेचूंगा ना फिर देखता हूँ। थोड़ी सी चीजें अपग्रेड करता हूँ अपनी गाड़ी से, मतलब यार गन खरीदनी पड़ेगी अपग्रेड वाले भाई। ये तो माइनस करेगा, माइनस कर दिया भाई $8 ने, इतना अच्छा प्लस करे थे वैसे। भाई नहीं बेचनी हमने, नहीं बेचना, नहीं बेचना हमने, हमने थोड़ा पैसा कमाना है भाई, गंवाना है यहाँ से। तो ठीक है, $38 दे रही है लड़की, हम देखते हैं इसका भाई यार एंड पे ही जाके क्यों रुकता है ये। माइनस पे कर दिया यार इसने भाई, रहने दे, मैंने नहीं बेचना, निकल निकल तू भी निकल। तो हम देखने जाते हैं हमारी जो जीप है वो हमारे गैराज में, ये देखो यहाँ पे खड़ी है, वो भी इसका प्राइस क्या है? $1200। तो भाई इसका प्राइस जब चेंज होगा तो सोच लो कितना ज़्यादा हो सकता है। और इसको ना मैं सोच रहा हूँ क्यों ना लगी तो यार, कोई ख़रीदने आए तो मैं इसे ना बेच देता हूँ, पर ख़रीदने नहीं आ रहा अभी कोई। तो अभी ना यहाँ मैं वेट कर रहा हूँ भाई, कोई तो कस्टमर आया यार यहाँ पे। अभी ना इस सेल्फ पे कुछ नहीं पड़ा, तो मैं सेल्फ के लिए सामान ढूंढ के लाता हूँ। तो सेल्फ ना हमारा खाली सा था, और सारा रिपेयरिंग वाला काम है यार यहाँ पे। तो अभी ना सारा काम हमें खुद करना पड़ेगा, मतलब असेंबल करना पड़ेगा सामान, रिपेयर करना पड़ेगा, और भी बहुत से सामान है। चलो ठीक है, अभी ना मैं इसको इसका सामान बेचता हूँ। अभी भाई हमें प्लस पे लेके आना है इसे हरे। ओ ठीक है भाई, अब पैसे प्लस हुए ना, अब काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। ओ भाई $38 प्लस करें इसने। तो ठीक है, इसको इसका सामान सेल करते हैं $200 में। भाई ये जो रिम है ये लेके गई है, तो सोकर कहते हैं ऐसे, सोकर है वो। तो ठीक है, इस भाई इसके पास तीन चार हैं हमारे पास। ठीक है, प्लस कितने डॉलर करेगी हमारे पास ये तो देख लेता हूँ मैं एक बारी। हमें वाली गाड़ी भी बेचनी है, वो भी अच्छे प्राइस में अगर बिक गई तो मान के चलो यार $1200 के हमें अच्छे खासे प्राइस मिल सकते हैं जी। भाई तीनों बार $8 ने प्लस करे, तो ठीक है यार ले जा तू, ले जा पैसे तो प्लस करे इसने। बाकी यार इस गाड़ी को कोई ख़रीदने नहीं आ रहा अभी भाई, इतनी अच्छी गाड़ी लेके आया हूँ, कहाँ गायब होगी गाड़ी, कहाँ गई भाई? दो मिनट शायद से ना यहाँ यहाँ, अच्छा ठीक है मैं ना उसको कहीं पे भी लगा सकता हूँ गाड़ी को। वही सोच रहा हूँ मैं, गाड़ी कहाँ गायब होगी भाई। ठीक है भाई, यहाँ पे हमारी गाड़ी आ चुकी है, और काफ़ी ज़्यादा वैसे गंदी तो गाड़ी है यार। और यहाँ देखो भाई, ये बिजनेसमैन लेके जाएगा बंदा। ठीक है, हम इसको गाड़ी बेचते हैं, और ये हमें $120 प्लस में दे ही रहा है पहले से। तो ठीक है, इससे हम और कोशिश करते हैं बढ़ाने की भाई, प्लस $120 प्लस करें यार, एक चांस और है, मैं इससे बात कर सकता हूँ। नहीं भाई, इससे ज़्यादा पैसे नहीं देगा। चलो ठीक है, $1400 के अराउंड इसने मेरे को दिए हैं। अभी ना मेरे को कुछ सामान है जो कि मैं अपना कर लेता हूँ, और यहाँ ना मैं बाइक बेच सकता हूँ, मतलब बाइक को असेंबल कर सकता हूँ। तो अभी बाइक को भी असेंबल करेंगे, थोड़े बहुत पैसे कम, $2000 तो हो चुके हैं मेरे पास वैसे, बाकी देखना पड़ेगा यार इधर। अभी ये भी सामान अपग्रेड करना है,
और असेंबल वाला अपग्रेड करता हूँ यार, असेंबल वाला अपग्रेड कर लूँगा तो फ़ायदा है उसमें। इसे क्या लेना है भाई, इससे मैं बात करता हूँ दो मिनट यार। इनसे ना बातचीत करके ना पैसा बढ़वाना पड़ता है, एक तो बहुत बड़ी बात तो ये है कि भाई इनसे पहले पैसा बढ़वाओ, अपने आप पैसा लगा के आना चाहिए इन्हें। वैसे ले भाई, इसने तो माइनस कर दिया उसका। चलो ठीक है, $4 प्लस में दे दिया तो इसे ले जाने दो। अभी हमारे पास क्या था, कहाँ गया भाई हमारा अपग्रेड वाला सामान, कहाँ गया? तो देखो यहाँ से ना मैं इसे अपग्रेड कर सकता हूँ। ज़ीरो प्राइस में क्या चीज़ है वैसे, टूटा हुआ मिलेगा क्या? नहीं, टूटा हुआ नहीं चाहिए भाई हमें। तो अभी ना यार इन्हें अपग्रेड तो कर दूंगा, पर फ़ायदा भी है ये। देखो एजेंट भाई, एजेंट से मैंने बात ही नहीं करनी, एजेंट को भगाओ यहाँ से। तो मैं ना अभी असेंबल वाला सामान अपग्रेड करने जा रहा हूँ। तो यहाँ पे ठीक है, अपग्रेड कर लिया हमने और अपनी बाइक को अब बनाएंगे हम। तो ठीक है, यहाँ पहले एक टायर पड़ा था मेरे पास, टायर लगाऊँ यहाँ पे। और भी सामान पड़ा हुआ है जो कि मेरे को स्टोरेज से लेके आना पड़ेगा। अभी इस भाई साहब को क्या चाहिए? ठीक है, इसको स्टेयरिंग चाहिए भाई। काफ़ी ज़्यादा काम काजी बंदा लग रहा है, पूरा हेलमेट वेलमेट लगा के आया भाई ये तो। $2 तुझे भाई किस चीज का गम है, तेरा तो फायदा है भाई। टू मच और पैसे इसने माइनस कर दिए। चल कोई नहीं, ले जाते हैं यहाँ से हमारा जितना भी सामान है। अभी हमारा स्टोर काफ़ी ज़्यादा चेंज भी होगा, पर चलो ठीक है। अभी सामान सारा, हाँ सामान स्टोरेज में है। तो अभी ना मैं लेके जाता हूँ, पहले बाइक होगी ये, बाइक का ठीक है, बाइक का पार्ट है, इसे पहले ना उठा के लेके चलो। हमें अपने मतलब अपने गैराज में लेके जाना है और इसे बनाना है अभी। तो ठीक है, अभी ना मैं इसे तोड़ता हूँ और इसे उठाओ कंप्लीट भाई, यहाँ से निकल ना। तो ठीक है, फाइनली थोड़ी बहुत हमारी बाइक है जो कि रेडी हो चुकी है। अभी और भी असेंबल होना है इसने। और यहाँ पे क्या पड़ा है वैसे भाई, यहाँ फ्लोर अपग्रेड का सामान पड़ा हुआ था शायद से ना, इसमें भी हो अभी। हाँ ये देखो, ये देखो वॉल अपग्रेड का उसका है। हाँ ये तो मुझे लग ही रहा था, मैं भूल गया था इसे वैसे। तो यहाँ कोई आया है क्या? हाँ हमारे स्टोर पे एक बंदा आया हुआ, तो इसको मैं ना इसका सामान बेचता हूँ भाई। $61 दे रहा है वैसे, तो थोड़ा बहुत हाँ $5 भाई प्लस करें इसने, थोड़ा और करेगा? नहीं नहीं, और नहीं करने वाला ये। तो हमारी बाइक है जो कि रेडी होने वाली है। तो ठीक है, एक भाई ये स्टोर में दोबारा चला गया, दो मिनट निकालता हूँ इसे दोबारा से। तो अभी इसे भी लेके जाने वाला हूँ और हमारी बाइक रेडी होगी। उस टाइम ना मेरा टायर जो था वो घूम गया, अब बस एक इंजन रह चुका है जो कि इसे पूरी तरह से हम कंप्लीट कर लेंगे अपनी बाइक को। और यार स्टोर में एक बंदा भी आया जो कि मेरे को चल के अभी देखना है। तो चलो, ये रहा उसका साइलेंसर जो कि काम आने वाला है, इंजन है एक तरफ से शायद से ये भी। तो ठीक है, फाइनली हमारी जो बाइक है वो रेडी हो चुकी है। तो चलो अभी ना मैं बाइक को असेंबल करता हूँ अच्छी तरह यहाँ पे ना, पहले इससे मैं बात कर लूँ ये क्या लेना है। ठीक है, $6 प्लस दे रहा है इस चीज़ के, रिम लेने हैं टायर के ये वैसे। नहीं भाई, $6 प्लस देगा। ठीक है ले जा तू, अभी अभी ले जा भाई, तू ले जा यहाँ से सामान। और ये क्या फालतू का सामान रखा हुआ है यार मेरे यहाँ पे, जो भी है पर मैंने इसे तोड़ दिया। और यहाँ देखो, जो हमारी बाइक थी वो पूरी तरह से कम्प्लीट हो चुकी है। और हाँ, अब इसको असेंबल करते हम लगाते हैं भाई अपने यहाँ पे, हमें लगानी चाहिए। ये देखो भाई, हमारी जो बाइक थी वो असेंबल हो चुकी है। और यहाँ पे क्यों नहीं लग रही है? लग भाई लग, अरे लगना यहाँ पे, मुझे सेल करनी है मैंने भाई। अरे लग, पता नहीं लग क्यों नहीं रही, दो मिनट देखूँ क्या कुछ सीन है क्या इसका। नहीं यार, यहाँ से गायब भी नहीं हो रही। इसे मैं असेंबल करके तो ले आया हूँ, बाकी ये लग क्यों नहीं रही अभी देखना पड़ेगा मेरे को। इसे सीधी करूँ क्या भाई? दो मिनट सीधी तो होगी ये भाई, इसे ना बाहर ले जाके सीधी करना पड़ेगा लग रहा है। तो ठीक है, सीधी हो जा, सीधी हो गई। वैसे यार थोड़ी सी टेढ़ी होगी वैसे, इसे थोड़ा यहाँ रखते हैं हम। यार यहाँ से आ जाना चाहिए वैसे। इसे आइटम रोटेट स्क्रॉल, यहाँ रखूँ कैसे दोबारा? भैया आ कैसे निधि भाई, ट्रेडर लाइफ सिमुलेटर खेलेंगे यार। ट्रेडर लाइफ सिमुलेटर का एपिसोड एक निकालता हूँ मैं, सोच रहा हूँ मैं भी। अभी ना पहले मैं इस गाड़ी का कुछ करूँ यार, इस गाड़ी ने परेशान करा भाई मेरे को अभी। भाई क्या सीन है T2 ट्रांसपोर्ट? ठीक है, इसको ना हम अच्छा ठीक है अपनी मतलब स्टोरेज में भेजते हैं। और स्टोरेज में भेजने के बाद देखते हैं क्या सीन है भाई इसका। यहाँ तो अंदर तो नहीं लगने वाली वैसे ये, तो अभी एक कस्टमर भी आई है वैसे हमारे स्टोर पर। भाई यार कम ही क्यों होता है यार, हमेशा मैं हार जाता हूँ यार इसमें यार। ठीक है, अभी से इसने मैं ही सेल करता हूँ। ठीक है, लेके जाता हूँ। अरे भाई बाइक यहाँ कैसे लग गई? ओ भाई
बाइक मैंने सोचा था कि वहां जाके लगेगी, पर बाइक ना यहाँ पे लग गई है। चलो ठीक है, कोई लेने आना होगा, जिसे भी लेना होगा तो वो आके ले लेगा। अभी ना मैं और देख लेता हूँ भाई आगे कहाँ ट्रैवल करने जाना है अभी, और कहाँ का प्लेस मिला है। वैसे हमें अभी जाना है, इंजन मैंने सेंड नहीं करा अंकल जी को। ठीक है, $450 प्लस मिलेंगे मेरे को इसमें। मैंने सेंड कर दिया अंकल को। वैसे अब कहाँ की जॉब है हमारे पास। अच्छा, ये रिंग लेके आनी है हमें, और हमें कहाँ जाना है अभी मेरे को ना चेक करना पड़ेगा उस जगह को। तो ठीक है, अभी ना मैं चेक करूँगा उसको थोड़ी देर बाद। अभी ना पहले इस बाइक को भी सेल कर देंगे। इस बाइक को देख लो भाई, यही बाइक थी जिसका कि टायर नहीं मिल रहा था हमें सीरीज़ में। पर चलो भाई, तू बाइक बाइक कहाँ से चोरी करने आ गया तू यहाँ पे? पता है बाइक कितनी ज़्यादा महंगी है, और ये बाइक चोरी करने आया भाई, ऐसा तो मैं करने नहीं दूंगा पूरा। चलो ठीक है, इसका सामान इसको दे के भेजते हैं भाई। 31 पार्ट भाई लाऊंगा, रुक जाओ भाई, ट्रेडर का पार्ट लेके आएंगे हम। ठीक है, अभी ना मैं बान फाइंडर खेलने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा है, तो मैं बान फाइंडर खेलने में लगा रहता हूँ। तो ठीक है, इससे भाई काफ़ी ज़्यादा पैसा मिल रहा है हमें। तो टायर का $38 टायर का $17 प्लस दे के गई है वो लड़की। तो अभी मैं वेट करने में लगा हुआ हूँ कि हाँ और भी आ जाए सामान लेके। मतलब यार ये बाइक है जो कि $600 की सेल हो जाए हमारी, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। और धीरे धीरे करके भाई ये लड़की कहाँ भाई कहाँ खड़ी है? ठीक है, 600 भाई, $600 पूरे दे रही है तो मेरे को कुछ डॉलर $60 प्लस करें हैं। तो ठीक है, अभी और पैसे भाई। ठीक है ठीक है ठीक है, इसने काफ़ी ज़्यादा डॉलर, $810 की मतलब गाड़ी के प्राइस में लेके जा रही है। वैसे ठीक है भाई, वो जो था हमारे पास उसे मैंने सेल कर दिया है। और फाइनली अब हम बहुत सी चीज़ें अपग्रेड कर सकते हैं, पर मैं सोच रहा हूँ क्यों ना अभी भी थोड़ा और पैसा बनाया जाए और फिर अपने स्टोर को अपग्रेड करा जाए। पर हाँ, रिपेयर की चीज़ है ना, जो यहाँ पे रिपेयर का काम है उसे मैं अपग्रेड करता हूँ। दो मिनट भाई, यहाँ पे ना ये भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है वैसे। तो ठीक है, इसे मैंने रिपेयर कर लिया। और एक चीज़ और भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, वो ये क्लीनिंग स्टेशन है अभी, इसे रिपेयर करो। तो ठीक है, अभी ना मैंने इसे भी रिपेयर कर लिया है। और देखो अब मैं बताता हूँ इसका काम क्या है। भाई आप ट्रेडर बहुत अच्छा खेलते हो, थैंक यू भाई। खेलेंगे यार ट्रेडर, मैं बोल रहा हूँ पक्का एपिसोड, कल या शाम तक वेट करो। मैं ना पता क्या बताना नहीं चाहता, क्योंकि मैं खुद उस वक्त पे काम नहीं कर पाता। तो अभी चलो इसको हम क्लीन करते हैं भाई। डॉल है इसको कि हमें क्लीन करना है, तो यहाँ पे आना भाई। ठीक है, इस डॉल को हम क्लीन करते हैं अभी अच्छी जगह से, हर जगह से भाई क्लीन करके इसे भेजते हैं हम। इसके हाथ काफ़ी ज़्यादा गंदे हैं वैसे। ठीक है, ये हो चुकी है साफ। अभी इसको यहाँ यहाँ कहाँ खड़ाना है, यहाँ खड़ाते हैं इसको हम। और क्या क्या पड़ा है हमारे पास अभी क्लीन होने के लिए? अभी रिपेयर का भी सामान पड़ा है बाकी। ये कैट है, इसको हम क्लीन करते हैं यहाँ पे, दो मिनट। ठीक है, इसे यहाँ से क्लीन करके भेजेंगे भाई हम अच्छी तरह। ठीक है, वापस मूड भाई, वापस मूड क्लीन करना है फिर को अभी। ठीक है, फाइनली अभी क्लीन हो चुकी है। तो $45 की थी इसको ये। अच्छा, ये वाले सेल्फ पे लगेगी। और क्या क्या है, व्हाट इज़ योर नेम? मेरा नाम भाई बताऊंगा यार, थोड़ा ना वेट करो, नाम तो करेंगे रिवील। वैसे मेरा नाम बहुत बार ही रिवील भी हो चुका है, पर हाँ करेंगे, अच्छी तरह रिवील करेंगे और ज़्यादा। पहले से सीधा करूँ पेट्रोल पंप को, ये देखो गैस सिमुलेटर भाई, यही है वो सामान जिसको कि मेरे को रिपेयर करना है। दो मिनट दो मिनट, इसे ना मैं ठीक करता हूँ पहले। और कहाँ से गंदा पड़ा है ये, अभी यहाँ से ख़राब है और कहीं भाई। अभी मेरे पास शायद ठीक है, यहाँ से बन जाएगा, बन जाएगा। तो फाइनली हमारा ये भी बन चुका है। और मेरे पास ना अभी रिपेयर का सामान ज़्यादा नहीं पड़ा, क्योंकि मैंने वो बॉक्सेस ना कम ही थे, तो इस करके तोड़े नहीं हैं। ठीक है, हमारा स्टोर ओपन था ना, यहाँ से क्लोज्ड हो गया था। अच्छा, सामान नहीं था ना, इस करके ना स्टोर जो हमारा था वो क्लोज्ड हो गया। पर चलो कोई नहीं, अभी ये डॉल है यहाँ पे जो कि $16 की है। इस डॉल को तो मन कर रहा ना फेंक दूँ उठा के यार, भाई $16 की डॉल है। तो देखो यहाँ पे ना ये रे अपग्रेड के लिए, जो कि हम अपने स्टोर को अपग्रेड कर सकते हैं। यहाँ पे देख लो भाई, काफ़ी ज़्यादा कलर्स हैं, मतलब वॉल्स हैं अभी, मतलब इतने ज़्यादा वॉल्स नहीं पड़े, थोड़े बहुत वॉल्स हैं जो कि हम अपग्रेड कर सकते हैं, बाद में करेंगे। वो फ्लोर नीचे का है, वो भी अपग्रेड होगा। ठीक है, इसको भाई ये मेरे को $16 प्लस दे रहा है इस चीज़ के, तो अभी देख लेता हूँ मैं इस चीज़ को फेंक के। तो ठीक है, हमें बस इतने ही पैसे देगा भाई ये। उसकी डॉल को देखता हूँ दो मिनट, ये डॉल लेने आई है $16 की। भाई मैं तो इसको ना फ्री में डॉल दे दूँ सच बोलूँ तो। चलो कोई नहीं, थोड़ा बहुत डॉल से पैसा मिल रहा है तो कमा लेते हैं हम भाई। काफ़ी $3 प्लस दिए बस इसने, ले जा भाई तू खुश रह, तू इसे लेके जाए यहाँ से। मतलब कबाड़ सा मेरे को नहीं पसंद ये कबाड़। तो अभी एक टीवी बचा हुआ है वैसे, यहाँ से टीवी उठाओ, टीवी को ना रिपेयर करके इसको भी सेल करता हूँ, देखता हूँ कितने ज़्यादा पैसे मिलने वाले हैं वैसे हमें।
ठीक है, ऐसे हम रिपेयर यहाँ पे करते हैं अभी इसका। भाई शीशे पे हमें ठीक है डॉर लगा रहे हैं, तो फाइनली यहाँ से बना दिया। यहाँ पे लकड़ लगेगी और यहाँ पे क्या लगना है, यहाँ पे भी भाई वुड मिलना है, तो फाइनली ये भी पूरी तरह से कंप्लीट और अब जाएगा ये हमारे स्टोर में। तो चल भाई स्टोर में चल। अभी कौन आया, ये एजेंट आया, दो मिनट इसको ना पहले यहाँ लगाऊँ। नहीं एजेंट नहीं है भाई, ये एजेंट के कपड़ों में आया है। भाई पॉपी प्ले टाइम खेलो, ठीक है पॉपी देखते हैं हम क्या गेम है भाई, पॉपी को भी चेक करेंगे, खेलेंगे उसे भी। अभी तो मैं बान फाइंडर खेलने में लगा हुआ हूँ, $54 में बाय करने आया था, ठीक है इसको हमने इसका सामान सेल कर दिया है। और अभी ये टीवी कितने का था, $200 का है ना, कोई लेके जाएगा क्या इस टीवी को? और इसमें अभी स्टोरेज में हमारे कुछ पड़ा था नहीं भाई, स्टोरेज हमारा पूरा खाली हो चुका है इस टाइप, और हमें दो चीज़ें अपग्रेड कर ली हैं वैसे जा मान के चलो तो। बाकी तुम बताओ मज़ा आ रहा है इस गेम में या नहीं आ रहा? सही में वैसे मेरे को ना इस गेम में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है, अभी ये अपग्रेड हो जाएगा ना अच्छी तरह और ज़्यादा मज़ा आने वाला है इस गेम में। और भाई ये बंदा ना सबसे फनी लगता है मेरे को वैसे, क्योंकि ये हूँ के अलावा और करता ही नहीं कुछ। ठीक है भाई टीवी इसको सेल कर दिया है, और जो हमारा स्टोर है ऐसे क्लोज, देखो क्लोज हो चुका है ना हमारे पास, क्योंकि कोई सामान ही नहीं बचा बेचने के लिए। तो अब करते हैं हम दूसरी जगह ट्रैवल जहाँ हमें करना चाहिए। तो ठीक है सेकंड जॉब है हमारी, कौन सी जगह है वैसे मेरे को देखना पड़ेगा इस जगह को। रेड बान में गया था अभी मेरे को, मैं यहाँ पे भी जा चुका हूँ। तो ठीक है यहाँ पे ना क्विट वुड है, और यहाँ पे पता नहीं क्या क्या मिल सकता है हमें, तो चलते हैं जल्दी अंकल के साथ रेडी होकर। भाई आप भाई पक्का खेलेंगे, ट्रेडर की चिंता ना करो यार, ट्रेडर पक्का खेलेंगे ब्रो। सॉरी कुछ काम आ गया था इसलिए चला गया, कोई नहीं भाई अभी गेम कंटिन्यू चलेगी जब तक, जहाँ तक हमने खेली है ना, मतलब अपना स्टोर अपग्रेड कर लिया था पूरी तरह, वहाँ तक ना मैं इसे पूरा खेलने वाला हूँ, और उसके बाद मैं इसे सीरीज टाइम में स्टार्ट करेंगे। वो जो मेरी बाइक थी ना वो पूरी बनी नहीं थी, तो इस करके ना मैंने भाई उसको कंटिन्यू, मतलब यार उसको कंटिन्यू तो करता पर वो बाइक वहीं कोने में पड़ी हुई थी, और काफ़ी ज़्यादा पैसे लगा के मैंने स्टोर को भी अपग्रेड कर दिया। पर हाँ अब हम धीरे धीरे अपने स्टोर को अपग्रेड करेंगे इसमें। तो ठीक है यहाँ पे काफी सारा सामान मिला है, काफी ज्यादा अंधेरा है, तो मैं अभी ना एक लाइट बाय करता हूँ, और इसकी भी जरूरत पड़ने वाली है वैसे, इसकी जरूरत पड़ने वाली है, थोड़ा बहुत सामान पड़ने वाली है। तो ठीक है बहुत सारा सामान खरीद लिया मैंने, और अभी हमें इसे खोलने के जाना पड़ेगा। अभी और कुछ पड़ा है यहाँ, गंद गुंद पड़ा हो कहीं पे चेक कर लेना चाहिए, वहाँ को एक रास्ता है। और यहाँ पे ना अभी मैं इसको भाई ये ना ये फालतू का जो सामान है यहाँ पे मैं तोड़ के रखने वाला हूँ। यहाँ पे देखो यार नीचे से भी जाने का रास्ता था, अगर मेरे पास एक्स ना होता तो मैं नीचे से भी निकल सकता था। और अभी ना मैं लाइट भी जला लेता हूँ, भाई मैं टॉर्च भी बाय करके आया हूँ अभी यहाँ पे, जो कि मेरे को अंधेरे में ना बहुत कुछ दिख सकता है। यहाँ पे देखो कितना ज़्यादा अंधेरा था, अगर मैं टॉर्च ना बाय करता सोचो क्या क्या देख पाता क्या नहीं देख पाता। यहाँ पे गंद पड़ा हुआ, दो मिनट ये कैन क्या कर रहा है यहाँ पे, ठीक है इसे तोड़ो। और यहाँ पे ये किस चीज़ के काम, ये ओपन ही होगा क्या, मेरे को तो लगा भाई ओपन होगा। तो चलो ठीक है यहाँ पे एक मिरर है जो कि किसी काम का नहीं हमारे, इसके लिए एक की ढूंढना पड़ेगा हमें, जो कि हम ढूंढ लेंगे जल्दी ही। तो अभी इसे ओपन करो, इसे तोड़ो, ये नहीं बिकेगा। तो ठीक है यहाँ पे अभी कुछ भी नहीं है, हमें ऊपर चढ़ के देखना चाहिए और क्या क्या सामान है इधर पे। तो ठीक है यहाँ बॉक्स बुक्स पड़े हुए हैं, यहाँ पे कुछ सामान है जो कि पता नहीं भाई, इसे रिपेयर करना पड़ेगा, रिपेयर करने के बाद पता लगने वाला है किस चीज़ का सामान है। अभी मैं ऊपर जा सकता हूँ यहाँ पे, नहीं नहीं ऊपर नहीं जा सकता मैं यहाँ पे, तो इसे तोड़ो। अभी यहाँ पे जितना सामान मिलेगा भाई कलेक्ट करने वाला हूँ। और यहाँ पे क्या क्या और पड़ा है भाई, ठीक है कैंस पड़े हैं, बॉक्स पड़े हैं जो कि मैं तोड़ के भाई ने कलेक्ट करने वाला हूँ। यहाँ पे एक कंप्यूटर मिला है, इसे असेंबल करना पड़ेगा, और असेंबल करने के लिए मुझे माउस कीबोर्ड और भी सामान चाहिए। और ये रही वो की जो कि हमें मिल चुकी है ऊपर काफ़ी ज़्यादा आसानी से। और मैं कहीं को यहाँ ऊपर जा सकता हूँ क्या, नहीं नहीं ऊपर नहीं जा सकता मैं। अगर तुम्हें कुछ पता लगे तो बता देना भाई मुझे, गेम में काफ़ी कुछ है वैसे जो कि भाई पता याद ही नहीं रहता, मतलब ऐसी ऐसी इन्होंने जगह पर छुपाया रहता है जो कि भाई मिलता ही नहीं है। यहाँ पे देखो मेरे को एक ना वो मिला है भाई, एक पोस्टर मिला है, तो इसे ये ओपन नहीं होगा। ठीक है मैंने इसे तोड़ दिया। यहाँ पे एक सामान मिला है मेरे को जो कि इसे बंद करो। और क्या पड़ा है इधर पे, ठीक है इसे हम सेल करते हैं। यहाँ पे भाई गंद कूड़ा काफ़ी पड़ा मिल जाता है हमें। यहाँ पे एक मुकुट मिला है जो कि मैं ट्रक में बेच सकता हूँ अपने। यहाँ पे क्या है,
ठीक है यहाँ पे कलेक्ट करो ये सामान, इसे भी कलेक्ट करो, और क्या है यहाँ पे? ठीक है यहाँ पे पीछे मैंने सामान ही नहीं देखा यार, इतना सारा सामान पड़ा हुआ है पीछे की तरफ। बाकी हाँ कॉमिक्स का तुमने बताया नहीं यार, कॉमिक्स क्या काम आती है? भाई बिग फैन ओपी वीडियोस, थैंक यू भाई। मेरे को बताओ जो कॉमिक्स है हमारे पास वो किस काम आती है हमारे? ठीक है इस गेट को ओपन करो और जितना सामान मिला है वो अपने स्टोर में चल के लगाएंगे। अभी ना इसको तोड़ता हूँ मैं, दो मिनट भाई। यहाँ पे ना यही है वो आयरन कहते हैं इसे, आयरन के यूज़ में आ जाता है यहाँ पे। तो ठीक है इसे सेल करो यहाँ पे। अभी यहाँ ना एजेंट्स खड़े हुए हैं, बिना बात के खड़े हुए हैं। वैसे एजेंट्स का ना यहाँ कोई काम नहीं है, पर पता नहीं क्यों खड़े हुए भाई। तो यहाँ क्या पड़ा है यहाँ पे? दो मिनट इसे भी मैं भेजता हूँ। अभी यहाँ पे ना सामान पड़ा था, ठीक है इसे मैंने भेज दिया है वहाँ पे, अपने स्टोर मतलब अपनी गाड़ी में भेजा है। देखो ये खड़ा है वो बंदा, पता नहीं इसका क्या काम है भाई, फालतू में ना यहाँ पे खड़ा हुआ है। इसके ना इसके तो खोपे में मन कर रहा है दे दूँ सर पे, भाई गुस्सा हो रहा है हमारे पास। हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, इसे क्या बताएं अब हम? तो ठीक है यहाँ पे हमें चाहिए एक ये, क्योंकि इसे हम जल्दी जल्दी खोजते हैं और इसमें क्या मिलने वाला है हमें देखते हैं। भाई क्या मिला? टॉयलेट सीट मिली है एक, तो ठीक है इसे मैंने ना अपने से चढ़ा लिया है। अभी और क्या सामान है इधर पे मैं कोने, भाई यहाँ पे ना ऐसी क्या चीज़ है, ये वॉल अपग्रेड करके मिलनी है, मतलब यार अपने स्टोर में हम अपग्रेड कर सकते हैं कुछ भी। और भी आगे सामान देख लेते हैं हम, और क्या क्या सामान हमें देखने को मिलने वाला है यहाँ पे ना। दो मिनट, यहाँ बॉक्सेस पड़े हैं, टेबल पड़ा है, यहाँ हम बैठने नहीं देंगे भाई ने, ठीक है। और भाई लाइट टॉर्च नहीं, टॉर्च तो जल रही है हमारी। अभी मेरे को ऊपर भी जाना है और ऊपर जाके देखना है कि और क्या क्या है यहाँ पे। ठीक है यहाँ पे एक मेरे को वॉल अपग्रेड के लिए मिला, और सामान क्या क्या है इधर पे? ये क्या चीज़ है भाई, कुछ है ये, सैंपल करना पड़ेगा मेरे हिसाब से ये भी सामान, क्योंकि ये मेरे को पूरा नहीं लगा। और यहाँ पे एक मैट पड़ा है जो कि फालतू का रखा हुआ था यहाँ पे, हमें पैसे कमाने के लिए ही रखा हुआ था, जो कि मैंने सेल कर दिया भाई। तो ठीक है ऊपर चलते हैं और देखते हैं ऊपर क्या क्या सामान है अभी के लिए। और यहाँ पे ना कोने पे तो कुछ नहीं दिख रहा अभी मुझे, और क्या भाई ये देखो ये बंदा कोने पे पता नहीं क्या कर रहा है। इसके तो मन भाई ये हमसे पूछेगा यार क्या कर रहे हो तुम। ठीक है पहले ना हम इस वाले घर को हम पूरी तरह से देखते हैं, हॉरर हाउस की तरह है ये घर भी। और इसको देखने के बाद क्या है यहाँ पे, यहाँ मेरे को एक टेबल दिखा इधर पे, क्या हो सकता है? दो मिनट, यहाँ कैंस भी पड़ी हैं थोड़ी बहुत, तो कैंस तो मैंने कलेक्ट कर लिए अभी। बाकी जल्दी से हम ना एक बारी चलते हैं, क्या लिखा भाई आप कल ट्रेडर लाइफ सिमुलेटर लाना? ठीक है आज क्या मैं आज ज़रूरी होगा, मतलब कल से बढ़िया आज अगर हो सकेगा तो मैं आज कोशिश करूँगा कि ट्रेडर का शाम तक मैं डाल दूँ एक एपिसोड, ट्राई करते हैं। क्योंकि मैंने इंस्टॉल मैंने डिलीट कर दी थी वैसे गेम, क्योंकि कोई अपग्रेडेशन नहीं दे रहे थे वो ना कुछ, तो इसलिए मैंने उस गेम को ही डिलीट कर दिया था। पर हाँ जितना मेरा जो भी स्टोर का डिलीट हो जाता है ना वो सारा का सारा सामान आ जाएगा वैसे, मुझे जहाँ तक लगता है। तो ठीक है इसे यहाँ से कलेक्ट करो, अभी मेरा काफ़ी बहुत सामान कलेक्ट हो चुका है यहाँ पे। बाकी और देख लेता हूँ भाई ये क्या चीज़ है, इसे तोड़ो, फालतू में रखा गया है वैसे। यहाँ पे एक अलमारी है, अलमारी के अंदर एक फ़ोटो है गंदी सी वैसे। चलो कोई नहीं यहाँ पे कलेक्ट कर लिया हमने सामान। और क्या पड़ा है यहाँ पे भाई, सींगे पड़ी हुई हैं वैसे काफ़ी सारी, तो सींगे नहीं चाहिए अभी ब्रो। एजेंट शायद एलियन रिसर्च करने आया होगा। हाँ यार हो सकता है, पर हमारी हाँ शॉप में भी एलियंस आते हैं ना, तो हो सकता है कि हाँ वो एलियन रिसर्च करने आता हो, ये हो सकता है। सही बोलो भाई। अभी यहाँ पे क्या पड़ा है, कैलकुलेटर है जो कि हमारे काम, भाई बिक गया वो कैलकुलेटर। तो इसका फेस कैसा हुआ, डॉगी स्टाइल, मतलब यार कोई ऐसा लग रहा था जैसे कोई डॉग हो वो भाई, उसके जैसे फिल्टर होते हैं ना वैसे में उसने फ़ोटो खिंचा रखी थी। और अंदर साइड क्या पड़ा हुआ है वैसे, यहाँ पे ये कलेक्ट हो चुका है, ये शायद से ना कहीं पे लगेगा। हाँ लगेगा क्या, मेरे को पता है भाई लगेगा कहाँ पे। तो हम चलते हैं अभी, इसके ऊपर भी जाना। और यहाँ पे देखो भाई ये फॉक्स मतलब काफ़ी ज़्यादा रिच था, पर इसके साथ बहुत ही ज़्यादा बुरा हुआ और इसे यहाँ पे देखो चाय कॉफ़ी के साथ बैठा दिया गया है। तो अभी ये गेट ओपन करो यहाँ पे, दो मिनट वहाँ देखो भाई, वहाँ दिख रहा है एक एलियन ना नाचने में लगा हुआ है, अगर तुम्हें कोने पे दिख रहा हो भाई, इतना काफ़ी ज़्यादा दूर है ना वैसे। तो मैं कोशिश करता हूँ उसके पास जा सकता हूँ क्या, वो देखो वो ना एलियन काफ़ी ज़्यादा ना नाचने में लगा हुआ है। देखो भाई कैसे नाच रहा है, इतना ज़्यादा पास नहीं जा सकता मैं भाई, गायब गायब हो गया वो एलियन, गायब हो गया। पर वो ना नाचने में लगा हुआ था यार,
चलो कोई नहीं, अभी ना मैं यहाँ से देखते हैं हमारे पास क्या था। अभी ये करो, यहाँ पे एक पैक पड़ा हुआ है, इसे तोड़ते हैं भाई। और क्या मिलेगा हमें? ठीक है, यहीं पे ना नाचने में लगा हुआ था फालतू में, वो पता नहीं क्या नाचते रहते हैं यार भाई। और शायद सिर्फ उनको ना यही चीज़ें ढूंढने आते हैं ये एजेंट। इनको जहाँ पता लगता है कि भाई एलियंस है शायद, हो सकता है इसलिए वो आते हों। अभी गैस सिमुलेटर गेम प्ले खेलो प्लीज़। गैस सिमुलेटर में तो अभी मैंने $5,000 पूरे नहीं करे भाई, उसमें भी रुका हुआ हूँ। तो ठीक है, एलियन का जो एलियन हमें पिलाते हैं शराब, हमने वो पी लिया है। और अभी देखते हैं हम आगे क्या होने वाला है यहाँ पे। और यहाँ पे ना भाई ये किसी चीज़ की पूजा कर रहे हैं एलियन, तो देखते हैं किस चीज़ की पूजा करने में लगे हुए हैं। देखो भाई भाई एक ना इनसे भी बड़ा बड़ी ना एक चिकन आया है, विनर विनर चिकन डिनर वाला। और ठीक है भाई, इसी चीज़ की पूजा कर रहे थे और पता नहीं इन्हें क्या मिला। अब मुझे नहीं पता क्या देखने को इन्हें मिला है, पर हाँ जो भी हो हम कोई नहीं इसे बाद में देखेंगे। भाई काफ़ी ज़्यादा पूजा करने के बाद आया। तो ठीक है, हमें ना इसकी अभी छत पे जाना है, और छत पे जाने के लिए अभी मेरे को ना सामान लगाना पड़ेगा। इसे ऊपर की तरफ करता हूँ और यहाँ से हमें निकलना है ऊपर। तो ठीक है, अभी ना मैं ऊपर निकलने वाला हूँ। तो हमारा वो कहाँ गया भाई, एक्स कहाँ गया? दो मिनट इसे फेंको ना, ये हमारे किसी काम का नहीं है, तो ये काम का ज़रूर है पर। तो ठीक है, मज़ा आ रहा है। हेलो भाई, स्ट्रीमर लाइव खेलो। अच्छा स्ट्रीमर लाइव, स्ट्रीमर लाइव भी खेलते हैं यार। स्ट्रीमर लाइफ तो मैं इसलिए भाई अपडेट नहीं देते। वैसे स्ट्रीमर लाइफ काफ़ी अच्छी गेम है, उसे सच बोलूँ तो मैंने भी देखी हुई है गेम। वैसे मुझे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी वो गेम, बहुत कुछ है उसमें। तो देखो मेन जॉब जिस चीज़ की थी हमारी वो यही है भाई, इसे ही लेने आना था हमें, जो कि मैं लेके जा चुका हूँ। तो हमारी जॉब यहीं पे ख़त्म होती है। बाकी और क्या सामान रह गया मेरा? वैसे मेरा सामान काफ़ी ज़्यादा रह चुका है यहाँ पे। तो ठीक है, अभी ना यहाँ से मैं जा सकता हूँ क्या? नहीं जा सकता यार, कहीं से तो हम जा सकते, काश कि हम यहाँ से निकल सकते, पर यहाँ से कहीं पे भी जा नहीं सकते हैं हम। और जो एक आइटम है वो रह चुका है अभी मेरा यहाँ पे। तो ठीक है, उसे देखते हैं किसी तरह हमारा पूरा वो आइटम हो जाए यहाँ से। ठीक है, निकलते हैं अभी हम। तो फाइनली अभी मेरा ना यहाँ पे कुछ रह चुका है, पर वो ना मेरे को मिला नहीं अभी। अब पता नहीं यार वो कहाँ पे है भाई। अच्छी लगी मजे तो मुझे तो, ठीक है भाई फिर तो अच्छी बात है भाई, अगर अच्छी लग रही है तो। क्योंकि देखो भाई मेरे को काफ़ी अच्छी लगी है गेम। तो ठीक है, अभी यहाँ पे कुछ हमारा फालतू का सामान नहीं रह गया है। और अभी मैं चलता हूँ जल्दी से नीचे। और हाँ, नीचे चलने के बाद और देखते हैं यार, वैसे कहाँ सामान पड़ा हो सकता है। वैसे जंगल में ना काफ़ी ज़्यादा अंधेरा है यार यहाँ पे, तो कोने वोने में भी ढूंढना पड़ सकता है। पर चलो छोड़ो, एक आइटम है जो कि मैं मिस करके यहाँ से जा रहा हूँ, बाद में कभी आऊँगा तो ले जाऊँगा। तो अभी चलते हैं हम अंकल के साथ अपने घर पे। देखो काफ़ी सारा स्टोर में सामान हमने कलेक्ट कर लिया है। तो मैं पीछे चल के दिखाता हूँ, काफ़ी ज़्यादा अभी ट्रक से ना मैं छोटा लग रहा हूँ। तो ठीक है, अभी कितने आइटम्स, दो आइटम्स रह चुके थे यार यहाँ पे, और एक गोल्डन पेपर था वो भी छूट चुका है हमारा। कार गेम खेलो भाई, आपका नाम क्या है? नाम भी बताएंगे भाई आने वाले टाइम में, अभी तो बस इतना जानो कि फ्लिन के नाम से ही जानो। ओपी प्रो, नाइस गेम। तो ठीक है, अभी चल के सोते हैं और अपने स्टोरेज में सामान रखेंगे जितना भी है हमें गेम में। अब तुम्हें पता ही लग गया होगा धीरे धीरे खेलते खेलते, मतलब देखते देखते, कि इस गेम में हमें क्या करना पड़ता है भाई। ट्रैवल करना पड़ता है, वहाँ से सामान ढूंढना पड़ता है और अपने ना दुकान में लगाना पड़ता है वो सामान, तो भाई उसे सेल करना पड़ता है। और हमें कभी भी गाड़ी मिल सकती है, मतलब गैराज के लिए और भी सामान है जो कि हमें देखने को मिल सकता है। तो ठीक है, हमारा यहाँ का काम कंप्लीट हुआ है। और अब हमें कहाँ चलना चाहिए वैसे? तो हाँ, हमें स्टोर में, भाई क्या पूछ रहा हूँ मैं। और देखो यहाँ पे जो हमारे पास ये था, हम पोस्टर अपग्रेड कर सकते हैं, जो कि मैं फ्री में अपग्रेड कर सकता हूँ। वैसे ये देखो मेरे पास पोस्टर पड़े हुए हैं जो कि एलियन वाला लगाएंगे अपने घर में हम। तो यहाँ पे भी अपग्रेड करूँ क्या? ठीक है, यहाँ पे भी अपग्रेड करते हैं। दो मिनट भाई, यहाँ नहीं आ रहा, चूज़ योर, ठीक है यहाँ पे मैं, नहीं यहाँ नहीं हो रहा, दो मिनट अपलोड योर ट्रक बाय हैंड। ठीक है, मैं ना अभी जितना सामान लेके आया था ना कल, उसे ना पहले मैं भेजता हूँ अपने स्टोरेज में, अंकल जी को लगाऊँ थोड़ा काम पे। जरा अंकल जी फ्री बैठे क्या कर रहे हैं यहाँ पे? अंकल जी लगो। ठीक है, यहाँ स्टोर में उन्होंने सामान रख दिया है और कुछ रिपेयर का भी सामान होगा यहाँ पे। ये पियानो है जो कि असेंबल करना पड़ेगा, पर इसमें अब मेरे को नहीं पता क्या क्या है, तो मैं इसे ना लेके चलता हूँ भाई। पता नहीं क्या चीज़ है, इसे असेंबल करना है अभी मेरे को।
तो मैं देखता हूँ इसमें असेंबल क्या करना है इसमें। मेरे पास सामान शायद से ये सामान है ही नहीं, तो अभी इसको ना मैं भेज देता हूँ यार, छोड़ो इसको अभी स्टोरेज में ही भेज देता हूँ। और अभी मेरे पास जितना सामान है अपने स्टोर को ओपन करेंगे। और ये मैं ऊपर, अभी रुको यार, बिल्डिंग का काम भी है यहाँ पे, तो मेरे को ना अभी यहाँ पे रुकना 2 मिनट। तो इसका ना मैं पहले पैकेज सेंड करता हूँ, और अब देखते हैं नवी जॉब कौन सी थी हमारी। नवी जॉब यहाँ की है, क्लॉक लेने जाना है हमें, पर यहाँ बिल्डिंग का काम ना हो भाई, बहुत ज़्यादा पंगे वाला काम हो जाएगा अगर यहाँ बिल्डिंग का काम हुआ। बिल्कुल भी भाई, मतलब पैसे नहीं बचेंगे यार हमारे पास। मैं सोच रहा हूँ क्यों ना इसको भी बनवा लूँ, पर हाँ कितने में बने यार, $250 से ऊपर बनने वाला है। तो अभी ना मैं सोच रहा हूँ क्यों ना पहले पैसे कलेक्ट करूँ और फिर इसे सेल्फ को बनवाऊँ अभी। तो ठीक है, हमारा सामान तो है, मैं लगाना लगाना है ना यहाँ पे, तो मैं इसे ना लगा देता हूँ पहले। जितना भी सामान लेके आया ना यहाँ पे, कुछ लगेगा नहीं लग रहा भाई यहाँ पे, जो बड़े बड़े आइटम्स लेके आया था वो लगाता हूँ यहाँ पे। तो ठीक है, यहाँ पे ना बहुत सारा सामान तो लग चुका है, अभी स्टोरेज में जाके देखता हूँ। कोई रिपेयर का सामान भी पड़ा हुआ है यहाँ पे, तो ठीक है यहाँ थोड़ा बहुत जो रिपेयर का सामान है उसे रिपेयर करके लाता हूँ, और रिपेयर करने के बाद देखते हैं क्या होगा उसका। तो ठीक है, यहाँ पे आयरन, यार आयरन मेरे पास ज़्यादा नहीं है, उसे आयरन ना लेने जाना पड़ेगा मुझे एक बारी। यहाँ पे भी नहीं यार, आयरन ना मेरे पास बिल्कुल भी नहीं है, तो मेरे को ना इसके लिए बाहर जाना पड़ेगा। अभी छोड़ो इसे, तो इसे निकालता हूँ अभी मैं भाई, नहीं ठीक कर सकता मैं इसे। तो अभी ना इसको यहीं पे कोने पे रख दूँ क्या इसे? हाँ कोने पे रख देता हूँ अभी ना, एक कोने पे रहेगा तो ठीक रहेगा, एक कोने पे। बाकी और देखते हैं भाई और क्या रिपेयर के लिए है। अभी ये टीवी है, टीवी में पता नहीं यार, नहीं टीवी नहीं, ये बॉक्स है, इसमें ऐसे वुड लगेगी और धागे लग सकते हैं। धागे मेरे पास कितने पड़े हैं, नहीं वुड और धागे तो पड़े हुए हैं जो कि मैं लगा लूँगा। तो चलो ठीक है, अभी चलता हूँ, अभी इसको ही रिपेयर करता हूँ भाई, चल के ना जल्दी से। ठीक है, इसे रिपेयर करते हैं पहले हम, कहाँ कहाँ से रिपेयर होगी भाई ये। ठीक है, यहाँ से रिपेयर करते हैं, बूढ़ी लगनी है, और यहाँ पे क्या लगना है, ठीक है धागे लगने थे भाई यहाँ पे, तो हमने यहाँ पे धागे लगा दिए हैं। फाइनली ये रेडी, ठीक है $500 की है भाई ये, तो इसको लेके चलेंगे अपने स्टोर में, इसे भी लगाना है अभी। तो ठीक है, अभी ना मैं इसको सेल, मतलब यार अपना स्टोर ओपन नहीं है, तो इससे मैं स्टोर को ओपन करता हूँ, जितना सामान है वो सेल करेंगे और फिर चलते हैं। यार मेरे को ना एक चीज़ का डर है, जो कि बीडिंग होती है ना भाई, एक बीडिंग वॉर भी होगी काफ़ी ज़्यादा खतरनाक, तो उसे भी देखना है अभी हमें। तो बीडिंग वॉर के लिए अभी ये ना कुछ लेने आए, चलो इससे ना पहले सामान बेचता हूँ और देखता हूँ भाई कितने रुपए का सामान ये लेके जाने वाला है। भाई $26 प्लस करे इसने, और भाई नहीं इससे ज़्यादा मैं इससे प्लस नहीं करवा सकता। और ये भाई साहब आए हैं, ये काफ़ी ज़्यादा बंदा खुश लगता है मुझे वैसे। तो ठीक है, इससे हम देखते हैं भाई, अच्छे खासे प्लस कर दिए इसने डॉलर वैसे। ठीक है, $16 और प्लस करे हैं, तो इसे हम सेल करते हैं इसका सामान भाई, लेके जाना तो खुश खुश लेके जा, खुशी खुशी। तो अभी हमारे पास जो टेबल था ये काफ़ी ज़्यादा महंगा है, देखो इसका प्राइस 500 है, और उसके मेरे को, मेरे हिसाब से अगर मिलने को हमें $600 या $700 आराम से मिल सकते हैं इस चेयर के, अगर वो बंदा पैसे बिल्कुल भी बढ़ाता है। तो देखते हैं और कौन भाई, ये चेयर लेने आ गया यही बंदा का भाई, $50 तो प्लस मेरे को दे ही रहा है, और मेरे को एक चांस भी दे रहा है कि हम इसके और पैसे बढ़ा सकते हैं। तो देखो, तो एक चांस और है मेरे पास अभी, और पैसे बढ़ाना नहीं नहीं भाई, इतने में ही माना है ये। तो ठीक है, इसने $675 में डील फाइनल करी है, तो इसको सेल करते हैं। हा, तो काफ़ी ज़्यादा पैसे बन चुके हैं हमारे पास इस टाइम, मतलब $3000 के आसपास हैं। दो मिनट, मैं पानी पी लेता हूँ थोड़ा सा, भाई गला सा ना सूख गया मेरा वैसे बोलते बोलते। तो ठीक है गाइस, हो चुका है हमारा ड्रिंकिंग का काम ख़त्म, और ये एजेंट भैया यहाँ एलियंस को देखने आए हैं शायद से। भाई चोर है भाई, ये थीफ है, देखो देखो थीफ, यहाँ से निकल, यहाँ क्या करने है भाई तू, हमारी दुकान पे चोरी करने आएगा भाई ये। भाई माइनक्राफ्ट खेलो, माइनक्राफ्ट भाई खेलेंगे, जल्द ही खेलेंगे माइनक्राफ्ट भी। अभी दिवाली आ रही है, दिवाली तक देखता हूँ, दिवाली तक GTA 5 का अगर एपिसोड हो सकेगा तो शायद आ सकता है, मतलब एपिसोड दिवाली का वो हो सकता है, किसी ऐसे ही बेस पे हो सकता है, एपिसोड नहीं हो सकता, वो सीरीज नहीं हो सकती हो, पर हाँ कोई धमाके
दैट टाइप ऐसा कुछ हो फेस्टिवल पे बनाऊंगा मैं, जो कि देखने में काफी ज्यादा अच्छा लगे। और ये चोरी क्या करने है भाई, निकलना यहाँ से। दो बारी हो गया इसका यार भाई, ये दो बारी आ गया यहाँ पे। तो अभी कुछ सामान बचा हुआ है क्या मेरे पास? जो एक टॉयलेट यही पड़ा हुआ है भाई, इसको सेल करना है। यहाँ पे कुछ महंगा है वैसे, सारा जितना भी सामान है 100, 200, 300, 400, $500 के अराउंड ये ना चला जाएगा। अरे उसको भाई इस टॉयलेट को नहीं। लेके जाना है, ठीक है? तो लेके जाना भाई, तेरे को रोका है यहाँ से किसी ने? $22 प्लस करे हैं, दो चांस और है मेरे पास अभी, तो ठीक है और देखते हैं। $23 प्लस अभी और देखते हैं हम, और कितना कर देगा भाई? नहीं नहीं, अभी इतना ही प्लस करा भाई, ठीक है। $67 प्लस करके दिए इस आइटम्स के, और हमारे पास अभी $3,000 कुछ अराउंड हो चुके हैं। और अभी हम इसे चेंज भी करेंगे, अपग्रेड करने के लिए काफ़ी ज़्यादा पैसा चाहिए, जो कि भाई अपग्रेड करेंगे आज हम, ठीक है। अभी एक और बंदा स्टोर में आया, तो इसे देख लेता हूँ मैं क्या लेने आया उसे, ठीक है। और पैसा बढ़ाते हैं अभी हम, $6 प्लस हुआ अभी, और देखते हैं हम $16 प्लस, तो ठीक है अब इसको भी सेल करते हैं। भाई भाई हरे राम श्रीवास्तवा, ट्रेडर का एपिसोड आएगा, टेंशन क्यों लेते हो तुम? बनाएंगे ट्रेडर का एपिसोड और लाएंगे जल्द ही, शाम तक या कल तक पक्का, उस पर ही काम करूँगा। आज मैंने इंस्टॉल कर लिया गेम, उस पर ही काम करने वाला हूँ बिल्कुल मैं, तो टेंशन मत लो यार। तो ठीक है, इसका पहले प्राइस बढ़वाते हैं हम, और इसका प्राइस कितना हो गया? $116 के अराउंड भाई, ठीक है, काफ़ी सारा पैसा हो गया। दो आइटम्स बची हैं जो कि सेल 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 करने में लगे हुए हैं हम, कल लाइव हो गए तो देखते हैं। मैं तो घर ही रहता हूँ भाई, मेरे को जाना कहाँ है, तो ठीक है कल देखते हैं, लाइव होने की कोशिश करेंगे, गैस सिमुलेटर पे लाइव होके देखेंगे, इसकी सीरीज निकालेंगे, खाली सीरीज टाइप एपिसोड निकालेंगे और लाइव गैस सिमुलेटर पे होके देखेंगे क्या होता है। वेट करो फिर कल का भी गैस सिमुलेटर का, जिसने गैस सिमुलेटर देखनी है। और हाँ, दो सीरीज कल कोशिश करूंगा कि हाँ, एक इसकी आ जाए, एक ट्रेडर लाइफ सिमुलेटर को हम शुरू कर सकते हैं। भाई बम सिमुलेटर खेलो, बम सिमुलेटर ठीक है, ट्राई करते हैं हम बम सिमुलेटर का भी। मैंने खेली नहीं है, एक बारी खेल के देखा था तो मेरे को थोड़ी अजीब लगी, क्योंकि यार मेरे को खेलना नहीं आया ऐसे ऐसे करके, हो सकता है पर अब क्या पता। और शायद ना ये देखो, ये ना वो एलियन है जो कि हमारे स्टोर में ना ये कपड़े चेंज करके आता है। और हाँ यार, ये एलियन है, इसकी आँखें देखो भाई, ये एलियन है। मैं सोचता था भाई एलियन है, देखो मूछें लगा के है काफ़ी सारी। और दो मिनट इससे ना मैं डील कर लूँ भाई, ये ना रुकता नहीं यहाँ पे अभी, तो ठीक है। कितने ज़्यादा पैसे देगा ये? $10 प्लस देगा भाई ये एलियन। भाई इसको देखने के चक्कर में ना मेरा आइटम मिस हो गया, और मेरे को पता नहीं था भाई मुझे एक पीसी चाहिए। भाई मेरे पास तो खुद रो धो के एक पीसी है तो मैं कैसे बता दूँ। गैस सिमुलेटर पर लाइव करो, ठीक है कल करते हैं गैस सिमुलेटर पर लाइव। वो देखा एलियन था, वो मेरे को लगता नहीं था, वैसे मेरे को लगता था कोई रिसर्चर होगा जो कि देखने सामान आया। भाई इसे रोकते हैं पहले ना, ठीक है। $10 इसने प्लस करा है, ठीक है, और डॉलर प्लस करेगी क्या ये? 10 और करा इसने प्लस, तो ठीक है हमारी शॉप अब बंद होने वाली है, सारा सामान खत्म, और हमारी शॉप हो चुकी है क्लोज। और यहाँ पे क्या सामान बचा हुआ है भाई? ठीक है, हमारे पास कितने भाई अपने स्टोर से कलेक्ट हुए हैं? 3,600 कुछ के अराउंड पैसे कलेक्ट हो चुके हैं। जीपीयू के प्राइस, भाई जीपीयू का प्राइस तो सच बात है भाई, बहुत ही ज़्यादा है जीपीयू का प्राइस। मतलब अगर मैंने पहले ना बनवाया होता ना अपना कंप्यूटर, अब भी बनवाता, शायद ही बनवा पाता मैं अपना कंप्यूटर इस टाइम पर। चलो कोई नहीं भाई, बन चुका है मेरा तो, पर जिनका नहीं बना वो तो सच में भाई अभी क्या ही कर सकते हैं रोने के अलावा, सच बात है। तो उसका प्राइस काफ़ी ज़्यादा हो चुका है भाई। फेस रिवील कब करोगे यार? अभी कुछ बने तो मैं फेस भी रिवील करूँ, अच्छा लगूँगा। अभी मेरे पास ना कुछ मनी है ना कुछ है, बस गेम खेलता हूँ मैं और कुछ नहीं। अब तुम सोच लो स्टूडेंट हूँ एक तरह का तुम्हारी तरह, तो मैं कोई काम वाम भी नहीं करता, अभी जॉब भी नहीं करता, बस एक यूट्यूब पे काम करता हूँ मैं, तो ठीक है। यहाँ पे हम आ चुके हैं, और देखो बिडिंग लगनी थी, मेरे को पता था $2,500 भाई यहाँ लेके आने ही पड़ेंगे। अगर मैं कुछ भी अपग्रेड करता तो मैं इसको खरीद ना पाता हाउस को। और यहाँ ना हाँ, एक कार भी हमें मिल सकती है जो कि हम बाय करेंगे, तो ठीक है। यहाँ पे मैं आ तो चुका हूँ, थोड़ा बहुत यहाँ सामान भी मिल जाता है। वैसे मैं बाहर ना पहले और सामान देख लेता हूँ भाई, इसे ना क्लोज करा गया है वैसे इससे ना। देखो वहाँ पीछे की साइड ना, यहाँ पे घर है, इसे बंद करके दिखाता हूँ। तो ये देखो पीछे की साइड ना घर है,
जो कि इसे बंद कर दिया गया है। गैस स्टेशन पे करेंगे। हाँ ठीक है, PS5 लेने वाला हूँ मैं। क्या बात है भाई, कॉन्ग्रेचुलेशन, ले लो जल्दी जल्दी। PS5 में नवी नवी गेमें आती हैं जो कि हमसे भी पहले खेल सकते हो तुम। यहाँ पे कूड़ा कबाड़ा है जो कि मैं अभी भाई लेके चलने वाला हूँ यहाँ से। ठीक है, यहाँ तोड़ो तोड़ो जितना सामान है, कलेक्ट करो यहाँ पे जो जो मिलता है हमें यहाँ पे अभी। और अंकल दिखाता हूँ भाई, अंकल कहाँ चढ़े हुए। अंकल अजीब है हमारा, जो कि ना घर पे चढ़ के बैठा होगा। देखो अभी यहाँ पे दो मिनट, सामान कलेक्ट करूँ ना जो भी बेचने का था। अंकल यहीं तो बैठा रहता था यार, वो रहा देखो भाई। मतलब इतनी ज़्यादा मस्ती में GTA 6, हाँ GTA 6 आएगी भाई, उस पर साइज से आ सकती है। तो हाँ, मैं बात कर रहा था अंकल जी की। अंकल जी वहाँ पे चढ़े बैठे रहते हैं और भाई पता नहीं यार क्या करते हैं उस पर चढ़ के अंकल। तो ठीक है, यहाँ पे ये सब को बेचते हैं हम और इनसे कोई बात नहीं करना। ये ब्रीडिंग वाले वही बंदे हैं जो कि हमारे साथ ब्रीडिंग करेंगे अभी के लिए। यहाँ छोड़ो, इस घर में था क्या कुछ तो मिट, इस घर में नहीं, नहीं इस घर में भी कुछ नहीं है। तो अभी ना मैं चल के देखता हूँ मीको, नहीं मीको से कोई सामान नहीं हमें बाय करना अभी। तो अभी ना यहाँ से सामान सेल करो। ये कौन है भाई, नहीं इससे कुछ बात नहीं करनी अभी मेरे को। यहाँ कुछ बियर्स की बोतलें पड़ी हैं, उसको मैं बेचता हूँ जल्दी जल्दी। और यहाँ पे ना भाई अपग्रेड का कुछ सामान पड़ा था, फ्लोर अपग्रेड का सामान था जो कि मैंने उठा लिया है। यहाँ पे फालतू का सामान कुछ मिलता है तो ले लेंगे हम। यहाँ ना मैं लाइट जलाता हूँ दो मिनट भाई, अंधेरा काफ़ी ज़्यादा है इधर पे। तो ठीक है, यहाँ पे मेरे को नहीं लगता और काफ़ी सामान मिलेगा। यहाँ पे थोड़ा बहुत सामान मिला है जो कि मैं ले लेता हूँ अभी, जो भी मिला है भाई। कैंस वैंस $3 में काफ़ी काम की चीज़ें मिल जाती हैं कभी कभार। PC बिल्डिंग सिमुलेटर भाई, खेली थी PC बिल्डिंग भी, पर ना अलग ही सीन है उसका PC बिल्डिंग का। तो ठीक है, बिल्डिंग करते हैं इसकी और देखते हैं बिल्डिंग में कैसे जीत सकते हैं इस घर को। $2500 के अराउंड बोला था हमारे पास, $3000 के अराउंड है भाई, $3500 के अराउंड है। और अभी ना मैं इसे बढ़ाता ही रहूंगा, देखते हैं कौन कितने प्राइस में इस घर को खरीदने वाला है। स्ट्रीमर लाइव सिमुलेटर का लाइव करो कल, तो गेम में डिसाइड कर लो किसका खेलता हूँ। ठीक है, मैं ना एक वो डाल दूंगा, गैस सिमुलेटर या फिर उस गेम का स्ट्रीमर लाइव सिमुलेटर, देखते हैं किसको ज्यादा चांस मिलते हैं। और भाई पीछे की तरफ वहाँ देखा तुमने, वैसे चोर खड़ा हुआ है वहाँ पे, देखो पता नहीं क्या खड़ा है वो खड़ा हुआ पता नहीं भाई। तो ठीक है, हम भाई पहले इस घर को इंटरनेट कैफे सिमुलेटर खेलो, देखते हैं भाई क्या सिस्टम। ठीक है, हम पोल डालते हैं जिसके ज्यादा वो होंगे वो वाली गेम हम ज्यादा खेलेंगे। ठीक है, हमारे जीतने का चांस है, हम जीत सकते हैं इस घर को $1650 के अंदर। तो ठीक है भाई, ठीक है, तो पता नहीं भाई कैसे बोलता है बंदा ये। तो हमने भाई इस घर को भी खरीद लिया है और फाइनल ये घर होता है हमारा। अब इसके अंदर चल के देखना है, इसके अंदर कुछ अपग्रेड का सामान, फ्लोर अपग्रेड मिल जाता ना, काफ़ी अच्छा है वैसे। ठीक है, यहाँ पे कितना सामान पड़ा है मैं देख लेता हूँ पहले। भाई यहाँ पे ना कुछ ज़्यादा नहीं मिला वैसे मेरे को, अभी थोड़ा थोड़ा करके ना सामान हम अपग्रेड करेंगे। यहाँ पे कुछ फ़ोटोज़ पड़ी हैं, कुछ पियर की बोतलें पड़ी हैं जो कि ठीक है। यहाँ पेट हाउस पड़ा है जो कि छोटे मोटे पैट्स रख सकते हैं उसमें हम। इसमें स्प्रिंग चक्कू भाई, ये आयरन है जो हमें मिला था अभी। तो ठीक है, मेरे को लगता है अब काफ़ी सारा पैसा हमें कलेक्ट हो सकता है। यहाँ पे एक कार भी मिलने वाली है हमें, जिन्हें सीरीज देखी होगी उन्हें पता होगा भाई यहाँ पे एक कार है। यहाँ पे क्या इन्होंने खोला वैसे, अच्छा वहाँ ना हम वहाँ जाना है अभी, दो मिनट वहाँ पर भी चलेंगे। अभी के लिए पहले ना मैं यहाँ पर सामान बेचूँ, और मेरे को ना अभी यार और भी सामान चाहिए, दो मिनट यार, अभी ना मेरे को कुछ सामान चाहिए जो कि ना मेरे को, दो मिनट वेट यार, मेरे को ना अभी वो खरीद के लाना पड़ेगा। इन भाई साहब का पोस्टर मिला मेरे को, चलो ठीक है, यहाँ पे अभी इसको सेल करते हैं, इसको ख़त्म करा हमने। और अभी और क्या क्या सामान मिल सकता है हमें, और यहाँ देखो तुम्हें ना हाइड एंड की दिखाऊंगा भाई, काफ़ी ज़्यादा ना जगह पे छुपी हुई है जो कि तुम्हें दिखाऊंगा भाई। ये मेरे पास था, मैंने इसे बाय करा था, हाँ मैंने बाय करा होगा शायद से, मेरे को याद नहीं है, पर शायद मैंने इसे ना बाय करा हो और मेरे को ये फाइनली मिल चुका है। अब मैंने लाइट ऑन करी थी, ठीक है भाई, जितना भी सामान है ना हमारे स्टोर में जाएगा, पर उससे पहले एक गाड़ी में जाएगा हमारी। तो ठीक है, इसे बंद करो। अभी यहाँ पे और क्या पड़ा है, यहाँ पे पड़ा है एक भोंपू, बंद करो भाई भोंपू को। तो और देखता हूँ कहाँ पर है सामान, यहाँ पर हो गया, दो मिनट दो मिनट दो मिनट, इसे बंद करता हूँ मैं, खड़ा होता हूँ भाई। यहाँ ना एक कार है,
उसको भी हमें कलेक्ट करना है, तो मैं कार को कलेक्ट कर लूँगा पहले। पकला कार ना ऐसे कलेक्ट होने वाली नहीं है। तो ये है वो विंटेज कार जो कि मैंने दिखाई थी तुम्हें पहले भी सीरीज़ में, इसे हमें लेके जाना है। तो लेके तो जाएंगे ही हम इस गाड़ी को, फिर उससे पहले ना मैं पहले सामान देख लूँ भाई, और कोई ऐसा पड़ा है घर पे। ठीक है ना, काफ़ी ज़्यादा अंधेरा था, अच्छा हुआ मेरे पास टॉर्च थी कि हमारे ना काम आ गई वो टॉर्च। तो ठीक है, यहाँ पे जो जो सामान था वहाँ से मैंने ले लिया है। इस गाड़ी को हम चढ़ाते हैं, $150 में ये गाड़ी जाएगी हमारे साथ। अभी और क्या पड़ा था यहाँ पे, पोस्टर्स हो गए और ये टेबल मैं देखा नहीं क्या मैंने इस टेबल को। बाकी और क्या पड़ा है भाई, इसको भी लेके चलो। ये मतलब ओल्ड टाइम का गाने म्यूजिक का ऐसा ऐसे ये जो कि हमारे काम आ सकता है। बाकी और कुछ भी नहीं पड़ा यहाँ पे, ये गाड़ी हमारे साथ जाएगी और आइटम्स शायद से ऊपर मिल सकते हैं देखने को। अभी ये गेट भी बंद है, ठीक है तो ये गेट भी अभी बंद है। तो अभी देखते हैं हम और क्या क्या सामान है इधर। ठीक है, यहाँ पे जो सामान है इसको पहले सेल करो, इसको भी सेल करते हैं हम। ये पेंट का बॉक्स है, इसको हो गया भाई। कैंस, ये नीचे सामान पड़ा हुआ था, मैंने देखा नहीं है इस सामान को। तो ठीक है, इसे सेल करो, इसे सेल करो, इससे सब सामान सेल होता हुआ हमारा। और अब हम चलते हैं, यार यहाँ क्या था भाई, डोर पड़ा था फालतू का, मैंने तोड़ दिया उसे। तो ठीक है, ऊपर चल के देख लेते हैं हम क्या क्या है इधर पे। भाई भाई ट्रेडर लाइफ सिमुलेटर खेलेंगे यार, रुको ना, रुक जाओ, वेट करो थोड़ा। कमेंट करने से इतना कुछ भी नहीं होगा, स्पैम होगा बस। ठीक है, यहाँ इसको लेके चलते हैं भाई। किंग की चेयर है ये जो कि हमारे काम आ सकती है, और ये इसका प्राइस काफ़ी था वैसे। हम ना, मैं इतना जानता हूँ कि ये जितना भी सामान मैंने लिया है ना यहाँ से, भाई हमारे पास कम से कम $4,000 से $5,000 आराम से हो सकते हैं। तो ना मैं पहले ना इसे ओपन करता हूँ, इस गेट को ओपन करने के बाद। अभी तो यार बहुत जगह हमें एक्सप्लोर करना है, जो कि भाई मेरे को नहीं लगता ये काम अभी ख़त्म होगा हमारा, पर हाँ हम करेंगे ज़रूर भाई। यहाँ से ना मैं काफ़ी सारा सामान एक्सप्लोर करके लेके जाना है, क्योंकि मैं करके लेके चलूँगा। ठीक है, इसमें देख लेता हूँ पहले क्या पड़ा है। यहाँ पे कुछ खास नहीं है, यहाँ पे क्या पड़ा है, यहाँ पे कुछ खास नहीं है। तो ठीक है, यहाँ पे सारा सामान हो गया। और तुम्हें ना अभी एक चीज़ दिखाता हूँ, ये भाई ये डॉगी की ना पहले तस्वीर भेजता हूँ मैं। नहीं ऐसे नहीं जाएगी क्या भाई, चल ना। अच्छा ठीक है, मैं ना गलत, ये देखो ये रही वो की जो कि इसके पीछे छुपा के रखी हुई है, हाइड एंड की बना रखा था भाई इसे, इसे भी मैंने उठा लिया। वैसे ये काम आएगी हमारे यहाँ पे। ठीक है, कंप्यूटर सैम्पल का भी सामान मिल गया है। अभी ना आगे जाऊँगा, उसकी कीबोर्ड भी मिल जाएगा, तो हमारा जितना सामान है वो भाई असेंबल हो जाएगा। इसमें मैंने चेक करा था क्या, कुछ भी नहीं पड़ा वैसे। ठीक है, इसमें मैंने चेक कर लिया है शायद से, इसमें कोई सामान नहीं पड़ा अभी। और यहाँ से मैं जा सकता हूँ क्या, नहीं टूटा यार ये तो, कोई नहीं। अभी ना मैं यहाँ से कलेक्ट करता हूँ सामान, और आगे हम कहाँ जा सकते हैं। अभी ना मेरे जो हमने की मिली है ना हमें, वो काम की थी वैसे, उसे भी लेके जाना है मैं की को। तो ठीक है, पहले यहाँ आयरन उरन भाई रिपेयर का सामान काफ़ी सारा मिल जाता है वैसे इधर पे। ठीक है, वो जो की थी वो यहाँ लगनी थी, जो कि मैंने लगा के ना खोल लिया है गेट। और देख लेते हैं यहाँ पे क्या क्या सामान पड़ा है अभी। भाई यहाँ गन मिली है, अरे एक पुरानी गन मिली है जो कि काम की हो सकती है हमारे। यहाँ पे एक चेयर है, इसे तोड़ो। और भाई ये देख रहे हो, मतलब यहाँ गन शूटिंग का काम चलता था ऐसे, इन्होंने भाई बोतलें लगा के रखी हुई है। तो यहाँ मैंने इन्हें भी सेल कर दिया। और तुम सबने बताया नहीं यार उस कॉमिक का क्या काम है। भाई नाइट बोट, चुप कर भाई, नाइट को बोट ना यार स्पैम। देखो यार हरी राम, जो भी हो भाई आप, इतना स्पैम ना करो। पता है यार मुझे खेलना चाहिए और मैं खेलूँगा, कोई नहीं, ट्रेडर लाइफ को हम करेंगे कंटिन्यू। पर और भी बंदे कुछ लिखना चाहते हैं, उनके कमेंट्स मैं पढ़ नहीं पा रहा यार। तो ठीक है, यहाँ पे क्या क्या सामान पड़ा है भाई। यहाँ ना एक छोटा मोटा हॉट फ्लोट पड़ा है, जिसमें कि हम शायद से हॉट डॉग या कुछ भी बना सकते हैं। यहाँ पे इसको उठाओ। और भी क्या क्या पड़ा है, दो मिनट भाई। और मेरे को लगता है ना जो नाइट बोट है उस पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होता होगा आपको। 64 लाइक कंप्लीट, तो 100 लाइक्स भी कंप्लीट जल्दी से जल्दी कर दो भाई। यहाँ पे ये तोड़ो, ये तोड़ो। वुड में कुछ मिल सकता है, ठीक है, वुड में, वुड का सामान मिला। इस टेबल में भी भाई सामान मिला है कुछ। वैसे इस गेम को ना सही में यार एक्सप्लोर करने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा है। और अभी यहाँ हमें एलियन देखने को नहीं मिला, पर आगे मिल सकता है एलियन देखने को, जो कि मैं दिखाऊंगा अभी। देखो अभी ना इनका भाई दिमाग देखो, यहाँ एक सीढ़ी है
क्योंकि मेरे को ना इस झूले से उस सीढ़ी पे चढ़ना पड़ेगा। तो ठीक है, वहाँ चढ़ते हैं। अब हम दो मिनट वेट। और यहाँ पे तुम तो ये ओपन होता है क्या? नहीं। तो ठीक है, अभी ना मेरे को इस सीढ़ियों से जाना है उधर पे, तो हम जाते हैं भाई। ठीक है, ऊपर आ चुका हूँ मैं, थोड़ा सा ऊपर चलते हैं। तो फाइनली हम आ चुके हैं ऊपर की तरफ, और जितना सामान है हम कलेक्ट करेंगे और ले कर चलेंगे यहाँ से। तो टॉर्च भी हमारी ओपन है। और ये भाई ये फालतू की ना क्या कहते हैं हाउस वाइफ का मैनिक्योर है, पता नहीं भाई क्या सामान था ये फालतू का, जो कि मैंने रख लिया है। हाँ, स्टोर में हमारे सेल ही होगा ये। तो यहाँ कुछ पड़ा हुआ है सामान थोड़ा बहुत, जो भी है लेके चलते हैं हम। यहाँ पे गंद कूड़ा पड़ा है, इसे भी सेल करते हैं। और क्या क्या है, दो मिनट। अच्छा ठीक है, मेन आइटम तो हमें यहाँ जाके मिला है भाई, ये जो क्लॉक है इसके लिए आए थे हम। तो ये हमें मिल चुका है फाइनली। अब हमें क्या करना है, 2 मिनट यार, मेरे को ना ऊपर जाना था। कहाँ से मैं ऊपर जाऊँगा यार? ठीक है, ऑलमोस्ट हमारा काम कंप्लीट तो हो चुका है। ठीक है, जितना सामान था ना मेरे को सब का सब मिल गया भाई। अंडे कुछ मिल लेगा, पता नहीं भाई क्या बोला ये एस जी, यहाँ पे जा मैं अंडे कुछ मिल लेगा, पता नहीं, समझ नहीं आया भाई मेरे को कुछ। पर चलो कोई नहीं, यहाँ पे मेरे पास एक इमेज मिली थी मेरे को, वो मैंने कलेक्ट कर लिया, मतलब यार न्यूज़पेपर था वो मैंने कलेक्ट कर लिया है। सारा सामान तो हमारे पास कलेक्ट हो गया। अंकल जी को उतारते हैं और लेके चलते हैं अब। चले अंकल जी, वो देखो भाई अंकल जी कहाँ चढ़े बैठे हैं इस टाइम ना। अंकल जी को पता नहीं क्या हो गया है कि पता नहीं क्या कर रहे हैं अंकल जी वहाँ पे। तो चलो अंकल जी जल्दी से चलते हैं। मैंने अपना जो भाई ये है टॉर्च बुझाओ, और अपने एक्स को अपने पास रखते हैं। और यहाँ पे जितना भी सामान था हमने सब का सब कलेक्ट कर लिया है, और गाड़ी को भी अपने साथ लोड कर लिया है फाइनली। और अब हमारे पास काफ़ी सारे पैसे होने वाले हैं, जो कि तुम सोच सकते हो भाई कितने ज़्यादा हो सकते हैं हमारे पास पैसे। तो सोचो और मेरे को कमेंट करो अभी अभी लाइव में कि कितने पैसे हो सकते हैं। और दो मिनट, थोड़ी सी डिस्टर्बेंस ही। हाँ, अब मेरे को बताओ, हमारे पास देख लो $2000 के अराउंड है। और अब हमारे भाई कहाँ गया गेट, घर का गेट कहाँ गया? हाँ ये रहा घर का गेट, $2000 के अराउंड है। और तुम सोचो कि अब सामान बेचने के बाद हमारे पास कितने पैसे हो सकते हैं, और उसमें ऐड गाड़ी भी कर लेना भाई, कार भी है जो मेन आइटम है। और सोचो कितने के अराउंड हमारे पास हो सकते हैं, कमेंट करो। $7000 कर दो भाई, $3500 में लगता है लेगा क्या? $3500 में क्या लेगा भाई? देखो टोटल बताओ कि कितना हो सकता है गाड़ी प्लस हमारे पास जो जो सामान है वो। तो यहाँ पे देखो जितना सामान है, पहले ना मैं यहाँ पे रखता हूँ। और यहाँ पे ना मेरे पास कुछ आइटम्स हैं, साफ़ कर लेता हूँ पहले ना इनको, ना मैं क्लीन कर लेता हूँ 2 मिनट अपने स्टोर पे। भाई कितना ज़्यादा गंदा हो रखा है, इसलिए ना मैं क्लीन करके ना पहले देखो भाई कितना ज़्यादा गंदा पड़ा है सोफ़ा, पता नहीं बहुत दिनों से रखा होगा मेरे हिसाब से। तो उसे ना पहले अच्छी तरह धो लेते हैं, तो भाई धोने के बाद में साफ़ करके बेचेंगे, जो कि मेरे को लगता है अच्छे खासे प्राइस में जाएगा। ठीक है, और मेरे को ना कुछ अपग्रेड भी करना है, पर अपग्रेड ठीक है अभी ना मेरे को ना ये चीज़ें हैं ना जो फालतू की ने अपग्रेड करना है। 6500 प्लस हो सकते हैं 4000। भाई देखो गाड़ी का तुम्हें रेट दिखा देता हूँ, कुल गाड़ी का ही प्राइस कितना है, $1345 के आसपास तो गार कार है हमारी। अब तुम सोच लो, और मेरे हिसाब से 2-3 आइटम्स ऐसे होंगे उसमें जो कि ना $500-600 के अराउंड है। अभी ना मेरे को तो पैकेज भी भेजना है यहाँ से, तो मैं पैकेज को भेज देता हूँ यहाँ पे। ठीक है, ये रहा पैकेज सेंड। तो जो हमें पैकेज मिला था वो सेंड कर दिया है यहाँ पे। अभी भाई बिग वॉर होने वाली है बिडिंग की, और मेरे को चाहिए काफ़ी सारे पैसे। तो ठीक है, अभी ना मैं पैसे कमाने वाला हूँ काफ़ी सारे यहाँ पे, जो भाई इतना सारा सामान लेके आया था। 2 मिनट यार, मेरे को ना एक कुछ सेल्फ ना अपग्रेड करने पड़ेंगे, क्योंकि ना मैं अपग्रेड कर लेता हूँ क्योंकि सारा सामान इनके रखना है। तो ठीक है, सारा सामान मैंने ना अपग्रेड कर लिया है यहाँ पे। यहाँ पे जितना सामान है यहाँ अपग्रेड करो। यहाँ पे क्या लगेगी, गन लग चुकी है। यहाँ पे मेरा सामान लग चुका है, यहाँ पे थोड़ा बहुत सामान लग चुका है। और अंदर क्या क्या सामान पड़ा है मैं देख लेता हूँ। कार का प्राइस भाई मैंने टोटल 3500 मिलेंगे। अच्छा टोटल 3500 मिलेंगे, चलो देखते हैं। टोटल मेरे हिसाब से तो 3500 नहीं भाई, ज़्यादा मिलेंगे, पर देख लेते हैं कि कितना मिल सकता है हमें। अभी ना मैं चेयर को यार एक एक करके आइटम लगाना पड़ेगा ऐसा लग रहा है मुझे तो यार।
बड़ा ही सीन गलत सीन लग रहा मुझे यहाँ पे। बाकी चलो कोई नहीं, अभी देखते हैं ये कितने का है। ठीक है, जिसका अगर सही होगा ना मेरे को कमेंट कर देना भाई, मैंने इतना बोला था, तो देखते हैं उतना उसका प्राइस होता है या नहीं। बाकी अभी तो मेरे को गाड़ी ही पता नहीं भाई कितने की सेल होने वाली है, अभी मेरे को यही नहीं पता। ये लेके चलो भाई, इससे लेके चलो, और मेरे हिसाब से कितना बनेगा अभी देखते हैं भाई। अब स्टोर को जब ओपन करेंगे तब पता लगेगा अब तो भाई। और अभी तो मेरे को ना लेके अपना कंप्यूटर भी असेंबल करना है, जो हमारे पास कंप्यूटर है ना उसे भी असेंबल करना है। पर उसके लिए ना अभी हमें चाहिए एक भाई से, ये लग ना क्या सीन है, इसे सीधा करता हूँ। दो मिनट, सीधा हो गया भाई। अरे भाई सीधा तो हुआ था ये, इसे सीधा करके लगाता हूँ। दो मिनट भाई, यार ये पता नहीं क्यों नहीं लग रहा, तो इसे ना पहले स्टोर में ही भेजते हैं। अपना स्टोर है जो कि ओपन कर लेता हूँ मैं इधर पे। तो फाइनली ओपन हो चुका है अपना स्टोर। गाड़ी के लिए वेट करना पड़ेगा अभी, वहाँ पे स्टोर पे बंदे आ सकते हैं गाड़ी लेने के लिए। और भी देखते हैं और कितने बंदे आ सकते हैं। 5000 विल बी भाई गेमिंग विद डैश चेंज भी हो रहे हो, 4500 या 5000। तो ठीक है, अब लगाते हैं रेट की कितना प्राइस हमें मिल सकता है। मैं इतना नहीं बोल सकता कि हाँ एग्जैक्ट तो कोई भी नहीं लगा सकता, पर हाँ जो आसपास लगा सकते हो थोड़ा बहुत। तो ठीक है, इसका सामान इसको भेजते हैं देखे। ठीक है, टेबल लेके निकल भाई तू। और इससे क्या लेना है, $73 का ये लेना है इसे, तो इसको देखता हूँ मैं कितने प्राइस में बेच। भाई $60 प्लस करें, कितने का आइटम ये है, 73 का आइटम था भाई ये। तो ठीक है ले जा अभी तू, ये ले जा। हमारी गाड़ी कोई ख़रीदने नहीं आया क्या अभी? ठीक है, गाड़ी के लिए ना मेरे को ढूंढना पड़ेगा, मैंने वहाँ गाड़ी गायब करो और यहाँ लगाओ यार अपनी गाड़ी को। ठीक है, यहाँ से लेके चला जाएगा अपनी गाड़ी को, जो कि सेल हो जाएगी यहाँ पे कुछ लगेगा। ठीक है, यहाँ पे ये लग गया। फाइनली सारा का सारा सामान तो लग चुका है। अभी ना मेरे को कंप्यूटर भी सेल करना है, और मुझे क्यों लग रहा है गाड़ी के पास कोई आया क्या? डोंट वेट, कार लेने आया क्या कोई? हाँ वो लड़की आई है भाई गाड़ी ख़रीदने, तो इसको ना मैं पहले कार का प्राइस इससे देखते हैं कितना प्राइस लगाने वाली है गाड़ी का हमारे। मैक्स वैसे ज़्यादा लगाना चाहिए ऐसे से, तो देखते हैं। $135 प्लस करें इसने इसमें अभी भाई, और करेगी क्या? ठीक है, $134 और प्लस करें, मतलब 1500 प्लस में हमारी गाड़ी सेल हो गई। फाइनली ये खुश हो के जाएगी हमारे यहाँ से। तो ठीक है, इसको भाई इसको पहले ना लगा लूँ। दो मिनट, ये भी काफ़ी काम की चीज़ है वैसे भाई। इसका प्राइस अकेले का ना $500 के आसपास है इसका प्राइस खाली। ठीक है, बन चुका है थोड़ा बहुत। अब भाई रुकना, यहाँ रह गया सामान भाई, इसे यहाँ भाई यहाँ क्यों नहीं लग रहा है? दो मिनट यार, पता नहीं क्या सीन है भाई इधर पे क्यों नहीं लग रहा है। ठीक है, फाइनली बन चुका है ये। तो अभी हमारे स्टोर पे भी बंदे हैं कुछ, उन्हें भी देखना है चल के। अभी खाली खाली सेल्फ कोई नहीं पड़ा क्या? हाँ ये रहा। भाई ठीक है, लग चुका है यहाँ पे ना, मैं इससे बात करता हूँ कितने पैसों में खरीदेगी भाई। हॉट फूड चाहिए इसे, इसे खाना खुना बनाने के लिए चाहिए भाई अभी। तो ठीक है, कितना बढ़ाती है, $17 प्लस करें इसने भी, और हमारे पास $3000 तो अभी प्लस हो चुके हैं। अब तुम सोच लो भाई कितना प्राइस और भी एक्स्ट्रा जाने वाला है यहाँ पे। ठीक है, इसे सेल करो इसका सामान। अभी इस आंटी जी को क्या चाहिए? पेट हाउस चाहिए जिसमें छोटे छोटे एनिमल्स रख सकते हैं हम। तो ठीक है, इसको आंटी को हम वो भेजते हैं अभी। एक भाई दो चांस है हमारे पास अभी और, तो $5 और प्लस करें आंटी ने। और कितना डॉलर आंटी प्लस कर सकती हो आप? $6। ठीक है, फाइनली इनका प्राइस परफेक्ट हो चुका है, $17 प्लस इनसे लेके जा चुके हैं। ये चेयर है जो कि $300 के अराउंड है, और ये कितने का भाई, $200 के ये अराउंड है। अभी ये $500 के अराउंड है भाई। देखो आराम से बोलूँ तो 5000 तो मैक्स ना हमारा प्राइस जाएगा ही जाएगा भाई। लास्ट एपिसोड में यू हैव अपग्रेडेड यू फुल स्टोर। हाँ ये मैंने स्टार्टिंग से शुरू करा भाई, गेमिंग विद डैश ये मैंने ना स्टार्टिंग से शुरू करा मैं बता दूँ, क्योंकि जो हमारे पास बाइक थी ना वो हमारी पूरी कंप्लीट नहीं हुई थी, तो इसलिए मैंने स्टार्ट से दोबारा से करा, रीसेट कर दे का गेम। आई क्वेश्चन यू, बोलो भाई बोलो। तो मैं इस अंकल को भेज दूँ, ये ना ऊँ करते रहते हैं। तो मैंने इसे रीस्टार्ट इसलिए गेम को कराया यार, क्योंकि ना पता क्या सीन पड़ा भाई, मेरी बाइक ही नहीं पूरी तरह से बनी थी, और मैं देख रहा था भाई बाइक भी बनती है, और मुझे टायर नहीं मिला। तो मैंने सोचा क्यों ना रीसेट करके लाइव खेल के देखा जाए, और जिन्होंने नहीं देखी स्टार्टिंग से वो भी देख लेंगे। बाकी चलो इसे वहीं स्टोर से अपना कंप्लीट करके ख़त्म कर देंगे यार पूरा का पूरा, टेंशन ना लो तुम किसी चीज़ की। ठीक है, इससे हम प्राइस लगवाते हैं अभी भाई, कितने डॉलर ये
भाई मैं बेचूंगा ही नहीं इतने, $500 के अराउंड से मैं बेचना चाहता हूँ। और ये कितने दे रहा है अभी? ठीक है $500 तो बढ़ गए हैं इसकी वजह से, और भाई $600 के अराउंड। तो ठीक है हमारे पास अभी $4,000 प्लस हो चुके हैं। अब जिन्होंने बोला था आप सोच लो कितने डॉलर प्लस जाने वाले हैं, मैंने तो 6,000 प्लस बोले थे। तो ठीक है 6,000 प्लस जाते हैं, नहीं तो देख लेते हैं अभी ये लड़की सामान, ये चेयर लेने आई है $300 के अराउंड। तो अब देखते हैं 6,000 के डॉलर। भाई पूछो एमर, क्या एमर रजाक, बोलो बोलो क्या क्वेश्चन है तुम्हारा। ठीक है $400 के अराउंड, डन इट। $5,000 अभी लगता है मुझे, $5,000 तो शायद से $5,000 तो बन जाएंगे, $5,500 मैक्स जाने वाले हैं ये। ओके थैंक्स। तो ठीक है यहाँ पे इस अंकल को सामान बेचते हैं। यहाँ पे भाई ग्रीन पे होना काफी ज्यादा जरूरी है, देखो बढ़ते हुए ना इनको काफी ज्यादा गुस्सा आता है जब हमारे पैसे इनके पैसे बढ़ते हैं। आई कैन पे दैट, ठीक है लेके जा खुशी खुशी। और ये कौन है, ये अमीर बंदा भाई, काफी ज्यादा अमीर है। $200 का आइटम लेने आया वैसे ये, कुछ प्लस करेगा? $20 प्लस करे अभी इसने। भाई गैस स्टेशन की वीडियो कब आएगी? कल लाइव खेलते हैं गैस स्टेशन को, देखते हैं लाइव आने की उसी से 3-4 बजे के अराउंड। तो ठीक है फाइनली मैंने जितना, कितना सामान था मेरे पास वैसे $5,000 के अराउंड मेरे पास पड़े हुए हैं अभी। मेरे को ना वहाँ ना, मैं काफ़ी ज़्यादा गैराज नहीं, 3 गैराज बाय करूँगा क्योंकि मेरे को पता है, और 2 गैराज ना मैं हार जाऊँगा भाई, फालतू में ना पैसे नहीं बर्बाद करने वहाँ जाके। और यहाँ पे मेरे पास क्या क्या पड़ा है अभी, यहाँ 3-1 कंप्यूटर असेंबल हो सकता है जो कि मैं असेंबल बाद में करूँगा। अभी ना जितना सामान था ख़त्म है, एक ये स्टेरियो बचा है इसे सेल करते हैं, और मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा प्राइस तो नहीं आया, पर हाँ भाई गेमिंग विद डैश ने 5,000 बोला था, तो डन 5,000 प्लस हो चुके हैं। तो ठीक है भाई गेमिंग इन डैश सही था आपका अनुभव। ये भाई एजेंट, व्हाट डू यू थिंक अबाउट द मून लैंडिंग? आई डोंट नो, मुझे क्या पता भाई, तुम्हें बताओ। अभी मेरे पास 2 प्रोडक्ट बचे हुए हैं वैसे। हाँ ठीक है इसको सेल करो इसका सामान, और देखते हैं आज हम भाई कितने प्राइस में लेके जाने वाला है। यार ये काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है इसे ग्रीन पे रोकना ना। हैप्पी दिवाली भाई फ्रॉम अभिषेक, सेम टू यू ब्रो। और हैप्पी दिवाली के दिन देखते हैं GTA 5 का एपिसोड लाने की कोशिश करूँगा। मतलब एक्साइटिंग कुछ बनाया जाएगा। तुम सब क्या कहते हो GTA 5 में दिवाली में क्या करके दिखाया जाए, क्या कहते हो तुम बताओ मुझे कमेंट में। अभी हमारे पास $5,250 प्लस हुए हैं हमारे स्टोर में, इससे मैं सेल करता हूँ। 2 मिनट रुको भाई, ये ना कुछ म्यूजिक टॉप स्काई टेस्ट, 2 मिनट। ठीक है ग्रीन पे गया, परफेक्ट यार। हाँ ठीक है फाइनली हमारा जितना सामान था सब मैंने बेच दिया है। शायद से हमारा ये क्लोज नहीं हुआ यार, अभी क्या बचा हुआ है अभी स्टोर में? अच्छा ये गन और ये फोटो भी बची हुई है जो कि हाँ $5,500 के अराउंड तो भी जा सकता है। यू लाइक पबजी? यस और नो? भाई पबजी लाइक करता हूँ यार, पर ना अभी कुछ दिनों से खेल नहीं रहा मैं। मैं GTA नहीं देखता सॉरी। कोई नहीं जो देखता है वो बता सकता है भाई। तो ठीक है इसे इसका सामान बेचते हैं, लूना द डॉग। ठीक है इसे ना कुछ चाहिए जो कि डॉग डूग लेने आई है भाई, डॉग की फ़ोटो बनी है ऐसे इसमें, तो इसे ही वो लेना है, काफ़ी ज़्यादा डॉग पसंद होंगे। तो ठीक है इसे सेल करो भाई लेके जाओ। कितनी ज़्यादा खुश हो के गई यहाँ करके। तो फाइनली इसको भेज दिया है, तो $130 की ये गन बची है जो कि हमें सेल करनी है अभी। तो देख लेता हूँ मैं सेल करता हूँ इस गन को भी। और हाँ अभी हमें बाहर भी जाना है एक गाड़ी खरीदने, कार शोरूम बाय कर दो और कार्स में भी बाय कर दो। अच्छा GTA 5 में ठीक है। मैं फेस्टिवल अकॉर्डिंग कुछ बनाना चाहता हूँ वैसे GTA 5 में यार। तो GTA 5 में फेस्टिवल अकॉर्डिंग बताओ कुछ, पटाखे फोड़ो। ठीक है पटाखे तो फोड़ेंगे ही, देखता हूँ उसका मोड है या नहीं, चेक करना पड़ेगा पटाखे मोड का, अगर मिला तो पटाखे फोड़ेंगे हम। तो फाइनली हमारा स्टोर का सारा सामान सेल हो चुका है। और हाँ सेल होने के बाद अब हमें क्या करना है भाई, बीडिंग वॉर में जाना है अभी तो हमें। बाकी यहाँ पे कुछ बचा है क्या? नहीं नहीं यहाँ कुछ भी नहीं है। चलो ठीक है आज जाते हैं बीडिंग वॉर में। अभी वो जो नैनो कार है उसे, नैनो नहीं है यार वो, नैनो नहीं है उसे। वो कैसी लगती है तुम्हें वो वाली गाड़ी, कैसी लगती है? योर वॉइस सेम टू सेम विद माय फ्रेंड। ओके तो चलो ठीक है अभी हम बीडिंग वॉर में जाने वाले हैं। यहाँ पे ये रहा बीडिंग वॉर जिसकी टिकट $200 है, $100 है, $100।
और इधर पे काफी तगड़ी ना बिडिंग वॉर होने वाली है, तो चलो चलते हैं और देखते हैं कितना तगड़ा काम है भाई। चैट मिस यार, थोड़ी बहुत ना रह जा रही है मेरी चैट, बोलते रहो भाई। गैस स्टेशन सिमुलेटर, हाँ कल खेलेंगे गैस सिमुलेटर। बाकी चलो यहाँ पे मैं आ चुका हूँ फाइनली, मूनलाइट गेमर। हाँ भाई जानता हूँ, कुछ को तो मैं काफी ज्यादा जानता हूँ ऐसे। मूनलाइट गेमर्स भाई बहुत पहले से जानता हूँ, जब से चैनल पे हो तब से। तो चलो ठीक है, यहाँ पे हमारा बिडिंग वॉर है और इसमें ना हमें 5 गैराज दिए हैं, जिसमें से हम भाई 5 गैराज में से हमें 3 गैराज खरीदने पड़ेंगे। अगर हम 3 गैराज खरीदते हैं तभी हम जीतेंगे। और यहाँ देखो भाई, ये जो है चोर, ये देख लो ये थीफ, यहाँ पता नहीं क्या कर रहा है यहाँ पे। आई रियली लाइक योर कार, रियली रियली भाई, हमें हमारी कार इसे पसंद आई है। तो भाई ये किसी भी वक्त चोरी कर सकता है इसे, तो मेरे को थोड़ा बहुत ना इसे देखना पड़ेगा, इस गाड़ी भाई चोरी करके ना चला जाए। सियान एक्स प्रो क्या खेल रहे हैं, माइनक्राफ्ट लाइव। हाँ भाई माइनक्राफ्ट बोला था मेरे को आज ना, हमने प्लान करा था वैसे खेलने तो साथ ही वाले थे, पर ना मैंने बोला चलो आज भाई वो माइनक्राफ्ट करने वाला था तो मैंने दूसरी गेम पे कर लिया, गेमिंग विद डैश और भाई रिमेंबर मी और नॉट। हाँ भाई मैं जानता हूँ, डैश के नाम से ज़्यादा जानता हूँ मैं। तो ठीक है, यहाँ पे हमें इसकी वो करनी है डील, मतलब इसकी बिडिंग लगानी है। तो ठीक है मैं अपना नाम लिखवा देता हूँ फाइनली। और ये वो बंदे हैं जिसका नाम है ड्यूक टकर, जो कि इस गेम में खेलने वाला है। और कौन कौन है मैं देख लेता हूँ भाई, मैं अपने ना पैसे बर्बाद नहीं करने वाला इसमें फालतू के, मतलब यार अगर मैं पैसे बर्बाद करता हूँ तो मैं अपने स्टोर को भाई नहीं कर पाऊँगा यार, मतलब अपग्रेड नहीं कर पाऊँगा, इसलिए पैसे बर्बाद नहीं करूँगा। टेक्नो गेमर का नंबर, ये क्या भाई टेक्नो गेमर का नंबर तुम्हारे, भाई पता नहीं जो भी हो मेरे पास टेक्नो गेमर भाई बहुत बड़ा बंदा हो अभी इस टाइम। तो ठीक है, यहाँ पे एक ये गैराज है जो सेल पे चल रहा है, एक ये गैराज सेल पे, एक ये गैराज सेल पे है, तो हमें 3 गैराज सेल मतलब बाय करने पड़ेंगे। तो ठीक है मैं 3 गैराज अभी ना बाय करता हूँ, यहाँ पे ना अभी डीलिंग करते हैं। डील में कौन सा सस्ता चलता है यार, ये वाला सस्ता चलता है ना शायद से, इसकी डीलिंग करते हैं। ये जो सस्ते सस्ते है ना मैं वही खरीदने वाला हूँ, फालतू में ना महंगे वाले नहीं खरीदने। भाई $450 में खत्म करो ना भाई, तगड़ी बिडिंग लगने वाली है यहाँ पे, $1000 के आसपास तो ये सेल हो सकता है, पर हमारे पास काफी सारा पैसा है तो हम खरीद लेंगे। सियान एक्स प्रो को फ्रैंक कॉल करो अभी, फ्रैंक कॉल अभी, अभी तो शायद ही वो कॉल उठाए क्योंकि यार देखो वो भी अभी लाइव स्ट्रीम कर रहा है, मैं भी लाइव स्ट्रीम कर रहा हूँ, तो अभी शायद ही भाई कॉल मैं भी कर पाऊँ और वो भी पिक शायद कर पाए। तो चलो ठीक है, यहाँ पे फाइनली हमारा काम हो चुका है $1450 में। ये वाला गैराज हम खरीदने वाले हैं, 2 मिनट वेट करना पड़ेगा इसका, थोड़ा बहुत मैंने कम पैसे लगाए, ज्यादा नहीं लगाए भाई, एक लगा लो ना यार जिसने लगाना है। ठीक है अभी कोई पैसे नहीं लगाना है इसको, कोई खरीदना नहीं चाहता, आपको महंगा पड़ेगा। यार देखो मैंने गैराज को बाय कर लिया है, एक गैराज ये हो गया, ठीक है 2 गैराज बाय कर लेता हूँ अभी मैं। मेरे को पता है यार गैराज महंगे पड़ने वाले तो हैं, पर यार क्या कर सकता हूँ, 3 गैराज तो फाइनली मुझे खरीदने पड़ेंगे क्योंकि 3 से ही मैं जीत पाऊंगा। अभी $700 के प्लस चल रहा है, अभी अगर कोई बढ़ाता है तो ठीक है, अगर नहीं बढ़ाता भाई ये रुके हुए हैं, बढ़ाना है किसी ने भाई, बढ़ा लो यार जल्दी से, बस यार भाई नहीं कर पाऊंगा अभी, ट्राई करो यार, दोनों ही भाई वो कर रहे हैं अभी लाइव स्ट्रीम कर रहे हैं, तो देखेंगे हम किसी दिन करेंगे कोई नहीं। भाई इसने ना काफी ज्यादा पैसे लग गए वैसे मेरे, फालतू के ना बिना बात के पैसे लग चुके हैं यहाँ पे भाई, $1000 के, और इसने ना कुछ है भी नहीं। फाइनली में यार ये बिडिंग वॉर ना खेलने हैं वैसे, फालतू में ना बिडिंग वॉर खेलने हैं, और उसमें पता नहीं क्या का सामान हो। अभी इसको नहीं लेने वाला यार, फालतू का एक इसको नहीं खरीदने वाले यार हम, तो इसके अंदर अभी कैंस पड़ी हैं, मैं थोड़े बहुत ना कैंस बेचता हूँ अभी यहाँ पे जो भी कैंस हैं। और यहाँ पे कुछ पड़ा है क्या, ठीक है यहाँ पे कूड़ा कबाड़ होगा जो भी हो, अभी इसको सेल करते हैं। इस बीडिंग वॉर को हम जल्दी खरीद के ना मतलब खेल के चलेंगे, यहाँ से निकलेंगे। पीछे जाने का रास्ता है वैसे, जा सकता हूँ क्या मैं,
दो मिनट चेक करता हूँ। पीछे नहीं जा सकता वैसे, यहाँ पे है भी नहीं कुछ वैसे, पीछे के रास्ते में है भी नहीं कुछ वैसे। तो ठीक है, यहाँ से खड़े हो, यहाँ पे जो जो सामान मिलता है अभी तोड़ो और कलेक्ट करते निकलते हैं। यहाँ पे जो जो मिलेगा हमें अभी इस वक्त, भाई यहाँ पे ये मिला है इसे कलेक्ट करो। भाई फालतू में ना हमारे हजार हजार डॉलर इसमें लगे तो है, पर चलो कोई नहीं, इन्हें भी तो पता लगना चाहिए कि कोई अमीर बंदा आया था यहाँ पे इसे खरीदने, जो कि भाई काफ़ी मुझे लगता नहीं वैसे फ़ायदा होगा यहाँ पे, पर चलो देखते हैं अभी। यहाँ पे और एक ये ग्रास है ना, हमें क्या खरीद सकता है यहाँ पे, तो इसे सेल करो, इसे खोदना पड़ेगा क्या? तो ठीक है इसे अभी देखते हैं यार। भाई इसे सेल करा है, इसे खोलना पड़ेगा हमें अभी, और दो मिनट यार ये तू, अच्छा ठीक है मेरा एक्स कहाँ गया, एक्स नहीं देखा था ना मैंने। तो ठीक है फाइनली इसे ओपन कर लिया है, यहाँ खोदने का कोई फ़ायदा नहीं है। और ये देखो भाई मेरे को अपने पैसे तो पूरे करने ही हैं यहाँ से, फालतू में इसे ही ख़रीदना था वैसे, क्रॉसबो मिलता है मेरे को वैसे। और क्या क्या चीज़ें इसमें, इसमें कुछ पड़ा है क्या? नहीं। तो ठीक है मेरे पैसे तो पूरे हो जाएंगे भाई, $1000 तो मेरे पूरे हो जाएंगे, इनका ख़रीदने का पूरा काम मेरा बन तो जाएगा जो भी मैंने ख़रीदा है। बिडिंग वॉर में बस इसकी बिडिंग लगाते हैं अब हम, और मैं ज़्यादा ना इसको ना हार दूंगा यार, इसको नहीं खरीदना यार। तो मैं खरीदना ही नहीं चाहता इसे, फालतू मेरा अपने पैसे बर्बाद नहीं करूँगा, खोद के देखो अच्छी अच्छी चीज़ मिलेगी यार उसमें ना। मैंने देखो पिछले वाले एपिसोड जो खेले हैं ना उसमें मैंने देखा हुआ है, तो मेरे को कुछ मिला नहीं है, तो इस करके ना मैं खोदना नहीं चाहता फालतू में, कुछ चीज़ नहीं मिलती यार उसमें। बाकी चलो चल के मैं देख ही लेता हूँ एक बारी, और ये वाला मैं गैराज हारूंगा, मेरे को एक गैराज तो नहीं चाहिए, हाँ मेरे को 3 गैराज बाय करने थे, अभी देख लेता हूँ। और अभी बोली भी देख लो भाई कितनी कम की चल रही है यहाँ पे, ठीक है बढ़ा के देखूंगा कोई 2 मिनट, अगर किसी ने पैसे बढ़ाए तो ठीक है, अगर नहीं बढ़ाए तो देख लेंगे हम। ठीक है भाई $400 में हम बड़ी आसानी से वैसे मैंने खरीद लिया, बहुत ही ज़्यादा आसानी से वैसे एंड में आके ना मैंने वैसे बाय कर ही लिया भाई। ठीक है अभी ना इसका सामान जितना भी है ना लेके चलते हैं, और मैं समझ गया हूँ वैसे सेल मतलब कैसे हम इतना सारा सामान बाय कर सकते हैं अभी। ठीक है ये ओपन हुआ, 3 गैराज खरीद लिए हैं और हमारे भाई काफ़ी ज़्यादा पैसे लग चुके हैं वैसे यहाँ पे, इसे ख़रीद के चलो। भाई ये ऊपर से कहाँ से गिरा, पता नहीं भाई ऊपर से कहाँ से गिरा है अभी, यहाँ पे क्या था। तो ठीक है इसका लॉक खोलना है अभी, तो इसे लॉक खोलते हैं अभी हम। रुक जो यार भाई कितना ज़्यादा मुश्किल है लॉक, भाई काफ़ी ज़्यादा टफ है लॉक, पर हम ओपन करेंगे इसे। तो फाइनली ये लॉक भी ओपन हो चुका है, खोद के देखो। ठीक है हम चलते हैं यार खोदते हैं उसे, जब तुम सब कह रहे हो तो लेट्स ट्राई। भाई हटना यहाँ से हट, अरे यार इसे खोलना पड़ेगा मेरे को, रुको। ये स्केल्टन कितने मज़े से बैठा हुआ है वैसे यहाँ पे। ठीक है फाइनली स्केल्टन का भागने का टाइम आ चुका है, तो इसे गायब करो। अभी ना मेरे को यहाँ पे इसे सेल करना है भाई रुक जाना, $3 मिल ले, $3 मिल रहे तो मैं लेके क्यों नहीं जाऊँ भाई $3 को। इसकी चाबी कहाँ हो सकती है तुम्हें क्या लगता है, इसकी चाबी कहाँ पे होगी, इसे कैसे ओपन करेंगे हम। न्यू लॉक पिन ओपन एंड कंटेनर, लॉक पिन शायद से लेवल चाहिए इसके लिए, लेवल चाहिए मेरे को 2 मिनट, इसका लेवल ना बड़ा होना चाहिए। तो अभी वो वाली मशीन कहाँ पड़ी है तो मैं देख लेता हूँ वाली, यहीं पे रुको इसका ना लेवल मेरे को बढ़वाना पड़ेगा वैसे। तो ये लॉक यार $400 के अराउंड ना इसका लॉक पिन का ना, चलो मैंने बढ़ाया तो है भाई, इसका लेवल बढ़ा दिया वैसे मैंने, बाकी चल के देखते हैं। आई गिफ्ट यू 35,000 UC, भाई रहने दो है मेरे को वैसे गिफ्ट विफ्ट नहीं चाहिए अभी इतना ज़्यादा। ठीक है भाई ये बड़ा लॉक था यार, भाई इसे खोलने के लिए ना काफ़ी ज़्यादा दिमाग लगेगा मुझे लगता है, नहीं काफ़ी ज़्यादा दिमाग नहीं पर हाँ फाइनली ओपन हो चुका है, और उसमें शायद से कुछ क्या था भाई ये मतलब हमारे साथ मजाक किया क्या इन्होंने, मतलब इसके लिए मैंने $400 अपने बर्बाद किए, और भाई इसमें मिला तो मिला क्या ठेंगा फालतू में यार, उसे मैंने खोला फालतू में यार, पता नहीं क्यों खोला भाई। ओ माई गॉड सो बिग, भाई क्या ही बताऊँ हमारा ना पागल खींच दिया वहाँ पे। तो
तो अभी ना मेरे को ये सब बाय करना था, तो अभी ना मैं चलता हूँ, दो मिनट इसकी बीडिंग करते हैं। और मैं इसे बाय नहीं करने वाला वैसे, फालतू में क्या बाय करूँ, बट हाँ अगर बाय करूंगा तो कुछ सामान तो मिल ही जाएगा। $500 के शुरुआत हुई है भाई, मैं इतना प्राइस नहीं दे सकता इसका। भाई आपका नंबर मिलेगा? भाई नंबर तो नहीं मिलेगा। हाँ बाकी देखते हैं, इसका अकाउंट मैं सेंड अपना ना लिंक लगा दूंगा, ठीक है, हम सब उसके बात कर सकते हैं। भाई आपकी हर वीडियो देखता हूँ, थैंक यू भाई रोहन क्रिएशन, थैंक यू। हाँ यार उसको खोद के नहीं देखा ना, मैं चलता हूँ दो मिनट। नहीं खरीद, हमने खरीदना ही नहीं, ठीक है लीव इट, हमने लेना ही नहीं है स्टोर। अभी ना हमें गाड़ी चाहिए, दो मिनट, मैंने उसे खोद के नहीं देखा था ना, ठीक है मैं उसे खोद के देखता हूँ एक बार ना। अरे चोर ना ये गाड़ी चोरी करके ना ले जाए मेरी कहीं, ठीक है। अभी देखो इसमें निकलेगा तो वैसे कुछ नहीं यार, मैं जानता हूँ, अगर निकल गया तो बहुत अच्छी बात है, अगर ना निकले भाई फालतू का। देखो इसमें कुछ नहीं निकला, एक यहाँ कहीं था, कहाँ गया, एक यहाँ पे भी था ना, कि यही था, एक ही था शायद से, हाँ एक ही था, और नहीं है, एक ही है। देखो उसमें से कुछ भी नहीं निकला, फालतू का था, मैं इसलिए नहीं उसे खोद रहा था, टाइम वेस्ट करता यार वो। चलो कोई नहीं, अगर निकलता हमारी भी किस्मत होती, पर कोई बात नहीं। अभी के लिए भाई डिस्कॉर्ड बना दो, भाई डिस्कॉर्ड बनाएंगे, बस मैं ऐसे ही बनाता रहता हूँ। भाई प्लीज गैस स्टेशन सिमुलेटर खेलो, खेलेंगे गैस स्टेशन, कल खेलते हैं, सब मिलके खेलते हैं। कुछ बार निकलता है, हाँ यार ये तो है एसटी, कुछ बार निकलता है, पर अभी चलो किस्मत जब माड़ी होती है तो कुछ भी नहीं निकलता। पर फाइनली जो भी हो, अभी जो हमें प्राइस पे मिल रहा है हमने वो बाय कर लिया है। यहाँ पे देखो तीन गैराज बाय करने थे हमने, अपने बाय कर लिए हैं, उनको दो गैराज हमने जिसमें सेल करने मतलब बाय करने होंगे ले लेंगे, हमारा कुछ भी नहीं जाता। $800 का है, $900 में वैसे ही हमें सेल कर सकते हैं, पर मैंने बाय ही नहीं करना, तो भाई क्यों ही ले हम सिवाय बान फाइंडर के। तो ठीक है फाइनली बान फाइंडर ने ये गाड़ी को बाय कर लिया है सिवाय बान फाइंडर के। भाई कोई और गेम क्यों नहीं खेल रहे यार, कोई गेम मेरे को बताओ ना कोई, मैं इतनी सारी गेमें ढूंढ रहा हूँ, इंटरनेट कैफे भी खेली हुई है यार, मैं ना कुछ यूनिक गेम्स खेलना चाहता हूँ जो कि खेली ना हो, समझ रहे हो मेरी बात। तभी मैंने ना इस गेम को शुरू करा, बेशक से मुझे व्यूज नहीं मिलते, पर हाँ इस गेम को खेलने में थोड़ा अलग सा फील होता है, ट्रैवल कर पाता हूँ इसमें, और भी सामान है जो कि मैं कर पाता हूँ, इसलिए ना मज़ा आता है इस गेम को खेलने में। ये ओपन होगा क्या कहीं से? तभी इसको ना मैंने कंटिन्यू रखा हुआ है। अब मेरे को नहीं पता, कुछ को इस गेम पसंद है ये गेम, कुछ लोगों को, ठीक है कुछ लोगों को नहीं पसंद मेरे को पता है, और व्यूज़ भी मेरे को पता है ज़्यादा नहीं आते, पर हाँ गेम काफ़ी ज़्यादा खेलने में मज़ा आता है, अगर तुम देखोगे ना भाई मज़ा आएगा। तो ठीक है मैं ना एक कम्युनिटी पोस्ट डालूंगा, उसमें देखते हैं क्या सीन है, तो फिर देखते हैं। बाकी मैं इस गाड़ी को ना पहले अपने भाई ट्रक में जा चुकी है गाड़ी, तो ठीक है फाइनली हमने ट्रक में रखी है। इसका जितना भी सामान है ना, कोल्ड ड्रिंक किसी ने नहीं पीनी, तो हम सेल करते हैं अभी इसको, और ये सब बेचो अभी, ये हमारे काम की चीज़ें हैं, इसे भी सेल करो। भाई फिनाइल की बोतलें रखी हुई है क्या इन्होंने फालतू में पिलाने उलाने के लिए? ठीक है जितना सामान था ना मैंने बाय भी कर लिया भाई यहाँ पे, ठीक है यहाँ कुर्सियाँ फालतू की रखी हुई है भाई। अरे इसके ना दे दूँ पता लगे भाई, मैं फालतू में कहीं पता लगे एक के मार दूँ मैं। भाई रो फ्रॉक ट्राई करो, रो फ्रॉक, ठीक है देखते हैं रो फ्रॉक भी, और कौन सी है रॉब्लॉक्स ट्राई करो, रॉब्लॉक्स भी अच्छी गेम है, उसे भी ट्राई करके देखेंगे। कोई नहीं यार, दो टाइम की सीरीज मैं सोच रहा हूँ कि निकाली जाए, तो टू टाइम्स की सीरीज भी निकालने की कोशिश करूँगा, एक शाम की एक मतलब मॉर्निंग में और इवनिंग में। तो ठीक है फाइनली इस गाड़ी को हम लेके चलते हैं, हाँ भाई अब इसको सेल करेंगे चल के। मेरे को पता है यहाँ पे मेरे कम से कम भाई $3,000 के राउंड लग चुके हैं। मेरी चैट पढ़ो भाई, क्या बोल रहे हो? ओ माय गॉड आई एम सो लकी, आई एम लकी। भाई रॉब्लॉक्स इज टू गुड प्लेट, हाँ यार रॉब्लॉक्स अच्छी गेम है उसे। ठीक है प्लीज़ मैं आके सब्सक्राइब हूँ, आपका सब्सक्राइबर हूँ रोहन, हाँ ठीक है भाई सब्सक्राइबर, थैंक यू सब्सक्राइब करने के लिए भाई। बाकी अंकल जी को काम पे लगने दो, अंकल जी करेंगे, हम थोड़ा नींद लेते हैं अभी, और अपनी जो गाड़ी थी
उसको भी देखेंगे चल के, उसे भी सेल करना है। भाई इतना शाम मतलब इतना सारा काम करने पे अब पता लगा भाई मेरे को। ठीक है अब चल के हम देखते हैं उस गाड़ी को। वैसे मेरा ऐसा लग रहा भाई इतना बोल बोल के गला ना बैठ गया हो। तो ये रही वो कार जिसको हमें सेल करना था। यहाँ से इसको उठाओ और यहाँ पे इसे रखते हैं हम। फुल काम हो चुका है कंप्लीट। और अभी ना मेरे को क्या करना है कि असेंबल वाला सामान था ना जो अपने पास, असेंबल वाला सामान है, कंप्यूटर का असेंबल हो नहीं सकता। रिपेयरिंग का काम पड़ा हुआ है अभी काफ़ी सारा, और वॉशिंग मशीन तो रिपेयर के लिए नहीं है, पर हाँ कंप्यूटर असेंबल हो सकता है अभी हमारे पास। और क्या क्या असेंबल के लिए पड़ा है, कुछ गंदा नहीं पड़ा वैसे मेरे पास अभी जो कि मैं क्लीन कर सकूँ। ठीक है अपने ना शॉप को, अपने शॉप को क्या ओपन करना, अभी नेक्स्ट प्लेस देखते हैं कौन सा नेक्स्ट प्लेस है, यहाँ पे चलते हैं हम। ठीक है एक्सेप्ट करो जॉब फाइनली। कहाँ चलना था हमने, यहाँ पे जा चुके हैं, यहाँ जाना है। ठीक है $250 की टिकट है तो फाइनली यहाँ चलते हैं और इसको पूरा करते हैं भाई। और एक प्यारा सा कमेंट कर दो भाई, भाई प्लीज लाइट गेमर्स को सब्सक्राइब करोगे यार। देखो देखता हूँ मैं, कोई नहीं चेक करूँगा। ठीक है फिर बताऊँगा। शॉर्ट आउट टू अनुष्का व्लॉग्स, शॉर्ट आउट यू। तो ठीक है अभी काम हो चुका है। प्लीज़ कैफे सिमुलेटर भाई बहुत पसंद है यार कैफे सिमुलेटर। तो ठीक है यार देखो यार बोलते हो तुम सब, मैं ना गेम खेलता हूँ वो वाली RDR2 भाई इतने बंदों ने खेली बोली थी तो मैंने खेला भी उसे, पर भाई कुछ लोग खास पसंद नहीं आई लोगों को। पता है मेरे को गेम बहुत बढ़िया और बहुत बढ़िया भी है वो गेम, पर देखो उसको ना देखना पड़ेगा। अभी ना अंकल को थोड़ा बहुत झूला दें हम, थोड़ा और झूला अंकल जी थोड़ा घूम के आए तगड़ी तरह भाई। रुको अंकल जी को खतरनाक यहाँ झूला मिल चुका। वैसे अंकल जी शायद ही बैठेंगे अब इधर पे। भाई कोशिश करना सब्सक्राइब करने की मून। ठीक है मैं देखूंगा, अगर अच्छा लगेगा ना मैं पक्का सब्सक्राइब करूंगा भाई। ठीक है मेरी नोटिफिकेशन आएगी तुम्हें तो। ठीक है यहाँ पे हमें की मिलेगी इसके नीचे क्योंकि हम की कलेक्ट करते हैं। और अभी ना यहाँ पे देखना भाई बहुत कुछ देखने की चीज़ें हैं यहाँ पे। एलियन का UFO भी मिलेगा और भी चीज़ें हैं जो कि देखने को मिल सकती है, तो देखना मत भूलना। अभी देखो काफ़ी कुछ है इस वाले ऐप्स मतलब इस वाली जगह पे जो कि तुम देखोगे ना काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा यहाँ पे। तो ठीक है इसे कलेक्ट करो। अभी यहाँ पे कीबोर्ड पड़ा है, ठीक है इसे कीबोर्ड को लेके चलना है। जो सैंपल का काम है वो हमारा पूरा हो जाएगा अब यहाँ पे। यहाँ पे क्या पड़ा है, यहाँ पे कुछ पड़ा है क्या? ठीक है इस पेड़ को रखो। यहाँ पे जितना सामान है ना सारा लेके जाऊँगा भाई मैं, कुछ भी अभी फालतू का नहीं छोड़ना। यहाँ पे अंदर कुछ पड़ा है, नहीं पड़ा है यहाँ पे। और भी जितना सामान है और भी लो। और क्या पड़ा है इधर पे भाई, यहाँ एक पेटी पड़ी है जिसका लॉक लगा हुआ है, कहाँ से ओपन होगा भाई? ठीक है ओपन हो जाएगा आसानी से। और इसके अंदर शायद से कुछ मिले, देखते हैं। एक्शन गेम खेलो, ठीक है एक्शन गेम भी देख लेंगे भाई। कौन सी एक्शन गेम? कॉल ऑफ ड्यूटी कंप्यूटर में खेल के देखेंगे भाई, ट्राई करके देखेंगे कॉल ऑफ ड्यूटी भी। बाकी यहाँ ना एक वॉशिंग मशीन मिली है जो कि मेरे हिसाब से ये तो ख़राब पड़ी थी वैसे वॉशिंग मशीन, तो हमारे काम आएगी, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है अभी। यहाँ पे क्या क्या है, एक गेट है जिसका लॉक तोड़ना पड़ेगा मुझे। फाइनली इसका लॉक भी खुल चुका है भाई। तो ठीक है आज तो सही बोलूँ काफ़ी तगड़ी वाली हमने वो करी है ना, वैसे आज काफ़ी देर तक हमने लाइव करा है वैसे पहली बार। तुम सोच रहे हो भाई इतना तगड़ा कैसे लाइव, मतलब यार किसी चीज़ को खेलने में मज़ा आता है ना भाई, उसका लाइव ज़्यादा ही हो जाता है। तो ठीक है यहाँ पे बेड पड़ा है, बेड का क्या फ़ायदा भाई। यहाँ पे रोप मिली है मेरे को जो कि काम की है अभी। यहाँ से कहीं निकल सकता हूँ क्या मैं? ना भाई आगे कोई जगह, यहाँ पे बॉक्स पड़े हैं भाई, एक फ़ोटो पड़ी है इसे रखो, इसे रिपेयर करना पड़ेगा, रिपेयर करने के बाद ये काम आएगी। और यहाँ पे एक छोटी मोटी जगह है जो कि ऐड कर ली है भाई, यहाँ से नहीं निकलना है 2 मिनट। हाँ और क्या बोल रहे थे, ऑफ़ कर दो लाइव कैफ़े की वीडियो डालो। ऑफ कर दो भाई अभी, अभी रुको एंड तक तो पहुँच जाए यार, जहाँ हमें पहुँचना है अपनी गेम्स की सीरीज, इसकी भी तो सीरीज कंटिन्यू रखनी है हमने। तो फाइनली यहाँ कंप्लीट हो चुका है। यहाँ क्या लगा भाई, डिस लगी हुई है इधर पे। दो मिनट मैं ना यहाँ से चलता हूँ उठ के। डिस लगी हुई है यार, डिस देखनी है किसी ने कौन सी कंपनी की डिस है। वैसे मैं नीचे भी गिर सकता हूँ वैसे भाई, इतना ज़्यादा वो नहीं करना। ऊपर कौन कूड़ा फेंक के जाता है भाई,
तो ठीक है यहाँ से ना ये करो ऐड, और भाई चलो यहाँ पे और भी चीज़ें हैं ठीक है। गोल्डन पेपर मेरे को मिल चुका है यहाँ पे भाई, काफ़ी अच्छी बात है। यूट्यूब लाइव सिमुलेटर ठीक है, देखते हैं यूट्यूब लाइव सिमुलेटर। फ्री फायर कौन कौन बिग फैन है जल्दी बताओ। अच्छा बिग फैन देख लो भाई कौन कौन है, मेरे को नहीं पता। फ्री फायर तो बहुत बंदे खेलते हैं, देखते हैं अब तुम सोच लो भाई। तो अभी ना कुछ भी नहीं करना मेरे को यहाँ पे थोड़ा ना, अब तुम्हें एलियंस दिखाता हूँ, एलियंस देखने ना तुमने यहाँ पे, मैं एलियंस दिखाता हूँ तुम्हें। इससे पहले ना मैं अंदर रखता हूँ, चलो एलियंस दिखाता हूँ आई एम। तो ठीक है अभी एलियंस भी देखते हैं। यहाँ पे मैं आया ही नहीं क्या भाई, इतना सारा सामान यहाँ, पैसे पड़े हुए और यहाँ मैंने देखा ही नहीं। तो मिटियाना मैं दोबारा देखता हूँ भाई, $2000 के अराउंड मेरे पास पैसे पड़े हुए हैं। वैसे फालतू का जंक फायर है, मतलब जंक है यार, इसमें कूड़ा कूड़ा रख सकते हैं। वैसे इसे तोड़ो ठीक है, काम का सामान मिल चुका है यहाँ से। इसके अंदर क्या है ठीक है, इसे बेच दिया भाई। प्लेट बेचा तो भाई मैंने, इसे दो दो प्लेटें अच्छा पड़ी थी इधर ठीक है। इससे लेके चलते हैं अभी हम यहाँ ना नाइफ पे, इधर पे कुछ है नहीं, इधर पे भी कुछ नहीं है, और कहाँ हो सकता है कुछ। फाइनली अभी कुछ खास नहीं मिला है वैसे मेरे को, ज़्यादा सामान मिल तो गया। अभी यहाँ निकलने का गेट कहाँ गया भाई। अच्छा ये कोने पे था ना गेट, तो $3-3 मिलेंगे यार, वो भी बहुत बड़ी बात है। और यहाँ मिस्ट्री अभी देखो, तो अब चलते हैं यहाँ की तरफ और भाई यहाँ देखते हैं और क्या क्या सामान है। अभी यहाँ ना एक गेट है जो कि मेरे को तोड़ना है अभी ठीक है। फाइनली ना टूट चुका है ये गेट, और मेरे को ना भाई वहाँ तक जाना है, इस बिजली को पार करते हुए वहाँ तक जाना है भाई, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है उसे। ख़त्म, बाय बाय। पहली बार में वैसे मैंने कर लिया था भाई, इसको भी करना मुश्किल है, पर चलो कोई नहीं हम करेंगे। अभी सर्च करके देखोगे, देखेंगे यार अभी मैं कहाँ फंस गया, ये कमेंट्स के चक्कर में कहीं फंस गया था। अभी ना मेरे को इस पे जाना है भाई, नहीं आगे नहीं, आगे नहीं ठीक है। फाइनली यहाँ मैं पहुँच चुका हूँ, करंट बंद करो यहाँ पे। जितना सामान है मेरे को वो चाहिए अभी ठीक है। अभी सारा सामान तोड़ रहा हूँ मैं यहाँ का, जितना सामान है कलेक्ट करते हैं अभी। यहाँ पे क्या पड़ा है, ये काम की चीज़ें होंगी जो कि बाद में देखते हैं हम किस काम आने वाली है। वैसे पजल है जो कि मेरे हिसाब से काम आ सकता है आगे जाके। ये कलेक्ट क्यों नहीं हो रहा भाई, कलेक्ट हो ना। चलो कोई नहीं, यहाँ से मैं रोप कलेक्ट कर लूँगा, जितना मेरे को और भी मिल जाएगा उसे। यार ऊपर वाला ना उठाना पड़ेगा उसे। ये क्या चीज़ है भाई, ये गोल्ड का बना है जो कि मेरे को लगता भी नहीं है गोल्ड है भाई। ठीक है यार थोड़ा बहुत सामान मिला है, नीचे पानी के अंदर $3-3 पड़े हुए हैं यार, मैंने ये भी नहीं उठाया ठीक है। फाइनली यहाँ पे कुछ डॉलर, ये देखो ये ना ये वायर थी जो कि नीचे जाती है, इस करके ना यहाँ पे करंट फ्लो होता पानी के अंदर, पर हाँ ठीक हो चुका है सारा काम। तो अब बातचीत करके हैं क्या, यहाँ चोर है हाँ ठीक है, इससे चोर से बात करते हैं। देखो यही बताएगा वो मिस्ट्री जो आइसलैंड है ना भाई, इसे पता है। देखो आई एम स्केयर्ड टू एक्सप्लोर दैट आइसलैंड ठीक है, और अ लॉट ऑफ पीपल वॉन्ट मिसिंग देयर। तो एक वहाँ मिस्ट्री वाला भाई आइसलैंड है जहाँ पे काफ़ी सारे लोग घूम चुके हैं, तो देखना पड़ेगा कोई नहीं। हाँ अभी जितना सामान है यहाँ पे मैं भाई कूड़ा काड़ा जो जो है भाई बेचो इसे जल्दी जल्दी ठीक है। तो यहाँ फाइनली काम ख़त्म। अभी ना देखो मिस्टीरियस आइसलैंड पे चलेंगे, वहाँ पे ना काफ़ी सारा सामान मिलेगा। अगर मेरे को इतनी ज़्यादा कुछ पता ना होता ना, सच्ची बोलूँ अभी तक मैं यहाँ तक भी ना पहुँचा होता अगर मैंने इस गेम को इतना खेला ना होता। पर हाँ अपना स्टोर तुम्हें पता है अपग्रेड है, वो अपग्रेड रहेगा, टेंशन ना करो तुम, वो कंटिन्यू अपग्रेड के बाद ही शुरू होने वाला है। और ट्रेडर लाइफ सिमुलेटर का एपिसोड आएगा, गैस स्टेशन पर लाइव करेंगे कल, देखते हैं भाई इतना कुछ बोला है, अगर होगा कल तो ठीक है। तो ठीक है अभी ना मैं चलने वाला हूँ आइसलैंड पे, अभी इसको ना अंदर रखता हूँ। टॉर्च अभी ओपन थी मेरी, टॉर्च भी बंद कर दिया भाई, काफ़ी ज़्यादा थक गया हूँ वैसे मैं, पर चलो यहाँ चलते हैं अभी। और यहाँ पे क्या क्या है इससे मैं तोड़ता हूँ, दो भाई यहाँ रखता हूँ। फाइनली यहाँ पे क्या क्या पड़ा है ठीक है, यहाँ पे वॉल का है हाँ ठीक है, वॉल अपग्रेड का सामान है यहाँ पे। अपना टॉर्च ऑन करो भाई, एक्स ले जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मुझे सब पता है भाई, वीडियो बनाए जा रहा हूँ। कोई नहीं भाई बनाओ बनाओ यार, तभी तो लोग जानेंगे।
ऊपर तुम्हें दिखाता हूँ, अगर वो गेट ओपन करा, अगर वो जो उसे क्या कहते हैं हमारा जो एलियन भाई है वो, अगर मैं मिरर से देख सकता तो मिरर से देखूँ क्या? दो मिनट, मैं ना इसे बंद करता हूँ लाइट को। वो देखो भाई तुम्हें दिखा क्या? दो मिनट मैं नीचे बैठ के देख रहा हूँ, 2 मिनट इधर से दिखूँगा क्या भाई? वो देखो, वो जो क्या कहते हैं उसे एलियन है ना भाई, नाचने में लगा हुआ है बड़े प्यार से। देख लो भाई, अगर तुम्हें दिख रहा है ना कमेंट में तो देख लो, ठीक है? मूनलाइट गेमर्स बाय भाई, कोई नहीं, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड या लाइव में। बाकी देखो वो जो एलियन है भाई कितने प्यार से नाचने में लगा हुआ है, तो अभी तो उसका क्या कर सकते हैं हम? अभी ना मैं गेट खोलूँगा तो वो गायब है। तुम नीचे से ही गेट खुलेगा यार, अभी ना ऊपर से ब्लॉक है वो गेट, और मैं जाऊँगा ना जैसे ना वो भाग जाएगा, ठीक है? ये देखो, ये रहा वो नाचता हुआ भाई, देखो मैंने बोला था ना वो गायब हो जाएगा, ठीक है? वो ना गायब हो चुका है अभी भाई, नाचने में लगा हुआ बड़े प्यार से। चलो कोई नहीं, अभी उसका UFO भी है जो कि देखने को मिलेगा आगे जाके, पर अभी मेरे को जितना सामान है यहाँ पे कलेक्ट तो पहले सामान कर लूँ, ठीक है? ये अंदर से लॉक कर रखा था, ऐसे उसने ही लॉक करा हो भाई, उसके ही काम की चीज़ें हो सकती हैं जो कि लॉक करने में लगा हुआ था, ठीक है? यहाँ पोस्टर पड़ा है भाई, ये क्या है? यू लुक सैड, डू नॉट वरी, यू ड्रिंक। ओ भाई ये गलत गलत सलामी देनी, ठीक है? पोस्टर तक ठीक है, पर यहाँ गलत नहीं बताया जाना भाई, ड्रिंक ड्रिंक करने से हार्म हो सकता है अपनी हेल्थ में, तो ऐसा किसी ने नहीं करना, ठीक है? तो फाइनली यहाँ पे जितना सामान था भाई, ये भाई यहाँ पे ना एक बोतल पड़ी थी भाई, बहुत मैं आपको जानता हूँ ऐसी भाई, ठीक है? पानी में कुछ एलियंस भागते नजर आ रहे हैं इधर उधर, और हाँ यहाँ कुछ ज़्यादा तगड़ा तूफान है जो कि भाई ये ना भाग ही रहे हैं अभी भाई। इतना ही सर्कस दिखाना था इन्होंने, इतना ही थिएटर का करना था, ठीक है यार? भाई यहाँ पे कुछ मेरे को मिला है, पोस्टर मिला है जो कि बाद में देखेंगे। अभी ना मैं चलने वाला हूँ अपने साथ, मतलब यार इसमें बैठ के चलते हैं ना, अब यहाँ से निकलना भी तो है हमने भाई। वो मिस्टीरियस कहाँ जाना था हमें? मिस्टीरियस आइसलैंड, जहाँ पे काफ़ी सारे लोग घूमे हुए हैं, यही है वो आइसलैंड। तो ठीक है, फाइनली यहाँ आ चुका हूँ मैं मिस्टीरियस आइसलैंड में। यहाँ जो भी मिलेगा मेरे को कलेक्ट करेंगे हम, छोटा मोटा सामान जो भी होगा भाई यहाँ ना सब कलेक्ट होगा, और यहाँ ना काफ़ी लोग घूम चुके हैं, ठीक है? यहाँ चलो, ये रहा यहाँ पे एक मेरे को भाई, यहाँ ना जाना पड़ेगा अंदर की तरफ अभी। तो यहाँ पे ना एक मुकुट मिलेगा, यहाँ की काफ़ी सारे सामान मिलने वाला है, ठीक है? यहाँ पे हो चुका है सारा सामान, ठीक है? एक मेरे को ना सामान मिल चुका है, अभी यहाँ जाना मेरे को, या ऊपर से उछलो भाई, चल ना आगे चल चल के आया, ठीक है भाई? रिपेयर रिपेयर इन सब का सामान काफ़ी ज़्यादा ढूंढना पड़ता है, वुड मेरे पास काफ़ी ज़्यादा कलेक्ट है वैसे। यहाँ देखो, इसको मेरे को पूरा करना है, अभी एक आइटम तो मिला है मेरे को, मैं ना पूरे ढूंढ लेता हूँ आइटम, तो उसे पूरा करता हूँ ना, तो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा ये। हेलो भाई प्रिंस, क्या नाम है? प्रिंस भूके, हेलो भाई, हेलो सबको, हाय हेलो। तो ठीक है, आज की स्ट्रीम काफ़ी ज़्यादा वैसे लंबी गई है वैसे, ये तो है भाई, इसे ओपन करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है? अभी मेरे को इन सबको ओपन करना है, ओपन करने के बाद देखते हैं। ब्रो अंकल जी बहुत कम करते थे हमसे, आपको जो भी चीज़ मिलती है वो जाके जाते हैं। अच्छा ठीक है भाई, समझ आ गया मुझे तो, ठीक है? यहाँ पे काफ़ी सारा सामान मिल चुका है हमें, अभी ना मेरे को और सामान ढूंढना है, मतलब इसके लिए और सामान ढूंढना है, तो वहीं पे मेरे को वो सामान मिलने वाला है। अभी मैं यार कहाँ देखूँ वो सामान कहाँ पे मिलेगा, ठीक है? एक सामान रह चुका था जो कि इधर मिलेगा वो, ठीक है? ऊपर की तरफ होना चाहिए वो, हाँ ये रहा, तो मैंने उसे भी कलेक्ट कर लिया है। अब चल के ना उसमें लगाना है हमने, तीनों को कलेक्ट करने के बाद लेके चलते हैं हम भाई, काफ़ी ज़्यादा थक गया उस समय, ठीक है? फाइनली अब तीनों को लगाते हैं, 2 मिनट भाई लगना, ठीक है भाई? फाइनली ये रेडी हो चुका है और आप सब देख सकते हो, फाइनली रेडी हो चुका है, और भाई कितनी ज़्यादा आवाज़ आ रही है इनकी, तो ठीक है? अब यहाँ सामने की तरफ एक ये गेट खुलेगा जो कि हमारे देखने पे ओपन हो चुका है, और हाँ हमें भाई यहाँ से ना संभल के जाना है अभी, तो ठीक है इसे तोड़ो अभी यहाँ से। और क्या क्या पड़ा है यहाँ पे भाई? जो भी सामान पड़ा है इसे कलेक्ट कर लो भाई अभी।
यहाँ का ना काफ़ी ज़्यादा गलत हो सकता है सीन, कि भाई यहाँ पे काफ़ी लोग घूमे हैं तो भाई क्या हुआ, ये क्या हुआ, कुछ हुआ यार इधर, ठीक है ये ना भाई यहाँ ये तोड़ के भाई वुड मिल रहा है मेरे को वुड, तो ठीक है यहाँ से मेरे को जाना है अभी वहाँ तक, कोई नहीं हम जाएंगे जाएंगे हम जल्द जल्द ही जाएंगे। कुछ साइंस हैं जो कि मेरे को पता है वैसे साइंस के बारे में, बाकी यहाँ यहाँ क्या पढ़ा है यार, मैंने खोदा था यहाँ पे क्या पढ़ा है यहाँ पे कुछ, अगर क्या पढ़ा था यहाँ पे, ठीक है यहाँ मास्क पड़ा है यार जो कि मैं लेके चलता हूँ भाई, ठीक है यहाँ पे ये सामान हो गया, तो जो हमारा मेन आइटम है ना वो इसके बीच में बचा हुआ है, ठीक है भाई आगे पीछे नहीं कूदना अभी, ओ भाई आगे नहीं बिल्कुल भी आगे नहीं, अभी दो मिनट दोबारा से स्टार्ट हो जाएगा अगर मैं सही नहीं कूदा, तो ये रहा वो आइटम जो कि हमारे जॉब जिस चीज़ की मिली थी। हाँ भाई पता है मुझे किसी गलत चीज़ पर नहीं कूदना, तो मैं नहीं कूदा वैसे अभी तक तो, ठीक है फाइनली जो हमारा काम था वो कंप्लीट अभी यहाँ तक तो हो चुका है, पर ऊपर तो कुछ देखने को मिलने वाला नहीं है और मेरी जान चली जाएगी अगर मैं वहाँ से ना उस वाले पत्थर पे ना कूदा, भाई बोल रहा था मैं मरूँगा मुझे पता ही था भाई, मैं ना पीछे से जाने वाला हूँ उधर ना कुछ नहीं मिलने वाला, मैं नहीं करने वाला भाई मैं नहीं जाने वाला यार, दो बार ही मर गया यार मैं भाई, हम वापस ही चलेंगे इससे अच्छा अंकल के पास, वन सीरीज न्यू सीरीज भाई, ठीक है हम पीछे वाले रास्ते से नहीं जाने वाले। यहाँ कुछ आइटम्स मेरे रह चुके हैं वैसे, पर चलो कोई नहीं, हाँ यार वो आइटम्स मेरे को पता था, तो फाइनली चलते हैं। और तुम्हें ना अब ये ध्यान से देखना ये चीज़ को भाई, ध्यान से देख लो ये चीज़ जो कि भाई UFO है एलियन का, भाई पता नहीं कहाँ जाने में लगा हुआ है ये नहीं मेरे को पता अभी, पर यही है वो एलियन जिस पे आए थे, और ये देखो घुमाने में लगे हुए हैं आगे चक्कर लगा रहे भाई, ओनली वन लाइक टू कम्प्लीट 85 लाइक, भाई जल्दी जल्दी करो यार, ठीक है यहाँ पे कुछ सामान पड़ा है जो कि हम लेके चलते हैं, ठीक है फाइनली ये सामान हो चुका है हमारे पास, कुछ आइटम्स होंगे जो मेरे से मिस हो चुके होंगे यहाँ पे, पर हाँ काफ़ी सारा आइटम्स मेरे को मिल भी गए हैं, तो ठीक है यहाँ से निकलते हैं भाई, बहुत सारा सामान ले लिया हमने जिसकी मेरे को उम्मीद नहीं थी, इसे ओपन करो इसमें कुछ है क्या, नहीं है, ठीक है अंकल जी को एक बारी झूला दे दें क्या, एक झटका और दे दें वो, ठीक है फाइनली हमारा पूरा कंप्लीट हो चुका है, 85 लाख कंप्लीट, 100 लाख भी कंप्लीट कर दो भाई, आज तो इतनी लंबी स्ट्रीम करी है तो, अंकल जी जाओ ना दो मिनट अंकल जी दो मिनट, मैं धक्का भाई इतना क्यों अंकल जी चिल्ला रहे हो भाई, अंकल जी इतना क्यों चिल्ला रहे हो, ठीक है अंकल जी गए, ओ भाई हाँ अंकल जी अटक गए, तो ठीक है चलते हैं यार सामान लेके अपने स्टोर में, दो मिनट भाई चार आइटम्स रह चुके हैं यहाँ पे, ऐसे गोल्डन पेपर भी मेरे को मिल गया, ठीक है अब हमें फाइनली जाना है अपने स्टोर पे, और भाई स्टोर पे जाने के बाद क्या करना है, क्या करा जाए स्टोर पे जाने के बाद, वैसे मैं सोच रहा हूँ स्टोर पे जाने के बाद जितना सामान है उसको बेचेंगे अभी, और हाँ चलो ना मैं सो लेता हूँ चल के, अभी क्या चीज़ रह चुका है, अभी मैं एक जगह गया नहीं था ना, वहाँ से ख़त्म कर देंगे उसकी सीरीज, हम वहाँ से कंटिन्यू करेंगे मून लाइट गेमर्स भाई, अभी तो वीडियो बनाने गया था बंदा आ चुका है दोबारा, सो मी योर फिश, तो जल्दी शो करेंगे जल्दी 50K पे शो करेंगे हम, तो ये ओपन हो चुका है हमारा सामान, यहाँ सामान लगा दूंगा दो मिनट भाई, लगना यार इतना सारा सामान लेके आया हूँ मैं, हाँ ठीक है वहाँ ना सामान होगा नहीं, दो मिनट मैं ना यहाँ पहले ना सामान लगा लेता हूँ, और मेरे पास जो कंप्यूटर पड़ा था उससे भी चल के ना मैं बना लेता हूँ भाई, अभी ना मेरे को असेंबल कंप्यूटर भी करना है अपना, तो अपना कंप्यूटर को असेंबल बनाते हैं यहाँ पे, और हमारे पास कंप्यूटर का ना हर चीज़ आ चुकी है, ठीक है तो चलते हैं हम अभी यहाँ पे, ये हो गया तो अभी सामान भी कुछ रिपेयर करना है अपने स्टोर के लिए, अभी हमने जो हमारा हमारी जो स्टोर है वो अभी ना ऑफ है, तो उसको देखते हैं हम, कोई चक्कर नहीं है, और यहाँ पे ना भाई सामान कहाँ पे गया, ठीक है ये माउस हो गया, और भाई इसका प्राइस अभी मेरे को नहीं पता, कंप्यूटर का प्राइस ऐसे $500 के अराउंड हो सकता है, और भी महंगा जा सकता है भाई अभी तो ये, और हाँ
अभी तो मेरे को और भी जगह जाना है। तो कीबोर्ड भी तो लेके आया था मैं, ये रहा कीबोर्ड भाई, ये रहा कीबोर्ड। तो लेके चलते हैं कीबोर्ड को, अब लगाते हैं। भाई आपने अपना स्टोर अपग्रेड करा? ठीक है, वो अपग्रेड तो करा था। हाँ यार, वो अपग्रेड करा था भाई। तो फाइनली देखो अपना जो ये कंप्लीट हो चुका है। और मैं बताता हूँ, स्टोर जो अपग्रेड करा था ना अपने भाई, उसमें ये सीन है कि हमारी जो बाइक है वो पूरी तरह से ना कंप्लीट नहीं हुई थी। तो इस करके मैंने सोचा क्यों ना मैं दोबारा से इस गेम को प्ले करूँ अपने उसको बाइक को कंप्लीट करने के लिए। बाकी और क्या चीज़ें हैं भाई यहाँ पे ना, कुछ सामान है जो कि पूरा करना है। यहाँ पे एक झूला है और ये मास्क पड़ा है, काफ़ी ज़्यादा गंदा है। ठीक है, इसमें यार मेरे पास ना एक सामान था जिसमें कि असेंबल होना था सामान, तो मैं देख लेता हूँ एक बारी क्या चीज़ थी जिसमें ये असेंबल होना। ये मेरे पास कुछ पड़ा था ना अभी, तो मैंने स्टोर में तो भेजा था वो। भाई कहाँ गया वो? ठीक है, हाँ ये था शायद से, वो स्टोर में ये था क्या जिसको मैं असेंबल करना है अभी ना, मैं देख लेता हूँ। वो लगेगा, वही लगेगा क्या यहाँ पे? अगर वो लगा तो ठीक है। मेरे हिसाब से ना क्या लगना चाहिए इस पर, ये सामान है जो हमारे पास, छोटा सा ये लगना चाहिए उसमें। मैं चल के एक बार ना यूज़ करके देख लेता हूँ भाई। भाई फाइनली ये बन चुका है, और ये मेरे हिसाब से ना वीडियोग्राफिंग के लिए है। दो मिनट वेट यार, भाई इसमें ना फिर तो वो लगेगा, मेरे पास पूरा हो जाएगा असेंबल का सामान। ये रहा पूरा हो जाएगा भाई। चलो ठीक है यार ना, अरे भाई इसे घेरूंगा नहीं अभी नहीं। ठीक है यार, कैमरा रह गया बस, लास्ट एक चीज़ रह चुकी है, वो है कैमरा। कैमरा मेरे को मिला था कहीं, अब मेरे को नहीं पता यार वो कैमरा मेरे को मिला है या नहीं मिला। कैमरा शायद नहीं मिला यार मेरे को, ना कैमरा चाहिए। ये तो नहीं लगेगा कहीं पे, उधर पे कहीं लगे। ब्लू जॉयस्टिक है क्योंकि गेमिंग वूमिंग के लिए काम आता है। नहीं भाई, गेमिंग कंसोल आएगा इधर तो ना, वो सामान ना सारा जा चुका होगा यार। वहाँ ना मेरे को ना एक कैमरा ढूंढना पड़ेगा शायद से। फिलिन भाई, डू यू नो आई एम पाकिस्तानी, प्लीज़ रिप्लाई। भाई इतना तो नहीं जानता, पर हाँ जो भी हो भाई, सब कंट्रीज से प्यार है अपा को। तो मैं क्या करने वाला था, रिपेयर कर लेता हूँ कुछ सामान। काफ़ी सारा सामान हो चुका है जो कि नेक्स्ट टाइम में मेरे काम आएगा। अभी मैं अपने स्टोर को अपग्रेड भी कर सकता हूँ काफ़ी ज़्यादा, पर देख लेता हूँ अभी मेरे को जाना भी है कहीं पे, जो कि ना इसको कंटिन्यू करेंगे। पान भाई मैं यहाँ लेके, हाँ ठीक है, वहाँ जाके भी आया हूँ भाई मैं तो। अभी मैं देख लेता हूँ और कहाँ जाना था मेरे को। अच्छा ठीक है, ये भाई ठीक है, यहीं पे हमने ना अपना सामान अपग्रेड करा था, और जितना भी सामान पर्चा हुआ है ना हमारे पास, अब उसे लेके जाना है वहाँ पे। तो ठीक है यार, आज की सीरीज़ को यहीं पे ख़त्म करते हैं। और तुम बोल रहे थे ना अपग्रेड, भाई हमारा स्टोर अपग्रेड से ही देखोगे तुम सब, टेंशन ना लो। और हाँ, क्या सीन था यहाँ पे नहीं वहाँ ना, हमें $5,000 लेके जाने हैं, तो हम $5,000 लेके जाएंगे। हमने अपने स्टोर को अपग्रेड तो करा था, पर यहाँ जाने के लिए ना हमें $5,000 चाहिए। तो भाई वो तो इम्पोर्टेंट है, काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी, तो इसके लिए जाएंगे हम, पर वेट करना पड़ेगा। ये देखो $5,000+ मेरे पास होने चाहिए उसको भाई बाय करने के लिए। तो ठीक है, बाय भी करेंगे हम, पर वेट करते हैं। और चलो ठीक है, आज का जो हमारा ये वाला एपिसोड है, मतलब ये वाला लाइव, उससे हमने कंप्लीट तो कर दिया है। हाँ, स्टोर था हमारा पूरा अपग्रेड हो चुका था, वो टेंशन ना लो तुम, सीरीज़ अपग्रेड होने से ही देखोगे। और हाँ भाई, अब जिस चीज़ के कमेंट हैं, दो मिनट कमेंट्स पे भी ध्यान देते हैं। वैसे कमेंट्स पे मैंने काफ़ी ध्यान दिया, और देखो हमारे पास कितना सारा सामान पड़ा हुआ है जो कि रिपेयर के लिए भी है, असेंबल के लिए भी है, और क्लीनिंग के लिए भी है, वो हम बाद में कंप्लीट कर लेंगे। तो ठीक है, आज का लाइव हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर ये वाला लाइव तुम सबको अच्छा लगा हो तो भाई मेरे को कमेंट में ज़रूर बता देना, मतलब कमेंट कर देना अलग से। जिन्होंने नहीं देखा वो भी जाके देख सकते हैं, जिनको इस गेम के बारे में नहीं पता था वो जाके भाई देखो, गेम सीरीज़ देखो, काफ़ी ज़्यादा अच्छी है ये। और हाँ, एक मैं कम्युनिटी में पोस्ट डाल दूंगा, जो तुम्हें गेम लगती है वो बताना, और एक हम कम्युनिटी में पोस्ट वाली डालेंगे, मतलब जो कल हम लाइव करेंगे गैस स्टेशन या फिर स्ट्रीमर लाइफ, जो स्ट्रीमर लाइफ सिमुलेटर है उसको,
दोनों में से तुम भाई ऑप्शन मिलेगा, दोनों में से कोई भी क्लिक कर सकते हो, जो तुम्हें पसंद आए उस पर लाइव करेंगे दोनों गेम में से। तो चलो गाइस आज के लाइव को यहीं पे ख़त्म करते हैं। काफ़ी ज़्यादा आज हमने लाइव खेला, मतलब 2 या 2.5 घंटे तो हमने प्ले करा होगा इस गेम को। तो यहीं पे आज इस स्ट्रीम को ख़त्म करते हैं। अगर ये वाली स्ट्रीम अच्छी लगी हो तो लाइक कंप्लीट कर देना भाई, मैं 87 है, 100 लाइक्स का गोल कंप्लीट कर लेना। छोटा ही गोल्स है, ज़्यादा बड़ा गोल नहीं है बाकी ठीक है। यहाँ पे बहुत सारा काम हमारा कंप्लीट हुआ। क्लोज करो अपने स्टोर को, मिलते हैं अगले लाइव में। तब तक के लिए भाई बाय बाय, सबको लाइव कंप्लीट करते हैं। और थैंक्स भाई जो जो हमारी लाइव में आया है, सबको थैंक यू। अब नेक्स्ट लाइव या एपिसोड में मिलते हैं। अब तो सबको बाय बाय।